It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging GATE contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test. And battle it out with the best. To bring out the best in you. Unacademy Combat is the most competitive gamified contest for GATE till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack GATE deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate GATE challenge. Unacademy Combat. Register now. It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging GATE contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test. And battle it out with the best. To bring out the best in you. Unacademy Combat is the most competitive gamified contest for GATE till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack GATE deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate GATE challenge. Unacademy Combat. Register now. It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging GATE contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test. And battle it out with the best. To bring out the best in you. Unacademy Combat is the most competitive gamified contest for GATE till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack GATE deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate GATE challenge. Unacademy Combat. Register now. It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging GATE contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test. And battle it out with the best. To bring out the best in you. Unacademy Combat is the most competitive gamified contest for GATE till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack GATE deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate GATE challenge. Unacademy Combat. Register now. It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging GATE contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test. And battle it out with the best. To bring out the best in you. Unacademy Combat is the most competitive gamified
contest for date till date with the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack gate deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate gate challenge. Unacademy Combat. Register now. It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging gate contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test. And battle it out with the best. To bring out the best in you, Unacademy Combat is the most competitive gamified contest for gate till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack gate deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate gate challenge. Unacademy Combat. Register now. It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging gate contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test. And battle it out with the best. To bring out the best in you, Unacademy Combat is the most competitive gamified contest for gate till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack gate deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate gate challenge. Unacademy Combat. Register now. Hello everyone. Welcome to Unacademy. तो सभी लोग जुड़ गए हैं हमारे साथ. तो सारे लोग एक बार ये बता देंगे, वॉइस वगैरह सारा क्लियर है, ऑडियो वगैरह क्लियर है, तो एक बार सारे लोग जल्दी से इन्फॉर्म कर देंगे मेरे को. देन वी आर गोइंग टू स्टार्ट अवर सेशन. चलो एक बार जल्दी से सारे लोग बता देंगे, वॉइस वगैरह क्लियर है, सारे लोग जल्दी से आ जाओ. आज हम लोगों ने थोड़ा प्लानिंग चेंज हुई है. आज हम लोग वैसे हमारी जो ये क्लास है वो 7 बजे होती है, ठीक है. आज हम लोगों ने थोड़ा टाइम शिफ्ट किया है, 4 बजे से किया है, ठीक है. तो सारे लोग जल्दी से शेयर कर दें और जल्दी से आ जाएं सारे लोग, ठीक है. यस यस, ऑल क्लियर, ऑल क्लियर नाउ, ऑल क्लियर नाउ. चलो ठीक है. गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू. मैं देख रहा हूँ, गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू. सैलन सर भी साथ में जुड़े हुए हैं. गुड इवनिंग सर. जयश, नुपुर, अभिषेक सर भी साथ में है. चलो चलो ठीक है. तो आज मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि आज जो सेशन होने वाला है कुछ आपको इसमें डिफरेंट मिलेगा. इस वजह से ये बड़ा सेशन है. हम लोग अभी न्यूमेरिकल की बात नहीं कर पा रहे थे. ये सेशन जो बड़ा है उसके रखने के पीछे जो मकसद है वो क्या है. हम लोग अभी तक जो बात कर रहे थे उसमें न्यूमेरिकल्स की बात नहीं कर पा रहे थे. एक मैंने बोला सर से कि एक मुझे बड़ा सेशन चाहिए जिसमें मैं कुछ न्यूमेरिकल्स की भी बात कर पाऊँ, क्योंकि कुछ बेसिक न्यूमेरिकल तो होने चाहिए. वैसे मैं 2 बजे जो क्लास ऐप वाली ले रहा हूँ उसमें न्यूमेरिकल्स की बात करता हूँ, लेकिन हमको भी न्यूमेरिकल्स जो थ्योरी पढ़ रहे हैं उसमें भी कुछ नेचुरली न्यूमेरिकल्स हम लोग इंस्टेंट प्रिपेयर कर सकें एट तुरंत ही के तुरंत बोर्ड पे, वो हम लोग अच्छे से डिस्कस कर पाए. इस वजह से थोड़ा टाइम मैंने बढ़ा दिया है. तो आज क्लास 3 घंटे की लगभग रख सकते हैं, 3 से 4 घंटे की आज क्लास रहेगी आप लोगों की, ठीक है. तो इसमें हम लोग कुछ न्यूमेरिकल्स की भी बात कर पाएंगे. यस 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 डियर. तो जल्दी से शेयर कर दो, जल्दी से आ जाओ सारे लोग, जल्दी से आ जाओ. एक बार टेलीग्राम ग्रुप पे भी अपने डाल सकते हैं. नाउ आज जो लेक्चर है, आज का जो लेक्चर है भाई साहब, आज का जो लेक्चर है अपना, ओके
आज का जो लेक्चर है लेक्चर नंबर 10 आज होने वाला है किसका, आईपीसी का, आईपीसी का लेक्चर नंबर 10 है भाई साहब, ठीक है। तो बहुत ध्यान से सेकंड ऑर्डर का इटसेल्फ अपन लोग सेकंड ऑर्डर में इतनी बात कर ली है कि 10 घंटे के अराउंड आज पढ़ने वाले हैं सेकंड ऑर्डर सिस्टम में। अब सेकंड ऑर्डर सिस्टम आप लोगों को पता होगा कि किस तरीके से हम लोगों ने पढ़ा है, ठीक है। आज ये फिफ्थ लेक्चर है भाई साहब, आज ये फिफ्थ लेक्चर है अपना सेकंड ऑर्डर का। तो सेकंड ऑर्डर किस लेवल पे लेके गए हैं ये चीज आप लोग खुद फील कर रहे होंगे, ठीक है, ठीक है। तो सेकंड ऑर्डर को हम लोग किस लेवल पे लेके जा रहे हैं आज उसकी बात करेंगे। अभी मल्टी कैपेसिटी सिस्टम की आज हम लोग बात करना शुरू करेंगे। दो टैंक लगेंगे, पैरेलल में लगे होंगे, इंटरेक्टिंग सिस्टम होगा, नॉन इंटरेक्टिंग सिस्टम होगा, उसकी भी आज हम लोग बात करने वाले हैं, ठीक है। तो स्पेशली सारे लोग प्रेजेंट, मुझे आज प्रेजेंसी चाहिए सारे लोगों की। चलो तो ये आज हम लोगों का जो 10th लेक्चर है ना। अब मैं मूव करता हूँ सेशन को मूव करूंगा। तो जो सबसे इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेशन जो बात है वो ये कि भाई साहब मेरे बारे में तो सारे लोगों को पता होगा, नो नीड, ठीक है। तो 12 जनवरी से हम लोगों का जो स्टार्ट हो गया है, क्या स्टार्ट हो गया, कॉम्बैट सीरीज स्टार्ट हो गई। उसके लिए जो एलिजिबल ब्रांचेस हैं वो मैकेनिकल, दैट इज मैकेनिकल CEE, CSE, CS and IT। तो आप अपने फ्रेंड्स को इन्फॉर्म कर सकते हैं। और केमिकल के लिए क्या अच्छी बात है, केमिकल के लिए अच्छी बात है भाई साहब आपका जो मॉर्निंग का 9 से 10 बजे का जो सेशन होता है, वहाँ पे आपको चीजें, यहाँ पे आप कॉम्बैट सीरीज कितने 15-20 मिनट में निपटा देते हैं, यहाँ पे आपको पूरा एक घंटा मिलता है, इसमें आपका मोटिवेशन की जितने भी आपको जरूरत पड़ रही होगी इस टाइम में, क्योंकि ये टाइम ऐसा चल रहा होगा जिसके टेस्ट सीरीज में मार्क्स थोड़े कम आ रहे होंगे, तुरंत उसका मोटिवेशन लेवल ग्राउंड पे जा रहा होगा, ठीक है। तो उसका ग्राउंड पे जा रहा होगा, तो आपको मोटिवेशन की डेली नीड है, क्योंकि मैंने उस चीज को फेस किया है। जिस दिन टेस्ट सीरीज में आपके नंबर सपोज कर लो आप 50 के आसपास खेल रहे होंगे, जिस दिन आपके 30 से 35 नंबर आ रहे होंगे, मोटिवेशन आपका बिल्कुल डाउन हो जाएगा। तो उस सेशन को भी 9 से 10 बजे वाले सेशन से उस चीज को भी सॉर्ट आउट करेंगे हम लोग, और कुछ न्यू कॉन्सेप्ट लेके आएंगे, जिनकी गेट में आने की पॉसिबिलिटी बहुत ज्यादा है, उनका हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो होप सो कि कल मैं मॉर्निंग का मैं सेशन लेके आऊंगा आप लोगों के लिए, ठीक है। तो 9 बजे मेरा सेशन रहेगा कल सा, और आप लोगों को तो पता ही है कि हम लोग 9 बजे क्या पढ़ रहे हैं, ठीक है। चलो तो ये रैंक वन लाने पे भाई साहब आप 3 महीने का फ्री सब्सक्रिप्शन आपको मिलेगा। रैंक 2 से 3 आएगी तो 1 मंथ का आपको फ्री सब्सक्रिप्शन यहाँ पे मिलने वाला है। रैंक 4 से 100 के बीच में आ रही है तो आपको 500 रुपए का अमेज़न वाउचर मिलेगा, यू कैन परचेज नाउ, ठीक है। चलो भाई साहब, तो ये बात होगी कॉम्बैट सीरीज की। नाउ मैं अगेन बात करता हूँ कि जो इंपॉर्टेंट अपने यहाँ जो केमिकल यहाँ पे जो अनअकैडमी अपना प्लेटफॉर्म है, इट यू नो दैट कि ये इंडिया का सबसे लार्जेस्ट प्लेटफॉर्म है, ठीक है, ऑनलाइन लार्जेस्ट प्लेटफॉर्म है। तो ऑब्वियस बात है कि डिफरेंट चीजें आपको एक गुड फॉर्म में मिलने वाली है। तो यहाँ पे आपके 2 कोर्सेस मिलेंगे आपको अवेलेबल है, आइकॉनिक एंड प्लस। आइकॉनिक की बात करूंगा तो उसमें प्लस का पूरा कंटेंट उसमें रहेगा, ठीक है ना। आप इसकी बात करो, ये क्या सर्किल लगा हुआ मीन जो डोमेन कवर कर रहा है उसमें आपका इंक्लूडेड है प्लस वाला, ठीक है ना। यूनिवर्सल समझ लो, ये यूनिवर्सल है और ये अपना अंदर सिंबल है, ठीक है ना। तो ये वाला तो इसमें कवर कर ही रहा है, और इनकेस आप प्लस कोर्स लेते हैं, तो उसके साथ आपको क्या क्या मिलने वाला है, लाइव क्लासेस मिलेंगी, क्रैश कोर्स मिलेंगे, वीकली टेस्ट मिलेंगे, डाउट सॉल्विंग सेशन से आपको यहाँ पे प्रोवाइड किए जाएंगे, ठीक है। एंड इनकेस आप आइकॉनिक सेशन लेते हैं तो आइकॉनिक कोर्स लेते हैं तो आप लोगों को क्या मिलेगा, एक पर्सनल कोच मिलेगा जो ऑल टाइम आपको गाइडेंस करेंगे, आप उनकी गाइडेंस में रह सकते हैं, ठीक है। ऑल टाइम आप अपनी बात कन्वर्सेशन कर सकते हैं, कोई भी आपको प्रॉब्लम आती है आप आराम से डिस्कशन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये एक मिलेगा। दूसरी चीज स्टडी प्लान मिलेगा। स्टडी प्लान में आपकी स्टडी किस सब्जेक्ट में कैसा कैसा मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन होता है, किस सब्जेक्ट में आपको ज्यादा टाइम देना चाहिए, किस सब्जेक्ट में थोड़ा बहुत चल जाता है कि आप 1 से 2 घंटे दे रहे हैं एक दिन में तब भी चल जाए, तो ये पूरा गाइडेंस आपको स्टडी प्लान में मिलेगा, ठीक है। नाउ सेशन मिलेंगे आपको स्टडी बूस्टर सेशन, आप अपनी स्टडी को कैसे बूस्ट कर सकते हैं, क्या एक मैनेजमेंट होना चाहिए उसकी बात यहाँ पे की जाएगी। और जो इंपॉर्टेंट बात है कि भाई साहब डेली के बेसिस पे आपको टेस्ट मिलेंगे, जिससे आप क्या कर सकते हैं, डेली के बेसिस पे अपनी इंप्रूवमेंट, अपनी परफॉर्मेंस चेक कर सकते हैं, ठीक है, अपना पोटेंशियल चेक कर सकते हैं कि कितना कहाँ किस कितने गहरे में है हम, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग इसकी बात करेंगे। राधे राधे, ठीक है ठीक है, राधे राधे भाई। चलो तो अभी जल्दी से जुड़ रहे हैं, देखो 32 स्टूडेंट्स अभी हो चुके हैं, तो सारे लोग जल्दी से ज्वाइन कर रहे हैं, ठीक है, जल्दी से ज्वाइन कर रहे हैं। तो इन्फॉर्म कर दो कि जल्दी से आ जाओ भाई साहब, ठीक है। चलो, गाड़ी छूट गई तो फिर नहीं पकड़ पाओगे, ठीक है। चलो नाउ अब देखो मैं बात करूं कि भाई साहब जो अदर देन केमिकल ब्रांचेस जो टॉप के एजुकेटर्स इस प्लेटफॉर्म पे हैं वो अवेलेबल हैं, तो आप उनके उनसे भी गाइडेंस ले सकते हैं, ठीक है, और अपने फ्रेंड्स को कन्वे कर सकते हैं कि मैकेनिकल और सिविल के लिए जो टॉप के एजुकेटर्स हैं उनसे भी मुलाकात करें थोड़ी बहुत, ठीक है। चलो इन ऑनलाइन फॉर्म पे, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे मुलाकात होगी, फिजिकली नहीं होगी, ठीक है।
ऐसा नहीं होगी आओ भाई चलो चाय पीते हैं बैठ के, ऐसा नहीं, ठीक है ना, ऑनलाइन मुलाकात होगी आपकी। नाउ अब मैं बात करता हूँ जो प्लस कोर्सेज हैं। प्लस कोर्सेज हैं अवेलेबल क्या है, 24 मंथ 18 मंथ एंड 12 मंथ। अब आप बीटेक के स्टूडेंट हैं, आप इतनी नॉलेज रखते हैं कि मुझे क्या चीज़ खरीदनी चाहिए, ठीक है, क्या चीज़ परचेज करनी चाहिए, क्या मेरे लिए बेनिफिशियल है, क्या चीज़ बेनिफिशियल नहीं है। इनकेस आप फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर के स्टूडेंट हैं तो आप 12 मंथ का क्यों खरीदोगे, 12 मंथ का क्यों कोर्स लोगे, आप सीधे के सीधे आप 24 मंथ का कोर्स लो ना। 24 मंथ का लेंगे, आपके पास 1 ईयर 2 ईयर का प्लान ऑलरेडी आपको मिल रहा है उसमें, ठीक है, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं, जितने भी अपडेट्स होंगे सारे इंक्लूडेड रहेंगे डेली। सपोज कर लो आपने 2 साल का प्लान ले लिया, अब ये मत सोचना कि आप न्यू कुछ अपडेट हो रहा है तो आपको नहीं मिल रहा है, मिलेगा, उसमें सारा कुछ मिलेगा। 2 साल तक जितनी भी नई चीजें होंगी सारा कुछ इसमें इंक्लूडेड रहेगा। ऐसा नहीं है कि भाई साहब इतना फिक्स हो गया है तो अगले साल कुछ नया परिवर्तन हुआ तो हमको नहीं मिलेगा, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। आपको पूरा जितना भी न्यू अपडेट्स होंगी सारी मिलेंगी 2 साल के में, तो आप 2 साल पे फोकस कर सकते हैं, ठीक है। चलो इनकेस आपको लगता है कि मैं फोर्थ ईयर का स्टूडेंट है तब आप 12 मंथ की ओर जा सकते हैं, ठीक है, क्योंकि यार बार्क वगैरह भी एग्जाम होते हैं, बार्क के एग्जाम होते हैं और कुछ पीएससी उसके अलग से एग्जाम होते हैं, तो वहां पर भी हम लोग बात करते हैं, ठीक है, वहां पर हम लोग बात करते हैं कि भाई साहब अब बार्क का पता चला बार्क का फंस गया बीच में फैब में तो उसका ठीक है एग्जाम है, अब ढूंढ रहे हैं कि कहीं से कोई कंटेंट मिल जाए जब पढ़ रहे हैं, तो इतना लीड बना के चलो ना, इतना लीड बना के, अभी ऑस्ट्रेलिया ने लीड बना के छोड़ा ना, ठीक है, तो इंडिया सादे रा पारी वो बात अलग है, तो आपको भी इतना लीड बना के चलना है कि कोई भी आगे कोई जरूरत पड़ गई तो हमारे पास हो कम से कम, ठीक है। चलो तो ये बात हो गई प्लस कोर्सेज की, मैं आइकॉनिक की सिमिलर बात करूंगा, बस आइकॉनिक में थोड़े एडवांटेज ज्यादा है तो इसका ऑब्वियस बात है थोड़ी प्राइस भी ज्यादा हो जाएंगे, ठीक है। चलो इन केस आपको अनअकैडमी फेस, जो मेरी क्लासेस स्टार्ट हो गई हैं, आज दूसरी क्लास थी बेटा, जिन लोगों ने अटेंड की होगी वो लोग समझ रहे होंगे कि क्लास वो किस अंदाज से चल रही है, उसका लेवल कुछ दूसरा ही है, अपने जो अनअकैडमी पे जो क्लास चल रही है उसका लेवल दूसरा ही है, आप इस आईडी से मेरे को सर्च कर सकते हैं, ठीक है। चलो तो ये बात रही भाई साहब, ये बात रही कोड की एंड टेलीग्राम ग्रुप की। आपको लगता है कि मुझे डेली की अपडेट्स चाहिए तो आप टेलीग्राम ग्रुप पे ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और हमारे चैनल्स, हमारे मैं चैनल्स की बात करूंगा, यहाँ पे हमारे जो केमिकल का चैनल है वो अलग है, सेपरेट क्वेश्चंस का अलग है, इलेक्ट्रिकल का अलग है, मैकेनिकल पीआई का अलग है, इलेक्ट्रिकल जंक्शन का अलग है, तो आप फॉलो कर सकते हैं। नाउ इंपॉर्टेंट जो इन्फॉर्मेशन, जो आपकी 2 बजे की क्लास आ रही है सेम टाइम पे, बस लेक्चर नंबर यहाँ पे 3 हो जाएगा, ठीक है, लेक्चर 3 हो जाएगा। एक मॉर्निंग में भी मैं 9 बजे सेशन लूंगा, 9 बजे सेशन 9 से 10 मॉर्निंग का रहेगा, फिर आप 2 बजे मिलेंगे और फिर आप 7 बजे मेरी इवनिंग में कोई सेशन नहीं रहेगा। कल इवनिंग में पूरा का पूरा सुमित सर का सेशन रहने वाला है, मेरा सिर्फ ऐप का क्लास रहेगा और इवनिंग में पूरा का पूरा सुमित सर का सेशन रहने वाला है, ठीक है, इवनिंग में पूरा सुमित सर का सेशन रहने वाला है, इसको आप इंजॉय करेंगे, ठीक है। कल मेरा इवनिंग में कोई पीडीसी का सेशन नहीं आएगा, सिर्फ जो 2 बजे वाली क्लास है, 2 बजे वाली ऐप की जो क्लास है जिसमें हम लोग प्रैक्टिस सेशन बोल सकते हैं, रैंक बूस्टर सेशन बोल सकते हैं, तो वो क्लास हम लोगों की सिर्फ चलेगी, ठीक है। और मॉर्निंग में मैं मिलने वाला हूँ आप लोगों के साथ। एंड चलो ये थैंक यू की तो लास्ट में बात करेंगे हम लोग, चलो नाउ मैं बात कर लेता हूँ प्रोसेस की। तो सारे लोग आ गए हो, मैं देख पा रहा हूँ कि 34 प्रेजेंट हैं अभी यहाँ पे। चलो तो सारे लोग आ रहे हैं, गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू, सारे लोग रेडी हैं, एक बार अपने दिखा दें कि नाउ वी आर रेडी। चलो सारे लोग रेडी है ना, स्टार्ट किया जाए क्या, स्टार्ट किया जाए, सारे लोग रेडी हैं, वॉइस वगैरह बिल्कुल धुआंधार एकदम से क्लियर है ना, क्लियर है वॉइस वगैरह सब कुछ क्लियर है। चलो चलो ठीक है रेडी, एवरीवन आर रेडी, या सारे लोग रेडी हैं, एक बार मेरे को सारे लोगों ने बता रखा है कि सारे लोग रेडी हैं, यस गौरव इज रेडी। आप लोग कमेंट कर सकते हैं, ऐसा नहीं है 35 से 40 लोग जुड़े हुए हैं तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं, ठीक है ना, कमेंट यही अपना है यार, देखो ऑफलाइन तो है नहीं, हम आपका चेहरा देख के एक्सप्रेशन समझ लेंगे, आप जैसे कमेंट करोगे उसी तरीके से मैं एक्सप्रेशन आपके समझ सकता हूँ, तो एटलीस्ट यू कैन कमेंट एटलीस्ट, ठीक है ना, कोई चार्ज नहीं लिया जा रहा है तो आप कमेंट तो एटलीस्ट कीजिए की कर सकते हैं, सो देट हमारा कन्वर्सेशन आपस में बना रहे और चीज़ें उसी हिसाब से मैं चलाऊँ, ठीक है, अदरवाइज मैं बोलता चला जाऊंगा आप सिर्फ सुनते चले जाएंगे तो फिर वो मजा नहीं है, कन्वर्सेशन हमारा और आपका कंटिन्यू जुड़ा रहना चाहिए, तो ये मकसद है भाई साहब। या रेडी, एवरीवन आर रेडी, चलो वेरी गुड या कन्वर्सेशन हम लोगों का चलता रहना चाहिए, ठीक है। थैंक यू सोनू सस्टेनेबल टीचर, वेरी गुड,
चलो अभी हम लोगों ने 2 बजे की क्लास ली थी, कैसा रहा आपका रिस्पांस? 2 बजे में हम लोगों ने मजे किए एकदम से, काफी अच्छी प्रेजेंसी थी, 100 प्लस थे उसमें, कंटिन्यू मैं देख रहा था 100 प्लस थे लोग, कंटिन्यू मैंने इस चीज को जज किया, ठीक है ना। एट द लास्ट जाते जाते 150 भी थी, क्योंकि लोगों की डिमांड रहती है कि यार बूस्टर सेशंस आने चाहिए हम लोगों के, तो रैंक बूस्टर सेशन जितने ज्यादा आएंगे उतना ही ज्यादा मजा आएगा, ठीक है। तो रैंक बूस्टर सेशन जो 2 बजे ऐप की क्लास चलती है उसमें अभी, लेकिन उसमें मैं कोई भी थ्योरी नहीं पढ़ा रहा हूँ, आप लोग नोट कर रहे होंगे, उसमें मैं किसी भी थ्योरी की बात नहीं कर रहा हूँ, उसमें मैं सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन देता हूँ, सॉल्व करवाता हूँ फास्ट 2 मिनट के अंदर, ठीक है। तो वहां पे यस मजा आई सर, यस हिमांशु प्रेजेंट थे। नाउ चलो मैं सेशन स्टार्ट करता हूँ, ठीक है। चलो रेडी नाउ, ये लेक्चर नंबर 10, ये लेक्चर अपना जो है 10 है, ठीक है ना, आईपीसी का, ठीक है। और अपना सेकंड ऑर्डर सिस्टम की मैं बात कर रहा हूं, दैट इज लेक्चर नंबर 5, आज का लेक्चर नंबर 5 है भाई साहब सेकंड ऑर्डर सिस्टम का ओनली, ठीक है। यस नाउ धीमे धीमे बच्चे जुड़ रहे हैं, ठीक है, धीमे धीमे लोग आ रहे हैं, तो भाई साहब ये प्रोसेस है। हमने अभी सेकंड ऑर्डर सिस्टम में जितनी बात की, मैं एक बार आप लोग कॉपी के ऊपर डालो समरी, जल्दी से डालो समरी, एक साथ रिकॉल करो पूरा प्रोसेस। फर्स्ट ऑर्डर की मैंने समरी लिखा के आपको पूरा याद करवा रखा है, अब मैं क्वेश्चंस करवाऊंगा तब मैं एक बार फिर से समरी लिखवा दूंगा, मैंने फर्स्ट ऑर्डर पूरा आपको लर्न करवा रखा है समरी लिखा के, अब सेकंड ऑर्डर की बारी है, सेकंड ऑर्डर भी हम लोगों को याद होना चाहिए। सेकंड ऑर्डर की मैं बात करूं, समरी लिखूं, तो सबसे पहले मैं बात करूंगा भाई साहब सेकंड ऑर्डर के डिफरेंशियल इक्वेशन की, सेकंड ऑर्डर का डिफरेंशियल, यस विल ट्राई। चलो सेकंड ऑर्डर के समरी की मैं बात करूंगा, तो समरी सेकंड ऑर्डर का क्या होता है, सबसे पहले डिफरेंशियल इक्वेशन की हम लोग बात करेंगे, टाउ पी d2 सारे लोग लिखेंगे, इस समरी को सारे लोग लिखेंगे, ये आपके गेट में बहुत काम आएगा, गेट के जनवरी सेशन में बहुत ज्यादा काम आने वाला है ये समरी, ठीक है। टाउ पी स्क्वायर होगा, ठीक है ना, tau p square d2 by y dt square plus 2 zeta tau p dy of t upon dt plus y of t is equal to kp x of t, this is the second order general differential equation, ठीक है। इसी सेकंड ऑर्डर, और भी बहुत सारे लोग a अपॉन b लिखते हैं, b अपॉन c लिखते हैं, उसका कोई मीनिंग नहीं है, बस आप ये वाली याद रखो, यहां से लाप्लास लोगे, ये डेविएशन वेरिएबल वाली इक्वेशन याद रखो, ठीक है, दैट्स इट। चलो मैं सेकंड बात करूंगा, लाप्लास ट्रांसफॉर्मेशन लिया था और इसके मैंने ट्रांसफर फंक्शन की बात की थी, तो ट्रांसफर फंक्शन क्या बोल रहा था कि भाई साहब इसका लाप्लास ले लो, ट्रांसफर फंक्शन की जो डेफिनेशन होती है वो आउटपुट डेविएशन वेरिएबल अपॉन इनपुट डेविएशन वेरिएबल ऑफ लाप्लास ट्रांसफॉर्मेशन, ठीक है, इज इक्वल टू क्या थी, केपी अपॉन टाउ पी स्क्वायर एस स्क्वायर प्लस टू जीटा टाउ पी एस प्लस 1, दैट्स इट, दिस इज द ट्रांसफर फंक्शन ऑफ द सेकंड ऑर्डर सिस्टम। नाउ अब मैंने इसमें डिफरेंट डिफरेंट काइंड ऑफ सिचुएशंस की बात की थी, जीटा आपका ग्रेटर देन 1 होता है, जीटा लेस देन 1 होता है, जीटा इज इक्वल टू 0 होता है, ठीक है, और क्या पॉसिबिलिटी है भाई साहब जीटा की, ग्रेटर देन 1, लेस देन 1, 0, ठीक है, ओवर डैम, अंडर डैम, क्रिटिकली डैम, एक बचा है जीटा इज इक्वल टू 1, ठीक है। इस पे मैंने बहुत सारे ग्राफ्स की बात की थी, यस ग्रेट, ठीक है, तो इस पे मैंने बात की थी, इनके मैंने ग्राफ्स की बात की थी, बहुत वैरायटी के मैंने ग्राफ बनाए हैं, ठीक है ना, 10 घंटे आज मतलब लेक्चर चल रहा है, तो इसका मतलब इस पे तो काम बहुत मैंने ढंग से कर रखा है, जिसने भी नहीं अटेंड की होंगी तो यूट्यूब पे क्लास पड़ी हुई है, आप लोग देख सकते हैं, लेकिन लाइव का मजा नहीं ले पाओगे, सिर्फ वही बच्चे ले पा रहे होंगे जो बच्चे यहाँ पे प्रेजेंट थे, तो लाइव की बात ही अलग होती है, अदरवाइज बाद में देखते रहो, ठीक है, तो वही चीज़ है, ठीक है ना, पिक्चर जो मूवी रिलीज होती है तो जो हॉल में देखने को फर्स्ट शो का जो मजा होता है वो अलग ही होता है, अदरवाइज 15 से 20 दिन गुजर जाते हैं, आधी स्टोरी पता चल जाती है, फिर देखते हैं, फिर वो मजा नहीं आता है, तो लोग फर्स्ट डे फर्स्ट शो देखना चाहते हैं, ठीक है, तो दुनिया उस पर अटकी हुई है, तो ये चीज़ है, फिर बाद में तो स्टोरी पता चल जाती है, फिर वो ये ऑफलाइन या मोबाइल में देख लो, लैपटॉप में घर पे बैठ के देख लो, फिर बाद में फाइनली टीवी पर देख लो, सोनी मैक्स पे 1 महीने बाद तो आ ही जाती है, ठीक है। चलो तो वही चीज़ है, सेम प्रोसेस यहाँ पे है, यस एग्जैक्टली, तो वही चीज है, जिन्होंने लाइव सेशन अटेंड किया होगा ना जीटा वाला, वो खेले होंगे, क्योंकि उनके जो मन में क्वेश्चंस थे
वो मैंने यहाँ पे डिस्कस किए थे। इन केस आप लोगों के जो मन में क्वेश्चंस रह गए, अब यूट्यूब की क्लासेस पे कैसे, मैं बाद में जो क्लासेस हैं उस पर मैं बात नहीं कर पाऊंगा, यहाँ पे बहुत सारे बच्चे क्वेश्चंस पूछते हैं तो फिर हम लोग उन पर बात करते हैं, तो वो एक अलग ही फील देता है, ठीक है, क्लास वाला माहौल बनाते हैं। चलो नाउ अब मैं बात करूँ इसकी फोर्थ पॉइंट की, भाई साहब मैं बात करूँ फोर्थ पॉइंट में क्या बोलूंगा कि इतनी बात हो गई थी, यहाँ पे मैंने राइज टाइम की बात की थी, टी आर की बात की थी, राइज टाइम की बात की थी, टी रिस्पांस टाइम की बात की थी, टी पीक टाइम की मैंने बात की थी, ओवरशूट की बात की थी, डिके रेशियो की बात की थी, ठीक है, इतनी मैंने कल सारी चीजों पर मैं बात करके गया हूँ, ठीक है, एंड नेचुरल पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन की बात की थी। ये सारे टर्म आपके दो नंबर देंगे, ये मैंने एक लाइन में जो लिखी है ना बात, ये दो मार्क्स की है गेट में, ध्यान रखना, गेट में दो मार्क्स की बात है ये, एग्जैक्टली, ठीक है, ये दो नंबर की बात भाई साहब लिखी है, यहां पे हमने डिके रेशियो की बात की थी, ओवरशूट की बात की थी, ठीक है, टाइम पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन क्या था, नेचुरल पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन क्या हुआ करता था, इसकी मैंने बात की थी, ठीक है, चलो ठीक है, नाउ यहां तक हम लोगों ने बात कर ली थी, ये सारे टर्म क्लियर है, दोबारा लिखाने मैं नहीं लिखाऊंगा अभी, मैं क्वेश्चन दूंगा तब मैं लिखाऊंगा, ठीक है, चलो हाँ, मैंने टाइम पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन तक बात कर ली थी, नेचुरल पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन की मैंने बात की थी कि तब वो ओमेगा इक्वल टू जीरो से मूव करने लगता था, वहां पे मैंने नेचुरल पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन की बात की थी, राइट। चलो अब मैं जो बात करूंगा यहाँ पे, अब मैं जो बात करने वाला हूं यहाँ पे नेचुरल फ्रिक्वेंसी ऑफ ऑक्सीलेशन की, ठीक है, नेचुरल फ्रिक्वेंसी ऑफ ऑक्सीलेशन ओमेगा एन, जो देखो जो हमने टाइम पीरियड, फिर से एक बार हेडिंग डाल दो टाइम पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन, वहीं से कनेक्ट करूंगा मैं, टाइम पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन जो भी सिक्स पॉइंट होगा शायद, टाइम पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन इसकी मैं कल बात कर रहा था, टाइम पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन, ठीक है, इसकी मैं बात कर रहा था, टाइम पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन मैं किसको बोलता था, मैं बोलता था कि भाई साहब हमारे पास कोई सिचुएशन इस तरीके की हो, कि हमारा ये रिस्पांस है, ये टाइम है, रिस्पांस वर्सेस टाइम हमारा प्लॉट हो और हम बोलें कि हमारा ये अल्टीमेट वैल्यू है और हमारी कोई भी अंडरडैम बिहेवियर सिस्टम इस तरीके से क्या कर रहा है, मूव कर रहा है, तो मैं बोलता था कि ये क्या था, टाइम पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन, तो मैं बोलता था टाइम टेकन बाय द रिस्पांस टू कंप्लीट वन साइकिल इज कॉल्ड टाइम पीरियड ऑफ द ऑक्सीलेशन, ठीक है, तो मैं बोलता था कि टाइम पीरियड भाई साहब एवरीवेयर क्या है, सेम है, सिर्फ पीक देखो कम होती चली जा रही है, लेकिन टाइम पीरियड एवरीवेयर सेम लगेगा उस तरीके से, फिगर अभी एक गेट 2016 का क्वेश्चन आया हुआ है, ग्राफिकल क्वेश्चन, ठीक है, वहां पे मैंने टी बोला है, ठीक है, वहां पे टी एवरीवेयर आप ग्राफ देखेंगे, एवरीवेयर 100 का डिफरेंस है, ठीक है, तो ये 100 का एवरीवेयर डिफरेंस ये कॉन्सेप्ट है, ठीक है, तो ये टाइम पीरियड नहीं घटता है, सिर्फ आपकी क्या फ्रीक्वेंसी घटने लगती है, फ्रीक्वेंसी के एम्पलीट्यूड कम होता चला जाता है, एम्पलीट्यूड कम होता चला जाएगा, आपका जो टाइम पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन की वैल्यू है वो बराबर रहती है, ठीक है, ये कॉन्सेप्ट आप लोग पता होना चाहिए। नाउ अब मैंने बात की थी कि भाई साहब इसकी वैल्यू निकालते कैसे हैं, टाइम पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन निकालेंगे कैसे, ये मुद्दे की बात है, टाइम पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन निकालेंगे कैसे, तो नोट करके लिखो ये बात, नोट करके आपको लिखना था, मैंने बोला था कि टाइम पीरियड टी इज इक्वल टू टू पाई बाई ओमेगा, ठीक है, अब ओमेगा की मैंने कल बात नहीं की थी, ठीक है, ये ओमेगा क्या है, ओमेगा इज द फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑक्सीलेशन, ये कैसे कैलकुलेट करते हैं, ये पॉइंट है, ओमेगा इज द फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑक्सीलेशन भाई साहब, ठीक है, तो ओमेगा जो कैलकुलेट करते हैं, बहुत ध्यान से समझना, ओमेगा जो कैलकुलेट करते हैं ये इंपॉर्टेंट बात है, अंडर रूट 1 माइनस जीटा स्क्वायर डिवाइड बाई टाउ बी, इसको इस तरीके से कैलकुलेट करते हैं, पहले इतना नोट करो, ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, इसको इससे सारे न्यूमेरिकल्स आपके सॉल्व होने वाले हैं यहां से,
ठीक है, जल्दी से करो इसको। कैलकुलेटेड बोर्ड तो सारा कवर हो रहा है ना, कोई चीज कट पिट तो नहीं रही है ना, एवरीथिंग इज फाइन नाउ। चलो आप लोग अपना थोड़ा क्वालिटी बढ़ा सकते हैं वीडियो की, ठीक है, इन केस क्वालिटी नहीं दिख रही है तो आप क्वालिटी इंप्रूव कर सकते हैं। यहां तक जल्दी से नोट कर लो, फिर मैं क्वेश्चंस बनाऊंगा अभी इस पे, ठीक है। चलो ओके, अब मैं बात करूं नेचुरल फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑक्सीडेशन की। देखो यहां पे देखो एक टर्म और निकल के आएगा, एक टर्म यही से इसी वाले क्वेश्चन से मैं निकालूंगा। मैं बोलूं कि नेचुरल पीरियड ऑफ ऑक्सीडेशन, मैं बात करूं सेवंथ पॉइंट की, सेवंथ पॉइंट की बात करूं नेचुरल पीरियड ऑफ ऑक्सीडेशन, नेचुरल पीरियड ऑफ ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन नेचुरल पीरियड ऑफ ऑक्सीडेशन, ठीक है, नेचुरल पीरियड ऑफ ऑक्सीडेशन की मैं बात करूं तो देखो कैसे बोलूंगा। लाइट वगैरह सब सही है ना? यस यस यस, एवरीथिंग इज फाइन। चलो नेचुरल पीरियड ऑफ ऑक्सीडेशन की मैं बात करूंगा तो कैसे बोलूंगा कि भाई साहब हमारा जो वाई एक्सिस है, वाई एक्सिस है वो ये है, ठीक है, और एक्स एक्सिस पे हमारा टाइम प्लॉट है, एक्स एक्सिस पे हमारा टाइम है, ठीक है। अब ध्यान से देखना, मैं बोलूँ ये हमारी अल्टीमेट वैल्यू है, मैं बोलूँ कि हमारा कोई रिस्पॉन्स है, रिस्पॉन्स है नेचुरली मूव कर रहा है। नेचुरल पीरियड ऑफ ऑक्सीडेशन कब होगा? तब आपका सिस्टम है उसका डैम्पिंग फैक्टर क्या होगा? जीरो। मीन्स सिस्टम कैसा होगा? अनडैम्प्ड। एक्चुअली में ऐसा नहीं होता है, एक्चुअली में नहीं होता, लेकिन हम लोग पढ़ते हैं अनडैम्प्ड सिस्टम की मैं बात करूंगा, मतलब नेचुरली फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑक्सीडेशन होगा तभी उसका उसमें जो टाइम टेकन बाय द रिस्पॉन्स टू कंप्लीट वन साइकिल इज कॉल्ड नेचुरल पीरियड ऑफ द ऑक्सीडेशन। देखो मैं बोलूं कि भैया ये जो फ्रीक्वेंसी है नेचुरल फ्रीक्वेंसी है, मींस इसका जो एम्पलीट्यूड है ये सब सेम होने वाले हैं, ठीक है, तो मैं बोलूं इसमें जो टाइम लगने वाला है, टाइम लगने ये इज कॉल्ड नेचुरल पीरियड ऑफ ऑक्सीडेशन, नेचुरल पीरियड ऑफ ऑक्सीडेशन। ये जो सिस्टम है, ये सिस्टम है, इसके मैं जीटा की बात करूं तो ये जीटा इसका क्या होगा? जीरो। इसका जीटा क्या होगा? जीरो। तो नेचुरल फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑक्सीडेशन की वैल्यू बताओ कितनी होगी? व्हाट इज द वैल्यू ऑफ क्विज, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ नेचुरल फ्रीक्वेंसी, नेचुरल फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑक्सीडेशन, नेचुरल फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑक्सीडेशन किस ओमेगा पे ये कि इसकी जो ये मूव कर रहा है पार्टिकल उसकी फ्रीक्वेंसी क्या है? नाउ टेल मी जल्दी से सारे लोग बता दो। या यस यस, एवरीवन गिविंग करेक्ट आंसर, एवरीवन आर गिविंग करेक्ट आंसर। यस करेक्ट, चलो भैया अब मैं निकालूं, मैं ओमेगा की वैल्यू निकालूं। ओमेगा हमारा होता क्या है? ओमेगा जो होता है अंडर रूट वन माइनस जीटा स्क्वायर डिवाइड बाई टाउ पी। नेचुरल फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑक्सीडेशन की मैं बात करूं, ओमेगा एन की मैं बात करूंगा तो इसका मतलब अंडर रूट वन माइनस का जीरो स्क्वायर डिवाइड बाई टाउ पी। ये टाउ पी रूट के बाहर है, ध्यान रखना टाउ पी रूट के बाहर है। तो नेचुरल फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑक्सीडेशन की जो वैल्यू होती है, नेचुरल फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑक्सीडेशन की जो वैल्यू होती है वो होती है वन अपॉन टाउ पी, वन अपॉन टाउ पी, वन अपॉन टाउ पी। ये चीजें नोट करना। तो जो ये पार्टिकल, सॉरी, ये जो सिस्टम है मूव करेगा, ये जो रिस्पॉन्स होगा वो किस फ्रीक्वेंसी के साथ मूव कर रहा होगा? ओमेगा इज इक्वल टू वन अपॉन टाउ पी। इसका जो फ्रीक्वेंसी होगी वो किस फ्रीक्वेंसी से मूव कर रहा होगा? ओमेगा इज इक्वल टू वन अपॉन टाउ पी।
राइट। यहां तक क्लियर है सारे लोग एक बार बता दो, ये अपना नेचुरल पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन एंड नेचुरल पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन फ्रीक्वेंसी एंड नेचुरल फ्रीक्वेंसी, ये चारों टर्म क्लियर है ना आप लोगों के? देखो पीरियड एंड नेचुरल पीरियड, फर्स्ट पैकेज, दूसरा पैकेज, फ्रीक्वेंसी एंड नेचुरल फ्रीक्वेंसी, ये सारे टर्म क्लियर है ना? ये सारे टर्म क्लियर है किसी, ये जनरल बात कर रहे हैं, किसी जीटा की बात कर रहा होगा। यहां पे जो मैं बात कर रहा हूं यहां पे अपना जीटा इक्वल टू क्या, जीरो की मैं बात कर रहा हूं। क्लियर है ना ये टर्म? यस। नाउ यस, चलो नाउ, ओके नाउ क्विज नंबर टू टुडे सेशन की, व्हाट इज द रिलेशनशिप बिटवीन, बहुत ध्यान से सुनना, व्हाट इज द रिलेशनशिप बिटवीन फ्रीक्वेंसी एट एनी डैम्पिंग फैक्टर एंड फ्रीक्वेंसी एट अनडैम्पिंग सिस्टम, ठीक है? व्हाट इज द रिलेशनशिप बिटवीन ओमेगा एंड अच्छा, इन दोनों में रिलेशन बता दो, इस पे क्वेश्चंस बनते हैं, जल्दी से ये बात बता दो, इन दोनों में क्या रिलेशन होगा? इसी तरीके से नोट्स आपको बनाने हैं, प्रॉपर तरीके से इसी तरीके से नोट्स बनाने, ये नहीं पहले क्या लिखा दो, फार्मूला लिखा दो बाद में क्वेश्चन लिखवा रहे हैं, ऐसा नहीं करना है, ठीक है? यस, जल्दी से सारे लोग रिलेशन निकाल के बता दें मेरे को, द वैल्यू ऑफ, हाँ जल्दी से बता दें, यस सारे लोग कैलकुलेशन कर रहे हैं ना, अपने कैलकुलेशन वाले पार्ट पे है ना आप लोग? अब मैं बात करूं, भाई साहब जो ओमेगा लिखते हैं सॉल्यूशन की मैं बात करूं, जो ओमेगा लिखते हैं वो क्या लिखते हैं, देखो जो ओमेगा लिखते हैं अप 1 माइनस जीटा स्क्वायर डिवाइड बाई टाउ पी, ये ओमेगा लिखते हैं हम लोग, ठीक है? नेचुरल फ्रीक्वेंसी कैसे लिखते हैं भाई साहब? ओमेगा एन की जो हम लोग बात करते हैं वो कैसे लिखते हैं, जीटा इक्वल टू जीरो 1/टाउ पी। Now, अब इन दोनों में हमें रिलेशन निकालना है, तो कैसे निकालेंगे, दिस इक्वेशन 1 दिस इक्वेशन 2 दोनों को क्या कर दो डिवाइड, इक्वेशन 1 डिवाइड बाय इक्वेशन 2 दोनों को डिवाइड कर दोगे तो क्या आ जाएगा, ओमेगा डिवाइड बाय ओमेगा एन इज इक्वल टू टाउपी कैंसिल आउट, ये क्या आ जाएगा, 1 माइनस का जीटा स्क्वायर, दिस इज द रिलेशनशिप बिटवीन ओमेगा एंड ओमेगा एन। यस, तो ये है भाई साहब रिलेशन, क्लियर है ना? क्लियर है?
बिल्कुल हलवा है, रिलेशन में कुछ नहीं है, बस आपको याद लेकिन रखना है, लेकिन याद रखना पड़ेगा आपको, ठीक है, क्योंकि न्यूमेरिकल बिल्कुल एज इट इज गेट में जो न्यूमेरिकल होता है पूरा फॉर्मूला बेस्ड होता है, पूरा फॉर्मूला बेस्ड होता है, तो आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए, गेट का न्यूमेरिकल बिल्कुल फॉर्मूला बेस्ड होगा इसका, यस बिल्कुल फॉर्मूला बेस्ड आने वाला है। जयप्रकाश पहले जो पढ़ रहे हैं ना हम लोग वो चीज अच्छे से पढ़ लें, कंट्रोलर भी पढ़ लेंगे अच्छे से, ठीक है, प्रेजेंट टाइम पे जो चीज पढ़ रहे हैं वो ढंग से पढ़ लें हम लोग। ठीक है चलो ओके नाउ अब मैं देता हूं आप लोगों को एक क्वेश्चन, एक क्वेश्चन, सारे लोग रेडियो क्वेश्चन के लिए, सारे लोग इतना बता दो, एक एक तो दो मैं क्वेश्चन करवाऊंगा मस्त वाले, एक तो दो मैं करवाऊंगा, क्या ऑब्वियस बात है नेचुरल फ्रीक्वेंसी ज्यादा तेजी से मूव कर रहा होगा, है ना, वो नेचुरली जा रहा है, जीटा उसमें है ही नहीं, मींस कोई कंट्रोल ही नहीं कर रहा है, फील करो उसको, है ना, तो नेचुरल फ्रीक्वेंसी क्या होगी, वो ज्यादा होगी ना, क्योंकि उसमें जीटा नहीं है, उस सिस्टम का जीटा नहीं है, तो वो नेचुरल फ्रीक्वेंसी उसकी ज्यादा होगी विदाउट एनी मैथमेटिकली कैलकुलेशन, आप ऐसे फील कर सकते हो नेचुरल फ्रीक्वेंसी ज्यादा होगी, फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑक्सीलेशन किसी पर्टिकुलर जीटा पे मूव कर रहा होगा, तो किसी पर्टिकुलर जीटा पे मूव कर रहा होगा तो उस सिस्टम की कुछ ना कुछ जीटा की वैल्यू होगी, डैम्पिंग फैक्टर होगा उस सिस्टम का, तो उसकी वैल्यू ज्यादा होगी नेचुरल से, ऑब्वियस बात है, ठीक है। चल एक क्वेश्चन बनाया जाए, क्वेश्चन बनाया जाए ना, बहुत आराम से करना, बहुत आराम से करना, बहुत आराम से करना, फाइंड आउट द ऑल द अंडर डैम्प्ड बिहेवियर कैरेक्टरिस्टिक्स, फाइंड द, ऐसे लिख दो, फाइंड द, फाइंड द ऑल, ऑल, चलो ऑल रहने दो, इस सीधे लिखो दो, फॉर एनी सिस्टम, बहुत ध्यान से समझना, हैविंग ट्रांसफर फंक्शन, हैविंग, रहने दो, यहां से भी नहीं स्टार्ट करेंगे, यहां से भी नहीं स्टार्ट करेंगे, यहां से भी नहीं स्टार्ट करना चाह रहे हैं, थोड़ा और, थोड़ा और, वही है ना, क्वेश्चन लिखते लिखते और माइंड में बातें आ जाती है कि यार इसको थोड़ा इस तरीके से भी दे सकते हैं, थोड़ा और देखो, चलो न्यू क्वेश्चन बिल्कुल मिलेगा आपको, किस कहीं पे भी नहीं मिलने वाला ये वाला क्वेश्चन जो लिखूंगा मैं, सेकेंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन, सेकेंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन, बहुत ध्यान से समझना, डिफरेंशियल इक्वेशन क्या गिवन है आपको, क्या गिवन है भाई साहब, आपको गिवन है, सिंपल सा ले लेते हैं, 1.5, ठीक है, डी टू वाई ऑफ टी अपॉन डी टी, ठीक है, प्लस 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 डी वाई ऑफ टी अपॉन डी टी, ठीक है, डी वाई टी अपॉन डी टी प्लस थ्री प्लस थ्री वाई ऑफ टी अपॉन डी टी, ओके, इज इक्वल टू 15 एक्स ऑफ टी, एक्स ऑफ टी, दिस इज द आवर सेकेंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन, बहुत ध्यान से समझना, दिस इज द आवर सेकेंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन, राइट, नहीं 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 ये थ्री वाई टी होगा केवल,
ये 3YT 3YT फाइन नाउ फाइंड आउट बहुत ध्यान से समझना, फाइंड आउट ए पार्ट में क्या है भाई साहब, ओवरशूट, फाइंड आउट ओवरशूट, बी पार्ट डिके रेशियो बहुत ध्यान से समझना, सी क्या है, सी पार्ट में आपको कैलकुलेट करना है, ऑप्शन नहीं है, ये टिक मत मारना, ये क्वेश्चंस हैं, ठीक है, डिके रेशियो ओवरशूट, राइज टाइम कैलकुलेट कर लोगे ना आप लोग, राइज टाइम एक क्वेश्चन 50 क्वेश्चन पे भारी पड़ेगा ये, डी पार्ट पीक टाइम ठीक है, पीक टाइम ई पार्ट, एक क्वेश्चन ये 20-50 क्वेश्चन पे भारी पड़ने वाला है आपका, एक क्वेश्चन करो, इसी क्वेश्चन की वजह से कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं आज क्लास लंबी मैंने रखी है, क्योंकि ये सारे एक क्वेश्चन करवाएंगे 2 घंटे निपट जाएंगे इसमें। गुड आफ्टरनून सोनम, ठीक है चलो, गुड आफ्टरनून का भैया, अब तो गुड इवनिंग हो गया, सो के उठे हो गया। ई पार्ट में मैं बात करूंगा, पीक टाइम, राइज टाइम, डिके रेशियो, ओवरशूट, और क्या मैं बात करूंगा ई पार्ट में, और क्या बात करूं बोलो, फ्रीक्वेंसी की, कैलकुलेट द फ्रीक्वेंसी, ठीक है, ए बी सी डी ई एफ पार्ट, पीरियड ऑफ ऑक्सीडेशन, फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑक्सीडेशन पीरियड ऑफ ऑक्सीडेशन ए बी सी डी ई एफ, जी पार्ट पीरियड ऑफ ऑक्सीडेशन हो गया, नेचुरल फ्रीक्वेंसी ठीक है, और क्या बोल सकते हो आप लोग, एच पार्ट, नेचुरल पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन ठीक है, एंड इसमें एक और पार्ट कर लो, डैम्पिंग फैक्टर खैर आप पहले कैलकुलेट करेंगे, वो मैं यहीं पे लिख देता हूं, आई पार्ट डैम्पिंग फैक्टर ये सब आपका पहला पार्ट होना चाहिए, वैसे मैं इसको चलो यहां पे लिख देता हूं, शुरुआत में ये चीज आप लोग कैलकुलेट करेंगे, मैं इसका ए डैश लिख देता हूं, ठीक है, ए डैश वाला पार्ट, जो इसके जो सबसे जीरो, मतलब ए की पावर में जीरो लिख देता हूं इसको, ठीक है ना, डैम्पिंग फैक्टर ठीक है ना, ए में वन पार्ट, ए जीरो में वन पार्ट, सेकेंड पार्ट इसी में कैलकुलेट करेंगे, टाइम कॉन्स्टेंट ठीक है, और क्या बचा हुआ है भाई साहब, पीक टाइम, राइज टाइम, ये हो गया, कल मैंने आपको सेटलिंग टाइम की वैल्यू नहीं बताई थी ना, कि सेटलिंग टाइम कैसे कैलकुलेट करते हैं, उसका भी पंगा है गुरु, ठीक है, सेटलिंग टाइम और कैलकुलेट करो, चलो रहने दो, एच तक खेलो आप, बिल्कुल इत्मीनान से सॉल्व करेंगे, धैर्य के साथ सॉल्व करेंगे, सारे पार्ट आपको एक ही बार में सॉल्व करने हैं, एक एक करके आराम से हम लोग सॉल्व करते चले जाएंगे, बस सारे कॉन्सेप्ट आप सीखते चले जाएंगे, राइट, क्वेश्चन दमदार है कि नहीं पहले ये बताओ यार, क्वेश्चन में दम लगा कि नहीं, एच पार्ट है अभी भी, इसमें और भी पार्ट बनेंगे आपके, तो ये थी सेकेंड ऑर्डर की पूरी हिस्ट्री जितनी हम लोगों ने अभी तक पढ़ी थी, अब इस पे आपको ये न्यूमेरिकल टैकल करना है,
देख लो पहले तो न्यूमेरिकल जो हम लोगों ने दिया है वो सही फॉर्म में जाएगा कि नहीं जाएगा, ये चीज क्योंकि इंस्टेंट बनाया गया है। क्वेश्चन कैसा लगा आप लोगों को? हाउ यू फील अबाउट द क्वेश्चन? जीरो है बेटा, वो जीरो है, वो जीरो है, वो जीरो ही होंगे, इनिशियल से स्टार्ट करेंगे वो जीरो ही होंगे। क्वेश्चन कैसा लगा? व्हाट अबाउट द क्वेश्चन? पहले आप क्वेश्चन के बारे में थोड़ा फीडबैक दो यार। यस, वो जीरो है बेटा, वाई जीरो, वो अब नहीं भी दिए रहते तब भी आप जीरो कंसिडर कर लिया करो। y ऑफ जीरो एंड y डैश ऑफ जीरो, वो जीरो ही है बेटा, ठीक है? पहले इतने पार्ट करो, अभी जगह नहीं बची है ब्लैक बोर्ड में, नहीं तो और पार्ट बना देता अभी। सेटलिंग टाइम वाला भी पार्ट छूटा हुआ है, जगह नहीं बची, देखिए कंप्रेस हो पाएगा कि नहीं। नहीं भैया, हाँ हो रहा है, हो रहा है, हो रहा है, हो रहा है, कंप्रेस तो हो रहा है। चलो दिख रहा है ना आप लोगों को? दिख रहा है? यस, फाइंड आउट, ये आपने कर लिया ना, आपके दो नंबर सिक्योर हैं, दो नंबर सिक्योर हैं, और गेट यहां से कभी भी बाहर नहीं जाएगा, आपको मैं बता दे रहा हूं, दो नंबर आपके टू मार्क्स सिक्योर हैं यहां से। यस, आंसर भी कुछ लोग देने लगे हैं, तो मुझे सबसे पहले आप लोग आंसर ओवरशूट करना बता के, ए डैश जीरो, ए की पावर जीरो के जो दो पार्ट हैं, डैम्पिंग फैक्टर एंड टाइम कॉन्स्टेंट, इनकी वैल्यू बताओ, सबसे पहले आप इनके साथ खेलो, वही तो निकालना है बेटा, डब्ल्यू ही तो निकालना है, ठीक है? डैम्पिंग फैक्टर एंड टाइम कांस्टेंट की वैल्यू आप मेरे को सबसे पहले बताएंगे, इत्मीनान से सॉल्व करो। आपको मैं पांच पांच मिनट क्या दूं, पांच मिनट तो कम ही पड़ जाएंगे, मैं पहले पार्ट के लिए आपको दे देता हूं तीन मिनट, मैं इन दोनों पार्ट के लिए आपको सबसे पहले दे देता हूं तीन मिनट, थ्री मिनट, थ्री मिनट इसके लिए मैं दे देता हूं, ये दोनों पार्ट के लिए, मीन्स 1.5 मिनट फॉर दिस, 1.5 मिनट फॉर दिस। यस, जल्दी से अपनी, देखो आप लोग कमेंट करके अपनी बात लिखा करो। यस, जल्दी से स्टार्ट करो। यस यस, आंसर देख पा रहा हूं मैं, यस, सारे लोगों का आंसर का टाऊ की वैल्यू, टाऊ पी की वैल्यू और जीटा की वैल्यू सही आ रही है। मुझे नहीं पता, मुझे आंसर देखो नहीं पता, मैं भी आप लोगों के सामने सॉल्व करूंगा, मुझे आंसर आंसर के बारे में नॉलेज नहीं रहती है ज़्यादा, सॉल्व करने पे आते हैं आंसर अपने, तो मैं कोई घर से क्वेश्चन यहीं पर बन जाएगा, क्वेश्चन क्या दिक्कत है यार, बना लो क्वेश्चन खुद, क्वेश्चन बनाने और क्वेश्चन सॉल्व करने में इतना मज़ा नहीं है जितना मज़ा थ्योरी पढ़ने में होती है। लेकिन गेट क्या, गेट की डिमांड रहती है यार, क्वेश्चन तो आपको रैंक लानी है फिर थ्योरी का मजा लोगे ना, तो पहले रैंक लाओ, तो क्वेश्चन लगाओ, फिर जाके वहां फील करो। चलो, वेरी गुड वेरी गुड, मैं भी सॉल्व करना स्टार्ट करूं क्या? चलो मैं इधर से सॉल्व करना स्टार्ट करूं। तो सबसे पहले आप लोगों ने इसका ट्रांसफर फंक्शन लिखा होगा, है ना? सबसे पहले आप लोगों ने इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट किया होगा, तो मैं इधर क्वेश्चन लिख लेता हूं पहले, क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन को कॉपी पेस्ट कर लो ना, क्वेश्चन को क्रॉप कर लेता हूं। ये होता है डिजिटल बोर्ड का फायदा,
ये आ गया लो क्वेश्चन, दिख रहा है ना सारे लोगों को क्वेश्चन, ये है डिजिटल बोर्ड का फायदा। ठीक है, क्वेश्चन आपको करना नहीं पड़ेगा। चल तो ये है भाई साहब क्वेश्चन आपका। ठीक है चल, अब मैं बात करूं भाई साहब, अब मैं बात करूं कि यार सबसे पहले बेसिक क्या चीज है, हमको ट्रांसफर फंक्शन आना चाहिए लिखना। बेसिक क्या है, हमको ट्रांसफर फंक्शन आना चाहिए लिखना। तो ट्रांसफर फंक्शन उसके लिए हमको ये स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करना पड़ेगा। स्टैंडर्ड फॉर्म हमारा क्या था, टाउ पी स्क्वायर डी टू वाई ऑफ टी अपॉन डी टी स्क्वायर प्लस टू जीटा टाउ पी डी वाई ऑफ टी अपॉन डी टी प्लस y ऑफ t इज इक्वल टू के पी एक्स ऑफ टी। राइट, इतना हमारा क्या था, ये स्टैंडर्ड फॉर्म था। सारे मैं एज्यूम करके चल रहा हूँ, सारा डेविएशन वेरिएबल में लिखा हुआ है। यहाँ पे वैल्यू कितनी है, 1। तो इसको पहले हम लोग क्या कन्वर्ट करना पड़ेगा, 1 में। ये मैं पहले भी आप लोगों को एक बार बता चुका हूँ, ठीक है। जो लोग कॉन्टिन्यू होंगे वो लोग समझ रहे होंगे, इसको पहले क्या करना पड़ेगा भाई साहब, 1। जो लोग पिछला वाला मेरा लेक्चर अटेंड किए होंगे उसका ये वाला सही जाएगा, अदरवाइज गलत कर लेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, 3 से इसमें डिवाइड कर दो। 3 से इसमें डिवाइड कर देंगे, यहाँ पे 3 कर देंगे, यहाँ पे 1/3 कर देंगे, यहाँ पे 3 कर देंगे और यहाँ पे भी 3 कर देंगे। ठीक है, अब इसको यहाँ से कंपेयर कर सकते हैं, नाउ कंपेरेबल है ये। अब ये क्या है, अब इसको आप कंपेयर किया जा सकता है। राइट, अब देखो टाउ पी स्क्वायर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टाउ पी स्क्वायर की जो वैल्यू हो गई वो हो गई 0.5। तो यहां से जो टाउपी की वैल्यू आ जाएगी, टाउपी की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी अंडर रूट 0.5। इसका रूट कितना होता है, 0.707। तो ये जो वैल्यू आएगी 0.707। एक चीज मैं आपको बताऊं मजेदार, जब भी फ्रैक्शन लिखा हो उसका रूट लेते हैं तो उसकी वैल्यू बढ़ती है, जब भी आपका फ्रैक्शन के अलावा कोई वैल्यू लिखी है जैसे 2 लिखी है तो इसकी वैल्यू घटेगी। ये भी अपने मजेदार बात है, मतलब 0.5 है, इसका आपने रूट लिया, रूट किसी के ऊपर चढ़ा देते तो वो छोटा कर देता है, सिस्टम को क्या कर देता है, छोटा कर देता है। ठीक है, तो देखो इसने बढ़ा दिया इसको, तो ये भी एक सोचने वाली बात होती है। ठीक है, ऐसा क्यों होता है, आप लोग विचार करना इस पे। ठीक है, तो ये चीज तब रूट फ्रैक्शन वाली वैल्यू को बढ़ाता है और जो वैल्यू लिखी हुई है 1 से ग्रेटर देन है तो उसको कम करता है, ऐसा क्यों होता है सोचना। ठीक है, तो ये भी रूट की काफी खासियत बात होती है। चलो नाउ अब देखो टाउपी की वैल्यू आ गई इतनी, 2 जीटा टाउपी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 2 जीटा टाउपी की वैल्यू भाई साहब कितनी है, कंपेयर करो 1/3 कितनी है, 1/3 यहां पे रख दो 1/3। राइट, 2 जीटा टाउपी की वैल्यू आ गई 1/3, टाउपी की वैल्यू इतनी है, टाउपी की वैल्यू कितनी है इतनी, तो यहां से जीटा की जो वैल्यू आ जाएगी 1/3 मल्टीप्लाई बाई टाउपी, टाउपी की वैल्यू कितनी है 0.0707। तो यहां से आपका जो डैम्पिंग फैक्टर की जो वैल्यू आ जाएगी वो आप लोग सारे लोग मेरे को बता दोगे, डैम्पिंग फैक्टर की वैल्यू कितनी आई, सारे लोग जल्दी से बता देंगे कि डैम्पिंग फैक्टर की वैल्यू कितनी आई, डैम्पिंग फैक्टर कितना आया भाई, 0.235। ये रही ना, ये वैल्यू है, यस। नाउ सारे लोग इसको भी कैलकुलेशन कर लेंगे, ठीक है, सारे लोग इसकी भी कैलकुलेशन कर लेंगे कि ये चीज इसको सेटिस्फाई कर रही है कि नहीं कर रही है। तो इतनी अभी आप लोगों ने बेसिक जो जीरो लेवल की जो कैलकुलेशन की वो आपने किया, क्या निकाला भाई साहब, सबसे पहले मैं जीटा और टाउ तो निकालने तब हम प्रोसेस को आगे बढ़ा पाएंगे। अरे वाह, ठीक है, इतनी स्पीड होनी चाहिए ना। चलो नाउ अब देखो मैच करवाना, ठीक है ना, जिसने भी कैलकुलेशन पूरे पार्ट की कर ली है वो अपनी कैलकुलेशन को मैच करवा ले, कहीं पे गलत तो नहीं है, क्योंकि आंसर कहीं पे भाई साहब दिखा नहीं है। ठीक है, यस, किसी ने रीजन लिखा है, इट इज बिकॉज ऑफ टेकिंग द रूट द डिनोमिनेटर ऑफ द फ्रैक्शन डिक्रीजेस विच इंक्रीजेस द ओवरऑल वैल्यू ऑफ द रूट। वाह, ठीक है,
एग्जैक्टली ठीक है चलो। नाउ अब मैं बात करूं पहला क्वेश्चन, पहला वाला जो पार्ट है वो क्या है भाई साहब, ए पार्ट, ए पार्ट की मैं बात करूं। यहां तक क्लियर है ना सारे लोग, पहले ये बता दो जीटा और टाउ के साथ आप लोग सेटिस्फाई कर रहे हो ना, यहां तक तो क्लियर है। अब मैं बात करता हूं ए पार्ट की, जो अपने ये 8-10 पार्ट है, 4-4-8 और जो 10 पार्ट थे, 4 पार्ट ये हैं, 4 पार्ट ये हैं, 4-4-8 और अपने 2 स्मॉल पार्ट थे 10। जो 10 पार्ट में मैं सबसे पहले एक पार्ट की बात करूं, ए पार्ट की बात करूं, पहले पार्ट की बात करूं, उसको मैं ए पार्ट दे दूं या पहला पार्ट दे दूं, मैं बोलूं कि भाई साहब ओवरशूट, ओवरशूट, ओवरशूट कैलकुलेट करो। ओवरशूट कैसे कैलकुलेट आप लोगों ने किया होगा, ओवरशूट आप लोगों ने लिखा होगा, ओवरशूट आप लोगों ने लिखा होगा, ए अपॉन वी लिखा होगा, ए अपॉन वी लिख सकते हो नहीं भी लिख सकते हो, ई टू पावर माइनस का पाई जीटा अपॉन अंडर रूट वन माइनस का जीटा स्क्वायर, अंडर रूट वन माइनस का जीटा स्क्वायर, यस ठीक है। नाउ नाउ अब मैं बात करूंगा भाई साहब ओवरशूट की वैल्यू बता दो, ओवरशूट कैलकुलेशन बहुत हिसाब से करना, e टू पावर माइनस का पाई जीटा की वैल्यू कितनी आई, 0.235 अपॉन अंडर रूट वन माइनस 0.235 का स्क्वायर। बहुत ध्यान से कैलकुलेशन करना, इसकी गलती होने के यहां पे चांसेस बहुत ज्यादा रहते हैं। यस कुछ लोग आंसर अपने दे रहे हैं, यस वेरी गुड, बहुत अच्छा लगता है इस तरीके से लोग आंसर देते हैं, पूरे 10 पार्ट का एक साथ लिख डाला है, तबाही मचा रखी है, 10 पार्ट का एक साथ 10 क्वेश्चंस का आंसर एक लाइन में, ये होना चाहिए। यू कैन ऑल्सो ट्राई, जिन लोगों का भी निकल गया हो वो एक एक लाइन में लिखे पूरे 10 पार्ट का आंसर। नाउ सारे लोग इसकी कैलकुलेशन करेंगे, ओवरशूट कितना आया भाई साहब, सारे लोग मेरे को बताएंगे ओवरशूट कितना आया, सारे लोग बताएंगे ओवरशूट की वैल्यू, जल्दी से बताएंगे ओवरशूट कितना आया, ओवरशूट की वैल्यू आ रही है 0.46, सारे लोगों का ये आया ना, दिस इज करेक्ट, यस 0.46 चल जाएगा, मीन्स 0.46। जनरली जो क्वेश्चन होता है गेट में वो परसेंटेज ओवरशूट पूछता है, ठीक है, तो मैं परसेंटेज ओवरशूट की बात करूं, नहीं चलो उसके लिए मैं दूसरा क्वेश्चन लूंगा, उसमें थोड़ा और घुमाऊंगा मैं आप लोग, चलो। नाउ ए पार्ट इज क्लियर ना, सभी लोगों का क्लियर है ए पार्ट, सारे लोग देखो एक क्वेश्चन कर लो, ऐसा कर लो कि यार फिर क्वेश्चन ना करने पड़े, एक क्वेश्चन कर लो ढंग से, सारे लोगों का ए पार्ट क्लियर है, ए पार्ट में कोई किसी का डाउट तो नहीं बचा है ना, यस ए पार्ट सारे लोगों का क्लियर है, ए में कोई समस्या तो नहीं है भाई साहब, यस सारे लोगों का आंसर आ रहा है, ए में किसी प्रकार की दुविधा समस्या पीड़ा कोई तो नहीं है ना, क्लियर है ए पार्ट तक, ए पार्ट तक गुड फील कर रहे हो आप लोग, या ए पार्ट तक गुड फील कर रहे हो ना, नाउ चलो नाउ पार्ट बी, पार्ट बी की मैं बात करूं, पार्ट टू या पार्ट बी, पार्ट टू में मैंने क्या बोला, डिके रेशियो मैंने आपको बताया था, जब आप ओवरशूट कैलकुलेट कर ही चुके हो तो यहां से डिके रेशियो डायरेक्ट आप कैलकुलेट कर सकते हो, कैसे, ओवरशूट का स्क्वायर कर दो, ओवरशूट का स्क्वायर कर दो, एक तो ये, दूसरा क्या है, फर्स्ट वे ये है, ठीक है, सेकंड वे आप और क्या कर सकते हो, ई टू पावर माइनस का 2π जीटा अपॉन अंडर रूट 1 माइनस का जीटा स्क्वायर, दूसरा काम ये कर सकते हो डिके रेशियो के लिए, किसके लिए, डिके रेशियो के लिए काम कर सकते हो, ठीक है। चल यहां से जो आपने कैलकुलेशन की होगी दोनों से सेम वैल्यू आएगी, दैट इज योर कितना आया जल्दी बता देंगे सारे लोग, दैट इज योर द वैल्यू ऑफ द डिके रेशियो, डिके रेशियो, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ द डिके रेशियो, 0.46
0.21, 0.2189. क्लियर है ये? आप लोग कैलकुलेशन करते चले जाओ, जिन्होंने नहीं की है कैलकुलेशन वो लोग अब करते चले जाएं, या तो ओवरशूट का डायरेक्टली स्क्वायर कर दो, बात खत्म हो जाएगी, या क्या करो इसमें फार्मूले में रखो वैल्यू, वैल्यू पुट करो, ये देखो जल्दी आउटपुट आना चाहिए आपका, आउटपुट ये आ रहा होगा। यस, तो डिके रेशियो तक कोई समस्या नहीं, डिके रेशियो सब लोगों का क्लियर है ना, दूसरा पार्ट सारे लोगों का क्लियर है, एक एक पार्ट बिल्कुल निपटाते चले जा रहे हैं हम लोग, दूसरा पार्ट आराम से सारे लोगों को कोई समस्या तो नहीं है, क्लियर है? एक बार सारे लोग बता दें बिल्कुल क्लियर है। सारे लोग मेरे को बता देंगे दूसरे पार्ट तक कोई समस्या तो नहीं है। यस, दूसरा पार्ट बिल्कुल सारे लोगों का यही आंसर आ रहा है ना, क्लियर है? देखो आना चाहिए भाई, आना चाहिए, मैं इसी वजह से साथ साथ में सिर्फ मैं कैलकुलेशन वाला पार्ट आप पे छोड़ रहा हूं, कॉन्सेप्ट वाला पार्ट पूरा उठा रहा हूं मैं। सिर्फ मैं कैलकुलेशन वाला पार्ट आपसे चाहता हूं कि आप लोग बोलो, वही मैं आंसर लिख रहा हूं यहां पे, आप लोगों का देख के ही लिख रहा हूं। शिवम ने मारा है लंबा छक्का, शिवम ने मारा है लंबा छक्का, पूरे एक साथ दिए हैं आंसर शिव ने, ठीक है? और ये एक और बैक टू बैक, ठीक है? कुछ लोग लंबे शॉट भी खेल रहे हैं, कुछ लोग सिंगल दुक्की से काम चला रहे हैं है ना, एक एक, मैं सिंगल दुक्की से भाई साहब काम चला रहा हूं, मैं लंबा छक्का नहीं मारता हूं, ठीक है? लंबा छक्का टाइम आने दो, एक साथ मार देंगे, 5-6 मार दो एक साथ, ठीक है? या हम लोग अभी सिंगल दुक्की से खेलेंगे, बस आउट नहीं होना है। सिंगल दुक्की से खेलो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आउट नहीं होना है, आउट हो गए तो फिर दिक्कत हो जाएगी, फिर सिर्फ मारा लंबा छक्का तो फिर कैच नहीं होना है, ठीक है? यस, हाँ मतलब टिक्के खेलना है अपन को, अपन को बिल्कुल टिक्के खेलना है, ठीक है? डटे रहना है, आउटपुट और रन अपने आप बन जाएंगे, रन तो फिर अपने आप बन ही जाएंगे, रैंक तो नंबर तो अपने आप खिंची जाएंगे, बस टिक्के खेल जाओ, गलत मत करो क्वेश्चन, आप लोग गलत मत करो, ठीक है ना? पता चला जल्दी के चक्कर में, लंबे लंबे शॉट खेलने के चक्कर में गलत करके चले आए तो फिर रैंक गड़बड़ा जाएगी, आराम से क्वेश्चन सॉल्व करो, लेकिन सही करके आ जाओ, जितने ज्यादा आपके सही चले जाएंगे ना रैंक अपने आप आ जाएगी, ये चीज है। यस यस, लंबा खेलना है आपको, नाउ इत्मीनान से, नाउ पार्ट थ्री, अभी तक हम लोग कितने कितने नंबर ले चुके हैं, दो दो चार नंबर ले चुके हैं भाई साहब, इनकेस टाउ और उसके मैं नंबर ना कैलकुलेट करूं तो 2 मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, तो ये दो नंबर उठाएगा ओवरशूट, ठीक है? इनकेस किसी बच्चे ने बिल्कुल आराम आराम से सॉल्व किए होंगे तो उसके 4 नंबर आप लोग कंसिडर कर सकते हैं। चलो चलो भाई, थर्ड पार्ट, थर्ड क्या था? डटके खेलना है अपन को, डटके खेलना है, लंबा खेलना है। थर्ड पार्ट था राइज टाइम, भाई साहब बताओ, राइज टाइम फार्मूला मैंने कल लिखवाया था, राइज टाइम का क्या था जल्दी से सारे लोग बताएंगे, फार्मूला मैंने लिखवाया था, जल्दी से बताएंगे सारे लोग फार्मूला राइज टाइम का। राइज टाइम का क्या फार्मूला बताया था मैंने? तो राइज टाइम उन लोगों ने जो लिखा था, पाई माइनस फाई डिवाइड बाई ओमेगा, लेकिन ओमेगा भी आप लोगों को कैलकुलेट करना पड़ेगा, टी, यस देयर इज ओमेगा, यस आ जाएगा, ओमेगा भी आ जाएगा ना। हमारा फाई क्या होता था, हमारा जो फाई होता था, फाई क्या होता था, टेन इनवर्स अंडर रूट 1 माइनस का जीटा स्क्वायर डिवाइड बाई जीटा, दिस इज अवर फाई। जीटा आप निकाल चुके हो, जीटा की वैल्यू आप लोग निकाल चुके हो,
और ओमेगा चाहिए होगा, तो ओमेगा एक पार्ट में मैंने पूछ रखा है, तो पहले कैलकुलेशन क्यों ना ओमेगा की कर ली जाए, पहले क्यों ना कैलकुलेशन आप ओमेगा की कर लो। नो, इससे पहले आप एक पार्ट सॉल्व करो, इसका जो पार्ट था मुझे, खैर ये वाला पार्ट पहले देना चाहिए था आइडियली, है ना। ये वाला पार्ट किधर गया भाई, किधर गए ये सब। नेचुरल फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑक्सीलेशन, फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑक्सीलेशन, ई पार्ट, ई पार्ट की आप लोग यहां पे बात करोगे, अभी आप लोग बात करोगे ई पार्ट की, ई पार्ट की यहां पे थोड़ी सी बात कर लो अभी से ही, मैं फिर ई पार्ट में नहीं इसकी कैलकुलेशन करवाऊंगा, मैं अभी ई पार्ट की यहां पे बात किए ले रहा हूं, ठीक है ना। ई पार्ट, ई पार्ट में मैंने पूछ रखा है कि फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑक्सीलेशन, फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑक्सीलेशन, ई पार्ट में मैंने ये पूछ रखा है ग्रुप, ठीक है, ई पार्ट में मैंने ये पूछ रखा है, ठीक है, ई पार्ट, तो ई पार्ट अभी सॉल्व कर लो। तो फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑक्सीलेशन क्या होता था, ये सारे फार्मूले याद रखो, देखो 1 माइनस का जीटा स्क्वायर डिवाइड बाई टाउ पी, याद रखो, ठीक है। जीटा और टाउ पी आप लोग इनिशियल कैलकुलेशन में सॉल्व कर चुके हो, जीटा और टाउ पी अंडर रूट 1 माइनस 0.235 था ना, का स्क्वायर डिवाइड बाई टाउ पी कितना था, 0.707, ठीक है। तो यहां से फ्रीक्वेंसी कितनी आ जाएगी ये बता दो, यस, कुछ लोग बड़ी टेक्निकल बात कर रहे हैं, कॉन्सेप्चुअल बात कर रहे हैं, देखो भाई साहब कुछ लोग बड़ी अच्छी बातें कर रहे हैं, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है ये कमेंट देख के। कुणाल ने काफी ढंग से ढंग की बात की है, कुणाल ने काफी ढंग की बात की है, सोचने वाली। इसकी वैल्यू बताओ पहले, ओमेगा कितना आया, 1.374, किसी ने काफी ढंग की बात कर रखी है, ठीक है। चलो, तो हम लोगों ने ये ही पार्ट में कैलकुलेशन की, अब इसको हम लोग डाल दें कहां पे, यहां पे राइज टाइम में इसको उठाएंगे, है ना, इसको हम लोग उठाएंगे राइज टाइम में। चलो भाई साहब, इसको उठाना है राइज टाइम में, इसकी वैल्यू यहां पे डाल देना, फाई की वैल्यू, फाई की वैल्यू भाई साहब कितनी आई, आप लोगों ने कैलकुलेट की होगी, फाई की वैल्यू जल्दी से बता दो मेरे को, सभी लोग पकड़ पा रहे हैं ना इस क्वेश्चन को, सारे लोग पकड़ पा रहे हैं ना, पकड़ पा रहे हैं ना, फाई की वैल्यू बताओ भाई साहब, फाई इक्वल टू कितना आ जाएगा, टेन इनवर्स अंडर रूट 1 माइनस 0.235 का स्क्वायर डिवाइड बाई 0.235। चलो, फाई की वैल्यू कितनी आई गुरु, फाई की वैल्यू आई है भाई साहब, चिराग यू आर सेइंग अबाउट फाइव राइट, आप फाइव के बारे में बात कर रहे हैं क्या, 76 पॉइंट आपकी वैल्यू मैं उठा ले रहा हूं, 76.35, अरे यार 76 पॉइंट कितना करेक्ट है, 66 वाला है कि 4 वाला है कि 35 वाला है, 36 वाला है ना, यस 36 के साथ काफी लोग सेटिस्फाइड है, 0.36। देखो यार, डेसिमल के बाद मैटर कर जाती हैं चीजें, ठीक है, तो थोड़ा केयर करो कैलकुलेशन वाले पार्ट की, कैलकुलेशन वाले पार्ट की केयर करो, हो सकता है वो एनएटी टाइप का क्वेश्चन हो, ठीक है। तो फाइव की वैल्यू इतनी आ गई, ओके ओके वेरी गुड, यस। अब देखो जो इंपॉर्टेंट बात है, आपने सब कुछ इसमें कैलकुलेट कर लिया, जो काम की बात है और मुद्दे की बात है और पते की भी बात है, वो क्या है भाई साहब, वो ये है कि देखो, या तो आप क्या करो, फाई को डिग्री में बदल लो, या तो आप इसको भी डिग्री में बदल लो, ठीक है, या तो आप इसको भी डिग्री में बदल लो, ये तो आपका डिग्री में आया ही होगा, जो ये है ना, ये डिग्री में आया है, पहले ये यहां पर बहुत केयर करना, ये जो वैल्यू आई है वो भाई साहब डिग्री में आई है, वो किस में आई है, डिग्री में आई है, ये वैल्यू आई है भाई साहब, ये डिग्री में आई है, राइट, ये डिग्री में आई है, तो क्या करोगे, इसको भी डिग्री में बदल लो या इसको भी डिग्री में बदल लो, तो राइज टाइम कभी डिग्री में तो होता नहीं यार, रेडियन में बात करो, ठीक है, तो इसको हम लोग किस में कन्वर्ट करेंगे, रेडियन में, तो 76.36 रेडियन में मींस पाई बाई 180, पाई डिवाइड बाई 180, राइट, ठीक है। तो इसकी जो वैल्यू आएगी रेडियन में कितनी आएगी, 1.332, एक को बदल लो, नहीं तो फिर दोनों चीजें चेंज करनी पड़ेंगी, ठीक है, राइट, ये किस में आएगा,
ओमेगा आपका किस में आया भाई साहब? ये रेडियन पर सेकंड में आया है, एक बात ध्यान रखना, ये जो ओमेगा आया है ये रेडियन पर सेकंड में आया है। आप लोगों ने यूनिट नहीं बताई यार, रेडियन पर सेकंड में आया है गुरु, ठीक है। और ये वाला भी किस में आ गया? रेडियन में, ठीक है। और पाई की वैल्यू 3.14 वो भी किस में होती है? रेडियन में। तो रेडियन रेडियन सब कैंसिल आउट हो जाएगा, सिर्फ किस में बात बचेगी? सेकंड में बात बचेगी। बात किस में बचेगी? सेकंड में। देखो यहां पे थोड़ा केयर करना चीजों की, ठीक है ना, यहां पे थोड़ा केयर करने की जरूरत है। पाई की वैल्यू कितनी रख देंगे हम लोग यहां पे? राइस टाइम में लिखूं तो कैसे? देखो लिखूंगा राइस टाइम में लिखूं, पाई की वैल्यू 3.14 माइनस फाई की वैल्यू जो लिखूंगा वो लिखूंगा 1.332 डिवाइड बाई ओमेगा। ओमेगा कितना आया आपका? ओमेगा जो आया 1.374 ओमेगा और फाई दोनों एक ही जैसे आए क्या? 1.374 ये किस में आया आपका? रेडियन पर सेकंड। ये आपका रेडियन पर सेकंड, ऊपर वाली वैल्यू आपकी रेडियन में है। तो रेडियन रेडियन कैंसिल आउट, पूरी जो वैल्यू बची वो किस में बची भाई साहब? सेकंड में बात की है। तो इसकी इसका पूरा सॉल्व करोगे तो कितना आएगा दिखाओ? पूरा आपने जो सॉल्व किया वो कितनी आई वैल्यू? TR इक्वल टू 1.316। तो TR की जो वैल्यू है 1.316 सेकंड। ये भाई साहब इस वाले पार्ट को बड़े केयर करने की जरूरत थी, या इसको बहुत केयर करने की जरूरत थी। सारे लोग सेटिस्फाइड है ना विद दिस? सारे लोग गुड फील कर रहे हैं ना इसको लेकर? कुछ संदेह तो नहीं है? या सारे लोगों का सही आंसर जा रहा है भाई? सारे लोग गुड फील कर रहे हैं ना इसको लेकर? कि कुछ लोग जबरदस्ती के रन बना रहे हैं, हैप्पी होना इसके साथ? यस, यस यस यस। चलो भाई, तो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट था, जो आपको जो बात पकड़ के रखनी थी, वो क्या बात पकड़ के रखनी थी बताओ? जो भाई साहब आपको बात पकड़ के रखनी थी, जहां पे कैलकुलेशन ठुकने के चांसेस थे, वो कहां पे थे? यहां पे एक अपना भाई साहब निकल के आ रहा था डिग्री में, और एक अपना निकल के आ रहा था किसमें? रेडियन में, ठीक है। तो यहां पे थोड़ा केयर करने की जरूरत थी हम लोगों को। यस, तो यहां पे आपको बहुत केयर करने की जरूरत थी। ये भाई साहब अपने डिग्री में खेल रहे थे, ये अपने भाई साहब डिग्री के साथ खेल रहे थे, ठीक है, और ये अपने भाई साहब किसके साथ? रेडियन के साथ खेल रहे थे। तो मैचिंग तो नहीं हो सकती है ना, एक ही जैसी चीजें लेके आओ, ठीक है ना, राइट। तो एक ही जैसी घटाया जोड़ा जाएगा सिमिलर लोगों में, ठीक है ना, ऐसा नहीं होगा कि समझ रहे हो ना, डिफरेंट डिफरेंट चीजों में नहीं हो सकता ये कुछ। डिग्री और रेडियन के साथ आप नहीं, बात नहीं बनेगी, ठीक है ना, डिग्री डिग्री के साथ ही बात बनेगी। ठीक है, यस। चलो भाई साहब, है ना, यहां तक की बात हो गई, यहां तक की बात हो गई। कहां तक पहुंचे हम लोग? हम लोग पहुंचे कहां तक भाई? किस पार्ट तक पहुंचे इतना तो बताओ, कहां तक पहुंच गए? ओके, हम लोग चार पार्ट कंप्लीट कर लिए, राइज टाइम तक पहुंच गए। राइज टाइम में हमको जरूरत पड़ गई थी फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑक्सीलेशन की, तो हम लोगों ने यहां से फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑक्सीलेशन को भी कैलकुलेट करके रख लिया, राइट। इनसाइड आउट मार दिया, वेरी गुड, ठीक है। तो ये चीज है, फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑक्सीलेशन की जरूरत पड़ी तो हमने इसके साथ भी काम कर लिया, ठीक है। अब बात करते हैं पीक टाइम की। अब हम लोग पार्ट फोर, काफी ऊपर जाना पड़ रहा है ना, पार्ट फोर, फोर्थ पार्ट की बात करते हैं, पीक टाइम की फीलिंग ले रहे हो ना, कौन सा पीक टाइम था भाई साहब? कल का जो लेक्चर चला है ना, पीक टाइम की फीलिंग ले रहे हो, मैक्सिमम वैल्यू ऑफ द रिस्पॉन्स,
इट मे बी फर्स्ट, इट मे बी लास्ट, इट मे बी इन बिटवीन. दिस इज कॉल्ड पीक टाइम. यू नो पीक टाइम कहीं पे भी आ सकता है. कल मैंने इसके तीन क्विजेस ली थी, तीन फिगर्स बनाए थे. जो लोग टच में होंगे वो लोग इस चीज को फील कर रहे होंगे. तो पीक टाइम कहीं पे भी आ सकता है. फाइन, चलो. यस, तो पीक टाइम की मैं बात करूंगा. पीक टाइम की बात करूंगा, पाई टाउ पी अपॉन अंडर रूट वन माइनस जीटा स्क्वायर. पीक टाइम की मैं जब भी बात करूंगा तो कुछ इस तरीके से लिखना शुरू करूंगा मैं, ठीक है. पीक टाइम की मैं जब भी बात करूंगा, पाई टीपी, ये सारे फार्मूले आपको किसी भी बुक में नहीं मिलने वाले हैं. जो ये लास्ट के हम लोगों फार्मूले लिख रहे हैं, ये कहीं पे बुक में नहीं दिए गए. आप लोग देखना जाके, कफनर वगैरह कहीं नहीं मिलेंगे आपको, ठीक है. चलो, नाउ पाई टाउ पी के साथ भी हम लोग काम कर चुके हैं, जीटा के साथ भी काम कर चुके हैं. जस्ट वैल्यू रखनी है और कैलकुलेशन करके आउटपुट निकालना है. जस्ट वैल्यू रखनी है, वैल्यू रखनी है. सारे वैल्यू रखो, टाउपी की वैल्यू बताओ दो. सारे लोग अब तो ये तो रख ही सकते हैं ना. यस यस, किसी ने बड़ी मजेदार बात कर दी, किसी ने बड़ी मजेदार बात की है. थोड़ा मैंने किसी का देखा है. या ये राजीव ने काफी डंकी बात की है. आपको पता है राजीव ने काफी डंकी बात की है. इन्होंने क्या किया, कैलकुलेशन अपनी बहुत ज्यादा बचा ली. इन्होंने बोला कि सर आपने ओमेगा तो हमको पढ़ाया है ना, ओमेगा तो हमको पढ़ाया है ना. देखो कितनी जल्दी मैं आपकी बात समझ गया राजीव, आप क्या बोल रहे हो पकड़ लिया मैं. इन्होंने बोला कि सर आप फ्रीक्वेंसी की तो कैलकुलेशन कर चुके हो ना, तो फ्रीक्वेंसी हमारा क्या होता है, वन माइनस जीटा स्क्वायर डिवाइड बाई टाउ पी. इन्होंने ये बोला और इसको हम फ्रीक्वेंसी में कन्वर्ट कर सकते हैं, ऑब्वियस बात है. तो टाउ पी हम लोग कैसे लिखें, पाई बाई फ्रीक्वेंसी. फ्रीक्वेंसी हम लोग कैलकुलेट कर चुके हैं, 3.14 से डिवाइड करना है. खत्म करो बात यार, जो वैल्यू आ जाएगी वो बता दो, ठीक है. तो टाउपी का एक और फार्मूला आपको मिल गया, टीपी का आपको एक और फार्मूला मिल गया. क्या मिल गया, पाई बाई ओमेगा. क्लियर? यस, तो पाई बाई ओमेगा से जाओ ना, कि अदरवाइज कैलकुलेशन करने से आग हो जाएगी, लेकिन थोड़ा स्मार्ट तरीके से सोचना है. तो इस तरीके से हम लोग भी बात कर सकते हैं, पते की बात है कि नहीं, बोलो पते की बात है. ये काफी डंकी बात है, ये है ना, डंकी बात की है इन्होंने, कोई ऐसी वैसी बात नहीं की है. तो डंकी बात को थोड़ा रिस्पेक्ट देना है. पाई बाई ओमेगा लिखो, ओमेगा तो हम ऑलरेडी कैलकुलेट, ओमेगा पे तो काम कर ही चुके हैं ना भाई साहब, ठीक है. तो टाउपी की वैल्यू जल्दी से बता दो कितनी आ रही है, टाउपी पे जल्दी से बता दो वैल्यू कितनी आ रही है. टाउपी की कितनी वैल्यू आ रही है गुरु, 22.285, 22.285 सेकेंड. या सारे लोगों का सही है. यस. किसी का कितना है, 2. ये क्या लिख रहे हो, 2.28 क्या है. अच्छा, मैंने गलत लिख दिया क्या, 2.28 करके है ना. किसी ने ऊपर 22 करके लिखा है, गौरव ने 22 क्या लिखा है फिर भाई, गौरव गुप्ता 22 ये है ना, 22 मत भर के आ जाना 2.2 की जगह, 2.285 जो भी है, ठीक है, 22 मत भर के आ जाना सेकंड. मैंने आपका देख के लिखा था, गौरव ने ऊपर 22 लिखा है, ठीक है ना. तो 2.28 है, बहुत डिफरेंस आ जाएगा, ठीक है ना. दो नंबर मिलने होंगे, नेगेटिव 0.66 लेके आ जाओगे, वैसे एनएटी टाइप का होगा तो दो नंबर जो मिलने होंगे वो नहीं मिलेंगे, ठीक है. वेरी गुड. तो टीपी के साथ आप लोग एग्री कर रहे हो ना, सारे लोग यहां तक हैप्पी हैं, सारे लोग यहां पे हैप्पी हैं, यहां तक गुड फील कर रहे हो, इतना बता दो पहले मेरे को, यहां तक गुड फील कर रहे हो ना सारे लोग. यस, देखो मजा आ रहा है यार, आप लोगों के साथ जो इंट्रैक्शन है ना वो एक अलग ही लेवल का है. वो गुड फील दे रहा है ऑल टाइम.
गुड फील कर रहे हो ना यहाँ तक? यस यस, यहाँ तक आप लोग हो साथ साथ, ठीक है, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। सारे हम लोगों को देखो, गेट में ऐसा तो है नहीं कुछ अलग से पूछ देगा, ये सब चीज़ें गेट में पूछता है, ठीक है। आप लोग प्रीवियस ईयर की एनालिसिस करेंगे, एक पूछता है ओवरशूट केवल, ठीक है, एक ओवरशूट पूछेगा या डीके रेशियो पूछेगा, एक साथ हम लोगों ने सारी चीज़ें पढ़ रही, ठीक है, यहाँ तक ठीक है, यहाँ तक ठीक है, फाइन फाइन फाइन, यस। चार पांच लोग कमेंट कर रहे हैं यार, 51 लोग हैं, 51 लोग एक एक रुपए का भी प्रसाद चढ़ाएंगे, एक एक यस भी बोलेंगे तब भी आप 51 यस आने चाहिए। ठीक है, क्लियर, यहां तक क्लियर। अब मैं बात करता हूं नेक्स्ट पार्ट की। नेक्स्ट पार्ट अपना क्या है, नेक्स्ट पार्ट क्या है, नेक्स्ट पार्ट अपना जो है, पीक टाइम हो गया, फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑक्सीलेशन। नेक्स्ट पार्ट अपना है फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑक्सीलेशन, राइट। इतनी ही हम लोग कैलकुलेट कर चुके हैं, अब मैं बात करूंगा पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन की। पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन पार्ट नंबर 6, पार्ट नंबर 6, पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन की मैं बात करूंगा। पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन पार्ट 6, सिक्स पार्ट की मैं बात करूंगा पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन। पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन, पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन। चलो भाई साहब, पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन क्या होता था, टी इज इक्वल टू 2 पाई वाई ओमेगा। ओमेगा आप ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुके हो, ओमेगा आप ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुके हो, तो यहां से आप सिंपली बात कर सकते हो टी इक्वल टू 2 पाई वाई ओमेगा की जो वैल्यू आई थी वो यहां पे पुट करो, ओमेगा की वैल्यू आई थी वो पुट करो। ओमेगा की कितनी वैल्यू आई थी एक बार आप लोग देख लो, ओमेगा की जो वैल्यू कैलकुलेट होके आई थी वो आई थी 1.347। नाउ पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन, पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन, पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन कितना आया, पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन की मैं बात करूंगा तो कितना आया 4.56 सेकेंड। अच्छा टाइम है, ठीक है ना, मतलब अभी मैं इसका ग्राफ भी प्लॉट करूंगा, ठीक है, चलो ओके ओके यस नाउ। इसके साथ सारे लोग हैप्पी है ना, इसके साथ सारे लोग एग्री कर रहे हैं, कोई भी एक भी सिंगल बंदा मेरे को ऐसा नहीं चाहिए जो डिसएग्री करे चीजों के साथ, ठीक है, हर एक बंदा एग्री करना चाहिए मेरे साथ, ठीक है, हर एक बंदा, जितने भी 50 बच्चे प्रेजेंट हैं, 50 बच्चे आप फील गुड करना चाहिए, गुड फील होना चाहिए उनको। सारे लोग यहां तक ठीक है ना, कंट्रोल में है ना, सारे लोग यहां तक अभी साधे हुए हैं ना पारी अपनी, यहां तक आराम से, या पीयूष यस, यहां तक ठीक है, यहां तक ठीक है, यहां तक गुड फील कर रहे हैं आप लोग। नाउ नेक्स्ट पार्ट की मैं बात करूं, ये था सिक्स, सेवेंथ पार्ट की मैं बात करूं। चलो भाई साहब, सेवेंथ पार्ट में मैंने क्या पूछ रखा है, सेवेंथ पार्ट में मैंने जो बात कर रखी है वो किसकी बात कर रखी है भाई साहब, सेवेंथ पार्ट में मैंने जो बात की है, ज्यादा ही खिंच गया है ना, पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन की बात हो गई है, नेचुरल फ्रीक्वेंसी एंड नेचुरल पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन, नेचुरल फ्रीक्वेंसी की मैंने बात की है, मैंने जो बात की है नेचुरल फ्रीक्वेंसी की बात की है। सेवेंथ में मैंने नेचुरल फ्रीक्वेंसी की बात की है, नेचुरल फ्रीक्वेंसी की बात की है, नेचुरल फ्रीक्वेंसी की मैंने भाई साहब बात की है।
हाँ सोनू, पढ़ लिया था मैंने आपके कमेंट्स, ठीक है. यस यस. नाउ नेचुरल फ्रीक्वेंसी. नेचुरल फ्रीक्वेंसी क्या होता था भाई साहब? नेचुरल फ्रीक्वेंसी मींस सिस्टम कैसा होगा? जीटा जीरो के साथ खेल रहा होगा. जीटा जीरो के साथ खेल रहा होगा. यहाँ पे आप लोग नेचुरल फ्रीक्वेंसी की बात कर रहे होगे, ओमेगा एन की बात कर रहे होगे, ओमेगा एन की बात कर रहे होगे कि आप 1/टाउपी के साथ काम कर रहे होगे आप लोग, 1/√5. इसकी वैल्यू कितनी आई? नेचुरल फ्रीक्वेंसी की वैल्यू कितनी आएगी भाई साहब? टी एन की बात बोल रहे हैं. नेचुरल फ्रीक्वेंसी है ना अपना सेवंथ पार्ट? यस, नेचुरल फ्रीक्वेंसी था ना बेटा हमारा जो पार्ट था, नेचुरल पीरियड ऑफ ऑक्सीडेशन लास्ट वाला था हमारा. जो इससे पहले वाला जो पार्ट था वो हमारा नेचुरल पीरियड है, नेचुरल फ्रीक्वेंसी है. नेचुरल पीरियड ऑफ ऑक्सीडेशन की हम बाद में बात किए थे. नेचुरल फ्रीक्वेंसी है ना, देखो वही तो हम लोग निकाल रहे हैं, नेचुरल फ्रीक्वेंसी. तो नेचुरल फ्रीक्वेंसी की जो बात कर रहे हैं, नेचुरल फ्रीक्वेंसी की जो हम लोग बात कर रहे हैं वो क्या होगा? 1/टाउपी. जीटा तो जीरो, जीटा जीरो तो आपका न्यूमिनेटर गया, न्यूमिनेटर गया, ठीक है, जीटा के साथ. इसकी जो वैल्यू आ जाएगी, एक बार मेरे को बता देंगे क्या नेचुरल फ्रीक्वेंसी की वैल्यू कितनी आई? 1.412, 1.4142. ये तो रूट टू की वैल्यू आ गई, ये तो रूट टू की वैल्यू आ गई. तो 1/√5 इज इक्विवेलेंट रूट टू के होता है क्या? इट मींस 1/√5 इक्विवेलेंट टू रूट टू. ये कॉन्सेप्ट आ गया निकल के, कहीं पे भी यूज करना हो तो इसको यूज कर सकते हो, है ना? ये कॉन्सेप्ट आ गया ना निकल गया, तो इस कॉन्सेप्ट को भी यूज कर सकते हो. चलो नाउ अब मैं बात करूं क्या, अब मुझे क्या बात करना है? नेचुरल पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन. अब मुझे बात करनी है नेचुरल पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन. नाउ मेगा या नहीं, ये हो गया ना. चलो भाई ये था अपना सेवेंथ, एट्थ पार्ट. एट्थ पार्ट की मैं बात करूंगा नेचुरल पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन. नेचुरल पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन मीन्स टी एन की मैं बात कर रहा हूँ, टी एन की बात कर रहा हूँ. तो क्या होता है? 2π/ ओमेगा एन की हम लोग बात करेंगे. नेचुरल मीन्स नेचुरल फ्रीक्वेंसी की भी बात तो करेंगे ना. तो ओमेगा किसके साथ खेल रहा होगा? 1/टाउपी के साथ खेल रहा होगा अपना मस्त, ठीक है. नेचुरल में इसके साथ खेल रहा होगा, वो ऊपर उठ के चला जाएगा. तो ये आ जाएगा 2π/टाउपी, ठीक है. इसकी जो वैल्यू आ जाएगी, एक बार मेरे को जल्दी से बता देंगे सारे लोग, एक बार मेरे को जल्दी से वैल्यू बता देंगे सारे लोग. वैष्णवी का आंसर आया है 4. यार ये आपका 0.44 आ गया है, ये गलत है. ये इलास्वत है ना, ये आपका देखो 0.44, थोड़ा इसको थोड़ा संभाल के खेलना है यहाँ पे, ठीक है. आउट नहीं होना है भाई साहब 0.44 के साथ. 0.44 नहीं होगा, 4.44 होगा, क्योंकि काफी लोगों का 4.44. तो ये कितना आया आप लोगों का आंसर? 4.44, ठीक है. ये भी सेकंड में, यूनिट जरूर ध्यान रखना, ठीक है. ओके नाउ या क्यों सेम है, कोई रीजन बताएगा क्या क्यों सेम है? एक बात इन्होंने, तैयब ने बहुत बढ़िया बात बोली है, उसके पीछे आपको रीजन पता है? इन्होंने बोला कि सर नेचुरल फ्रीक्वेंसी ओमेगा एन, क्या बोला है आपने? नेचुरल पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन एंड पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन, या ओमेगा एन एंड ओमेगा, ये वैल्यू ऑलमोस्ट सेम है. इन्होंने ऐसा बोला है, इन्होंने रीजन मुझे लग रहा है नहीं पूछा है. व्हाट इज द रीजन इज दैट, डू यू नो रीजन क्या है भाई? व्हाट इज द रीजन, ऐसा क्या है रीजन है? यस यस, वो क्लियर हो गया. यहां तक आप लोग सारे पार्ट के साथ हैप्पी है ना? Do you know about that? Something is correct. Someone is saying something is correct. Someone is saying something. Yeah. Vaishnavi is also good thinking.
सारे लोग इतना अच्छा सोच रहे हैं, ये बहुत मुझे मजा आ रहा है। सारे लोग जिस डायरेक्शन में मैं सोचता हूँ, मतलब कि स्टूडेंट इस डायरेक्शन में सोचे उसी डायरेक्शन में आप लोग सोच रहे हैं, ये अच्छी चीज है। या वेरी गुड किरण, बिकॉज ऑफ जीटा इज स्मॉल, जीटा इज स्मॉल मीन जीटा की वैल्यू कितनी है 0.23। जब भी देखो नोट करके ये बात लिखना, आप लोग कभी रिसर्च पेपर वगैरह पढ़ेंगे, ठीक है, ढंग से और डीप में जाएंगे तब ये ओवरडैम वगैरह सिस्टम वगैरह अंडरडैम पढ़ेंगे जाके, बहुत ढंग से बात करेंगे जाके, तो वहाँ पे एक आपको कुछ चीज़ें आपको मिलेंगी। वहाँ पे एक नोट लिखा रहेगा कि जीटा की वैल्यू है लेस देन 0.5 है, लेस देन 0.5 है। तो आप ऑब्जर्व करोगे कि जो फ्रिक्वेंसी ऑफ ऑक्सीलेशन विल बी नियर अबाउट ओमेगा एन ओमेगा, नियर अबाउट ये होगी, तभी हम लोग थोड़ा जो डैम्पिंग फैक्टर होता है वो आपका 0.5 से ज्यादा ही सिस्टम होगा, तभी वो अच्छे से आप कंट्रोल कर पाते हैं, ठीक है ना, 0.7-0.8 के आसपास रहता है। यस यस, तो 0.5 से जब भी कम है, 0.5 से जब भी कम है तो ये दोनों वैल्यू क्या होती है, नियर अबाउट सेम होती है। तो ये कहीं पे आपको बुक में मिलेगा, कुछ बुक में नहीं मिलेगा, पेपर वगैरह आप लोग डालना, ठीक है ना, तो वहां पे ये चीजें मिलेंगी आपको। जीटा जीरो पे तो सब निपट ही जाएगा, वो तो इक्वल हो ही जाएंगे, वो तो मतलब बिल्कुल आइडियल केस हो गया, वो तो वहां पे तो ओमेगा कन्वर्ट ही हो गया ओमेगा एन में जीटा इक्वल टू जीरो पे, वहां पे तो ओमेगा अपना शिफ्ट हो गया ना, जीटा जीरो मीन्स क्या हो गया, जीटा जीरो मीन्स ओमेगा अपना शिफ्ट हो चुका है ओमेगा एन में, बात ही खत्म हो गई, उसकी तो हम लोग बात ही नहीं कर रहे ना, वो तो अपना ओमेगा जो रंग है उसका ओमेगा एन ही है, वो दोनों बातें एक ही हो गई। नेचुरल पीरियड सेम रहेगा या पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन। अच्छा, आपने जो ऊपर बात की थी वो पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन की बात की थी, या वो भी अप्रोक्स, ये चीज अप्रोक्सीमेट सेम रहेगी। अच्छा, आपने पीरियड, वो भी अप्रोक्सीमेट सेम रहते हैं, क्योंकि तब ये बात सेम रहेगी, तो उसके बाद ये भी दोनों एक दूसरे से डिपेंडेंट है। यस, 0.5 बेटा, 0.5 लिखा हुआ, 0.5 लिखा है पटेल जी, 0.5, यस यस, 0.5 जीटा की वैल्यू 0.5, तभी हम अंडरडैम सिस्टम की बात करेंगे। ठीक है, यस यस यस, वो भी सेम, ये भी बात सेम रहेगी, इनकी भी बात आप लोग देख रहे होंगे तो ये भी नियर अबाउट सेम ही होंगे, ज्यादा कुछ खास डिफरेंस नहीं होगा। 0.3 ओमेगा एन ओमेगा, और उसकी दोनों वैल्यू आपने निकाली होगी, कितनी आई बताओ, ओमेगा एन की वैल्यू आई 1.41, और जो ओमेगा की वैल्यू आई 1. देखो ना, ये भी तो देखो, देख लो आप लोग खुद समझो, ओमेगा की वैल्यू 1.34 और 1.41, मतलब 1.5 के आसपास तो है दोनों वैल्यू, दोनों देखो कितना ज्यादा अंतर नहीं है, 1.37 है यहाँ पे, 1.3 के बाद क्या है 7 है, और यहाँ 1.41, मतलब 4 के जस्ट स्टार्ट हुआ है, 1.37 मतलब लास्ट वैल्यू है, तो ये 1.4 के अप्रोक्स है, ये वैल्यू किसके अप्रोक्स, इसको मैं इनकेस राउंड ऑफ करूंगा, इसको देखो इस बात को भी समझो, इसको मैं इनकेस राउंड ऑफ करूंगा तो 1.4 लिखूंगा, और इसको भी राउंड ऑफ करूंगा तो भी 1.4 लिखूंगा, व्हाट माय पॉइंट, तो ये भी वैल्यू दोनों सेम ही है, इसको भी राउंड ऑफ करूंगा तो 1.4 के आसपास लिखूंगा जाके, और इसको भी जब भी राउंड ऑफ करूंगा तो 1.4, तो आप कॉन्सेप्ट को समझो, ये भी बात सेम रहती है जब जीटा इक्वल टू 0.5 पे हो। क्लियर है ना, पहले ये बता दो क्लियर है, ये सारे पार्ट आपको क्लियर हुए ना, सारे पार्ट क्लियर हुए, ये बताओ, यस यस, सारे पार्ट क्लियर हुए ना आप लोगों को, ये बताओ पहले, अभी तो क्लास आपकी लंबी चलेगी, आज वाली क्लास लंबी है, ठीक है ना, मैं टाइम इसी वजह ये सारी चीजें आपको बताने के लिए टाइम लेके आया हूं। यस यस, ये कॉन्सेप्ट है ना, ये बहुत आप डीप तब रिसर्च करोगे जाके, सिस्टम पे जाके तब ये चीजें आपको पता चलेगी, बहुत डीप जाके जाओगे अंदर, फुर्सत में जाना कभी, बैठना आराम से, ठीक है, किताब विताब लेके चले जाना कहीं
बिल्कुल समुद्र मुद्र के किनारे आराम से बैठना, सिर्फ पीडीसी की किताब लेके 25 से 30 दिन के लिए, फिर आपको ये सब चीजें पता लग जाएंगी बिल्कुल आराम से, इत्मीनान से। टेस्ट टेस्ट का तब हम लोग एग्जाम वगैरह देते हैं, तब ये सब चीजें हम लोग ज्यादा नहीं पढ़ते हैं, ठीक है। ये हम लोग तब पढ़ते हैं तब अपना इंटरेस्ट हो खुद चीजों में, तब फिर ऐसी ऐसी चीजें खोज खोज के लेके आते हैं। ये चीज है। समय लेकर इस पे काम करना है। यस, गुड। तो ये है भाई साहब, इस अंदाज से आपको स्टडी करनी है। गेट तक क्या है? आपने इनके ढंग से सारी क्लासेस की हैं, आपके नोट्स वगैरह प्रॉपर तरीके से बने हैं, आप एक बार पलटोगे तो सारी बातें याद आ जाएंगी आपको, सारी बातें याद आ जाएंगी। यस, वेरी गुड, वेरी गुड गौरव। चलो भाई साहब, तो ये कैसा रहा क्वेश्चन? क्वेश्चन कैसा रहा आप लोग ये बताओ, क्वेश्चन कैसा रहा? अभी इस क्वेश्चन में एक पार्ट और ऐड करेंगे। नाउ प्लॉट द ग्राफ, फिर आप लोग अल्टीमेट, अभी जो है ना थोड़ा चखना बचा हुआ है इस क्वेश्चन का। प्लॉट द ग्राफ, प्लॉट द ग्राफ। प्लॉट द ग्राफ ऑफ दिस क्वेश्चन, इसी सेम क्वेश्चन का ग्राफ प्लॉट करना है, तब और मजा आएगा, तब और मजा आएगा। प्लॉट दी ग्राफ, क्योंकि आपके पास डेटा सारा अवेलेबल है, तब पैकेज कंप्लीट होगा। इनपुट मान लो, इनपुट कुछ भी मान लो, स्टेप इनपुट मान लो, स्टेप इनपुट मान लो, स्टेप इनपुट मान लो बेटा, स्टेप इनपुट मान लो। सारे लोग ग्राफ प्लॉट करके देखो अपनी कॉपी पे, आ रहा है कि नहीं? सारे लोग ग्राफ प्लॉट करके देखेंगे। ग्राफ प्लॉट कर लोगे तो दिस इज द श्रीवास्तव। यस यस, समंदर नहीं था लेकिन वहां पे ब्रह्मपुत्र नदी इतनी बड़ी है, वो समुद्र का छोटा भाई है, इतनी बड़ी ब्रह्मपुत्र नदी है यार। मैं तो पहली बार गया आईटी के, जा रहा था असम में, पहली बार गया मैं, ट्रेन क्रॉस किया, 3 से 4 मिनट लगा दिए ट्रेन ने उसको पार करने में। 3 से 4 मिनट ट्रेन की रफ्तार बहुत होती है, और किसी भी पुल को पार करने में 3 से 4 मिनट उसको क्रॉस करने में टाइम लगता है। समुद्र टाइप का है वो, बिल्कुल इतना बड़ा है ब्रह्मपुत्र नदी, इंडिया का टॉप बड़ी नदियों में वो आता है। Yes, चलो भाई प्लॉट करो जल्दी से ग्राफ। आप लोगों ने प्लॉट कर दिया ना, आप लोगों ने ग्राफ प्लॉट कर दिया, प्लॉट द ग्राफ। चलो भाई साहब, मैंने बोला कि यूनिट इंपल्स का दे दो, यूनिट इंपल्स का दे दो, अल्टीमेट वैल्यू इसकी यूनिट मान लो, ठीक है। चलो रिस्पांस पहुंचेगा भाई साहब, रिस्पांस टाइम सारे टाइम बता दो। ये मैं प्लॉट पहले कर दे रहा हूं, वैल्यू बाद में डाल रहा हूं, ठीक है। चलो वैसे आइडियल क्या है, आपको पहले ही वाला पॉइंट पता होगा। चलो ऐसे नहीं, रुको रुको, सबसे पहले बताओ रिस्पांस टाइम कितना आया। एक लोग मेरे को बताएंगे रिस्पांस टाइम, रिस्पांस टाइम नहीं, मेरे को बताओ राइज टाइम, राइज टाइम कितना आया? सारे लोग बताएंगे राइज टाइम, सारे लोग बता देंगे मेरे को राइज टाइम, राइज टाइम कितना आया एक बार कमेंट में लिख देंगे, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ द राइज टाइम। राइज टाइम बता दो जल्दी से, राइज टाइम 1.314, ठीक है। तो भाई साहब आप क्या करोगे, प्लॉटिंग करनी हो तो यहाँ पे वैल्यू रखोगे कितनी, 1.316, ठीक है। पीक टाइम बताओ, पीक टाइम कितना आया, पीक टाइम कितना आया,
ठीक है ठीक है ठीक है, पीक टाइम कितना है? पीक टाइम 2.285। एज्यूम कर रहा हूं कि जो पीक मिल रही है वो फर्स्ट पीक मिल रही है, ठीक है? एज्यूम कर रहा हूं पीक कहीं पे भी मिल सकती है, इस फर्स्ट पीक मिल रही है। वो पीक टाइम कितना है भाई साहब? 2.28। देख रहे होगे ना, इससे ज्यादा ही आएगी, इससे पहले तो पीक नहीं मिल सकता। राइज टाइम से हमेशा पीक टाइम ग्रेटर देन राइज टाइम होगा, राइज टाइम से ज्यादा ही पीक टाइम होगा। देखो निकल के भी ले आ रहा है आपका नाउ, ठीक है? तो इसका मतलब आप स्टार्ट कर दो। किस तरीके से लेके जाओगे? इस तरीके से, ठीक। अभी मैं सेटलिंग टाइम का आपको फॉर्मूला नहीं बताया, वो मैं ऐप की क्लास लूंगा तो उसमें आपको सेटलिंग टाइम का भी फार्मूला बताऊंगा, ठीक है? तो वहां पे मैं लिखूंगा जाकर, चलो ठीक है। ये पीक टाइम हो गया, इसका फ्रीक्वेंसी कितना था? फ्रीक्वेंसी कितना था आपका? 1.37 था ना, 1.37 है ना फ्रीक्वेंसी, इस फ्रीक्वेंसी से मूव कर रहा होगा। पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन कितना था भाई साहब? पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन की मैं बात करूं, यही तो मैं बात करूंगा दो पीक्स के बीच में, ठीक है? यही तो मैं बात करूंगा पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन की। तो ये कितना था भाई साहब अपना टाइम? पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन कितना आया था? पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन है क्या 4.58 सोनू, पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन है ना? यस 4.58। यस यस, ठीक है 4.56 4.58 चलेगा। और क्या क्या चाहिए था अपन को? ओवरशूट कितना आया था? ओवरशूट कितना आया था भाई साहब? ओवरशूट की वैल्यू कितनी आई थी? यस, ओवरशूट और बताओ मेरे को, जल्दी से बताएंगे ओवरशूट की वैल्यू। 0.46। इसका मतलब ये वाली वैल्यू कितनी होगी? ये वाली जो वैल्यू होगी 0.46 होगी। ये वाली वैल्यू कितनी होगी? 0.46। अल्टीमेट वैल्यू से कितने परसेंटेज ऊपर है? 46%। अच्छा खासी डिस्टेंस है उसकी, ठीक है? क्यों? क्योंकि जीटा कम है। फील आ रही है? अच्छी खासी डिस्टेंस क्यों है? क्योंकि जीटा कम है। जीटा ज्यादा होता ना तो ये डिस्टेंस कम होती। फील कर पा रहे हो? अच्छी खासी है 46% ऑफ अल्टीमेट वैल्यू, अच्छा खासा परसेंटेज ले रहा है। वैसे आइडियल की जब बात करते हैं तो 5-20% तक होना चाहिए, ठीक है? लेकिन अच्छी खासी क्यों? क्योंकि जीटा कम है, उस जीटा पे सिस्टम ज्यादा ऑपरेट नहीं करते। पॉइंट पकड़ रहे हो ना? इस वजह से अच्छी खासी डिस्टेंस है इसकी। इस बात को भी फील करो आप लोग। बात आ रही है ना आप लोगों को समझ में? चलो भाई, डीके रेशियो कितना था गुरु? डीके रेशियो कितना था? डीके रेशियो कितना आया भाई साहब? 0.218। अब देखो मैं आपसे बोलूं, ये सी की वैल्यू निकाल सकते हो क्या? ये यहां पे कितना उछला होगा? सी अपॉन ए, तो सी अपॉन ए की वैल्यू कितनी आ गई? 0.218। तो ए की वैल्यू कितनी है भाई साहब? 1। तो सी की वैल्यू कितनी है? 0.218। तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी भाई साहब? सी की वैल्यू 0.218। एग्री कर रहे हो ना इससे? सी की वैल्यू कितनी आएगी भाई साहब? 0.218। ऑब्वियस बात है इससे थोड़ा कम ही रहेगा, तो देखो कम भी आया है। फील भी कर रहे होगे इससे थोड़ा कम आया, और लेकिन अच्छी बात ये क्वेश्चन जो बनाया था उसकी वैल्यू सारी सेटिस्फाई कर रही है।
अदरवाइज कभी कोई क्वेश्चन बनाते हैं तो वैल्यू बड़ी उल्टी सीधी आ जाती है, जो क्वेश्चन रैंडम बनाता है उसका सारा कुछ। तो डीके रेशियो कैसे लिखेंगे, सी अपॉन ए, ए की वैल्यू 1 है भाई साहब, ए की वैल्यू 1 है, ए की वैल्यू 1 है, तो 1 इसमें मल्टीप्लाई करेंगे कोई इफेक्ट ही नहीं बचेगा, सिर्फ सिंपल आ जाएगा डीके रेशियो। मीन्स ये सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 0.218। कभी क्वेश्चन कितना पूछेगा यार, अब क्या पूछेगा क्वेश्चन में, ठीक है ना, पूरा तो सब कुछ तो लपेट दिया इसमें। सर रेशियो लेकर सी और ए का, यस यस रेशियो ले तो लिया बेटा सी अपॉन ए, तो यहां से सी निकाल दिया। कभी हो सकता है ये वैल्यू दे दे, बात समझो, आपको हर तरीके हर वही है ना, हर बॉल की प्रैक्टिस होनी चाहिए आपको, ठीक है। हो सकता है आपको ये फिगर दे दे और वो वैल्यू कैलकुलेट कर ले, तो कर दोगे ना जाके। मान लो ऐसा भी तो हो सकता है यार, ये फिगर दे दे राइट, और पूछे वो सारी जो वैल्यू है, मैंने इक्वेशन दे दी थी, वो पूछे सारी इक्वेशन, तो यहां से रिवर्स जा सकते हो ना, यू कैन रिवर्स फ्रॉम दिस फिगर, रिवर्स गियर मार सकते हो भाई साहब, आप लोग रिवर्स गियर में जा सकते हो ना, ये वैल्यू से वो सारी वैल्यू निकाल सकते हो। इनके सपोज कर लो उसने प्लॉट दे दिया और यहां से वो चीजें पूछे तो निकाल सकते हो। यस यस पीक टाइम पहली वो मैंने इसी वजह से पीक टाइम पहली पीक पे ही लिखा है बेटा, रिवर्स जा सकते हो ना, यहां से फिगर दे देगा तो वहां से रिवर्स जा सकते हो आप लोग। यस अच्छा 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 ओके ओके ओके, इसको हम लोग ए लिखते थे ना, इसको हम लोग ए लिखते थे, ओके ए की वैल्यू ये है और बी की वैल्यू ये, यस इसको हम लोग ए लिखते थे। तो जो डीके रेशियो लिखेंगे सी अपॉन ए, सी अपॉन ए, ओके इसको थोड़ा कैंसिल कर दो यार, यहाँ पे थोड़ा इसको कैंसिल कर दो, यस यस सही है सही है सही है। यहाँ पे हम लोग क्या लिखते थे, ए अपॉन बी लिखते थे, ए अपॉन बी लिखते थे, यस यस करेक्ट, ए अपॉन बी लिखते थे। तो डीके रेशियो क्या भाई साहब, डीके रेशियो आपने कैलकुलेट कितना किया, 0.28, 0. डीके रेशियो जो आपने कैलकुलेट किया भाई साहब वो 0.28 करके कैलकुलेट किया। अब डीके रेशियो क्या था, सी अपॉन ए इक्वल टू 0.28, ठीक है 218 इतना कैलकुलेट किया, तो सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 0.218 मल्टीप्लाई बाई ए, ए की वैल्यू 0.46, तो ये वैल्यू आ जाएगी सी की, सी की वैल्यू जरा बताओ कितनी आ गई, यस यस गॉट इट सी की वैल्यू आ गई 0.101, ठीक है 0.10, माइंड भी यार मशीन है इसलिए तो कुछ तो कर ही जाएगा सिस्टम, ठीक है। सी की वैल्यू कितनी आ गई, 0.101, लगातार बोलते रहते हैं तो कुछ ना कुछ चीजें इधर की उधर हो जाती हैं, तो आप लोग उसको मैनेज करो, ठीक है। यस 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 करेक्ट है, ए अपॉन बी मैंने लिख दिया भाई, लिख दिया है, ए अपॉन बी होता है, एग्री आई एम एग्री विथ यू, ए अपॉन बी लिख तो दिया है, देखो ए अपॉन बी लिख दिया है, ठीक है। तो ए की वैल्यू मैंने 0.46 यहाँ पे यूज तो कर ली है ना, 0.46 ना। अब सी अपना कितना आ जाएगा, जो सी की वैल्यू आ जाएगी वो मैंने यहाँ पे देखो लिख दी है 0.101, या क्लियर है ना पैराडेक्स, ठीक है ना, क्लियर है। नाम अपना जो नाम हो एक्चुअली ये नाम है क्या आपका, ठीक है क्लियर है ना आप लोग, वेरी गुड। आज का सेशन बड़ा तगड़ा सेशन है, आप लोग इस चीज को फील करो। ये सारी चीजें आप लोग बहुत दिन के बाद आपको मिलती हैं, वो चीजें एक साथ मिल रही हैं, तो इसकी थोड़ी केयर करना आप लोग, ठीक है, बहुत काम की चीजें हैं ये भाई। तो ये प्लॉटिंग सेकेंड ऑर्डर का पूरा खेल था ये भाई साहब, इस सेकेंड ऑर्डर सिस्टम जितने भी आप 2-3 दिन से पढ़ रहे थे ना, पूरा निपट गया इस क्वेश्चन में, और फिर उसके बाद जो ये फिगर बना दिया ना, फिर तो आप अलग ही लेवल पे खेल रहे हो, अब तो आप अलग ही लेवल पे खेल रहे होगे, यहां से तो फिर आप अलग ही लेवल पे खेल रहे हो, ठीक है, यहां पे तो आप लोग फिर अलग ही लेवल पे, सेकेंड ऑर्डर अब आपका आ चुका है। ठीक है अलगी लेवल पे आप लोग आ चुके हो। यस क्योंकि गेट बिल्कुल बता तो नहीं, गेट में बिल्कुल इजीएस्ट चीजें आती हैं,
यस दी सर। इंटरेस्ट क्यों पैदा हो रहा है पता है? क्योंकि आप लोगों के साथ कन्वर्सेशन कंटिन्यू चल रहा है, इंटरेस्ट इस वजह से पैदा हो रहा है। ये चीज है। तो ये था भाई साहब पैकेज ऑफ वन क्वेश्चन का। यस, हम लोग थ्योरेटिकली बात कर लेते हैं, सारा वैल्यू कैलकुलेट करके रख लेते हैं, ग्राफ को कैसे प्लॉट करते हैं, ग्राफ को कैसे निकालते हैं, कैसे चीजें चलती हैं, ये जो जीटा किस जीटा पे ऑपरेट हो रहा होगा ये भी आप लोग लिख सकते हैं। इस सिस्टम का जो जीटा होगा 0.707 था, ठीक है, ये किस सिस्टम पे ऑपरेट हो रहा था, ये सारी चीजें भी आप लोग लिख सकते हैं। यस, इन केस आपने ये नेचुरल पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन पे मैंने ऑपरेट नहीं करवाया, नेचुरल पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन पे कैलकुलेट ऑपरेट करवाते जो कि सिस्टम नहीं होते हैं, इस टाइप के सिस्टम होते हैं, इस वजह से इस पे ऑपरेट करवाया। नेचुरल पीरियड पे होते तो टी की वैल्यू भी चेंज हो जाती है, ठीक है। जो ये आपने टाइम पीरियड यहाँ ये लिख रखा है ना, कुछ चीज़ें भी देखो ऊपर हैं, आप लोग ध्यान दिए रहो, कुछ चीज़ें ऊपर हैं बेटा, ठीक है। ये जो अपना टाइम पीरियड लिखे हैं फिर ये चीज़ चेंज हो जाएगी, ठीक है, हल्का फुल्का चेंज आएगा, ठीक है, क्योंकि जीटा कम है, ये कुछ चीज़ें चेंज आएंगी, ठीक है। यस, तो भाई साहब ये बताओ सारे लोग इस क्वेश्चन के बारे में आपका क्या कहना है, सारे लोग ये बताओ इस क्वेश्चन को लेकर आप लोगों की क्या विचार क्या है। यस यस, इस क्वेश्चन को लेकर आपके क्या विचार रहे, कैसा आपने फील किया इस क्वेश्चन को लेकर, इस क्वेश्चन को लेकर आपने कैसा फील किया? इस क्वेश्चन को लेकर आप लोगों ने कैसा फील किया, क्या विचार है आपके इस क्वेश्चन को लेकर, किस लेवल तक, इस लेवल तक सोचा नहीं था ना कि हम लोग इस लेवल तक भी जाएंगे। जीसन बोल रहे हैं सर पावर प्ले वाला क्वेश्चन था ये एकदम से। दिल भाग भाग हो गया। फीलिंग से पूछना पड़ेगा, मैं समझ रहा हूँ आप लोगों की फीलिंग, मैं समझ रहा हूँ यहाँ पे। यस, मैंने बोला था ना आराम से धैर्य बनाए रखो, धैर्य बनाए रखो ना, एक ऐसा शॉट खेलेंगे ना हम लोग कि एकदम से लीड आ जाएगी, ऐसा शॉट खेलेंगे। बी से बॉम्बे, बी से बेसिक्स। सब लपेट डाला आपने, चारों तरफ से लपेट के मारा इसको, है ना। क्वेश्चन एक ऐसा बनाया चारों तरफ से लपेट लपेट के घसीटा। ये चीज थी। तो ऐसे ऐसी दमदार चीजें आप लोगों को पढ़नी है, और मजेदार ये चीज बन गई कि किसी बुक में ऐसे क्वेश्चंस नहीं आपको मिलेंगे, कहीं पे मिलेंगे दो चार चीजें बोलेगा, ठीक है, दो चार चीजें बोलेगा निपट जाएगा। दस चीजें हम लोगों ने सॉल्व की है इसमें, पता है 10 चीजें सॉल्व की हैं। ये क्वेश्चन आप लोग रिवीजन के लिए रख सकते हैं, आप जब भी कभी भी गेट की तैयारी करेंगे, ठीक है। कुछ लोग एमटेक में जाते हैं फिर भी तैयारी करते हैं गेट की जाके, ठीक है, मैंने भी एमटेक में जाके भी तैयारी की थी, ठीक है। तो एमटेक में जाते हैं तब भी ये क्वेश्चन आप लोग एक बार ट्राई करना, ये कहीं पे ऐसी जगह नोट करके रखना जहाँ पे कभी आप, तो ये आप लोग प्रैक्टिस। यस यस, महेंद्र सिंह धोनी इज द माय फेवरेट एक्चुअली, ठीक है। चलो ये क्या है, प्रैक्टिस के लिए आप लोग रख सकते हैं, ठीक है। तो प्रैक्टिस के लिए आप इस वाले क्वेश्चंस को स्टार तो दे ही दो यार, कम से कम कुछ नहीं तो स्टार तो दे ही दो, इसमें क्या कंजूसी करना, ठीक है। तो ये आप 5 स्टार आप लोग बना लेना अपनी कॉपी में इस क्वेश्चन के लिए, क्योंकि ये क्वेश्चन डिजर्व करता है 5 स्टार के लिए। ठीक है, दिस इज डिजर्विंग फॉर 5 स्टार एक्चुअली, राइट। तो ये था भाई साहब, ऐसे थे अभी हम लोग। तो क्वेश्चन की मैं ज्यादा खैर बात नहीं करता हूँ क्योंकि क्वेश्चंस का रहता है, क्वेश्चंस की मैं सीरीज मैंने स्टार्ट कर दी है किस पे, ऐप पे। अब वहाँ पे भी मैं वैरायटी कोशिश करता हूँ कि वहाँ पे भी इस वैरायटी के अभी लेके आऊँगा। अभी तो मैंने वहाँ पे फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम स्टार्ट ही नहीं किया है, अभी तो मैं आप लोगों को लैपलास ट्रांसफॉर्मेशन का मास्टर बना रहा हूँ वहाँ पे। आज मैंने हालांकि काफ़ी कुछ कवर कर दिया है, एक दो क्वेश्चन और बचे हुए हैं, कल से मैं वहाँ पे फर्स्ट ऑर्डर स्टार्ट करूँगा। फिर आप लेवल देखना क्वेश्चंस का, वहाँ पे आप लोग लेवल देखना फर्स्ट ऑर्डर के।
अभी तो मैंने वहाँ पे फर्स्ट ऑर्डर के साथ बात ही नहीं की है, दो लेक्चर निपट गए वहाँ पे। मैंने लाप्लास ट्रांसफॉर्मेशन की आज इतनी वैरायटी के क्वेश्चंस की बात की थी, वहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी की बात की थी। जिन लोगों ने अटेंड किया होगा वो लोग समझ रहे होंगे कि वहाँ पे एक कैसे आपको ट्रेंड कर रहा हूँ, वो चीज़ अलग है। तो जो ऐप पे क्लास वो भी फ्री है, ऐसा नहीं है कि मैं पैसे लेके आपको बात करूँ कि पैसे करके देख के आओ, वो भी फ्री है, ठीक है। ऐप की जो क्लास है अभी वहाँ पे मैं कल से फर्स्ट ऑर्डर स्टार्ट करूँगा, ठीक है ना, कल से मैं फर्स्ट ऑर्डर के वहाँ पे क्वेश्चन स्टार्ट करूँगा। और फिर तब सेकंड ऑर्डर तक लेके आएंगे ना, तो फिर आप लोग फील करेंगे कि फर्स्ट ऑर्डर और सेकंड ऑर्डर मुझे नहीं लगता कि फिर कभी यार तुम बोल पाओगे। 25 साल तक ये चलने वाला है आपका, इस लेवल तक का मैं पढ़ा के छोड़ जाऊंगा कि 25 साल तक ये सस्टेन करेगा, यहाँ पे 25 से 30 साल तक सस्टेन करेगा आराम से, इससे बाहर कभी गेट में नहीं आएगा। इनकेस गेट के एग्जाम लगातार 25 साल तक होते रहे तो क्या बदलेगा ये? अल्टीमेट वैल्यू 1 लिख देना और क्या, वो डिपेंड करेगा सिस्टम के ऊपर, ठीक है। चलो भाई, ठीक है, नाउ नाउ अब मूव करते हैं भाई साहब, कुछ क्वेश्चंस और हैं। अभी मैंने बात नहीं की थी मैक्सिमम वैल्यू की, ठीक है, मैंने अभी मैक्सिमम वैल्यू की यहाँ पे बात नहीं की थी, ठीक है, यहाँ पे मैंने मैक्सिमम वैल्यू की बात नहीं की थी, वो भी हम लोग बात कर लेंगे यहाँ पे, ठीक है। चलो चलो, तो अपना था ये अंडर डैम बिहेवियर। अभी तक जो हम बात कर रहे थे वो अंडर डैम बिहेवियर की, आपने सारे टर्म की बात कर ली, जितने भी कैरेक्टरिस्टिक्स उसकी पॉसिबिलिटी थी, कुछ भी नहीं उसमें बचा हुआ है, वो सारी हम लोगों ने बात कर ली। अब मैं बात करता हूँ मल्टी कैपेसिटी सिस्टम। तो सारे लोग हेडिंग डालेंगे, नया टॉपिक बिल्कुल आपको मिलेगा, ठीक है, नया टॉपिक यहाँ से स्टार्ट होगा। अंडर डैम बिहेवियर आप सिस्टम पूरा पढ़ चुके हैं ढंग से, 3 लेक्चर में हम लोगों ने खत्म किया उसको, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ मल्टी कैपेसिटी सिस्टम, मल्टी कैपेसिटी सिस्टम, यहाँ से आप लोग हेडिंग डालो मल्टी कैपेसिटिव सिस्टम, मल्टी कैपेसिटिव सिस्टम सिस्टम मल्टी कैपेसिटिव सिस्टम। चलो, मल्टी कैपेसिटिव सिस्टम, मल्टी कैपेसिटिव सिस्टम कौन से सिस्टम शो करते हैं कि आप सपोज कर लो आपके पास फर्स्ट ऑर्डर के कोई सिस्टम है उनको आप सीरीज में लगा दो, ठीक है, इवन वो इंट्रैक्टिंग मैनर में हो नॉन इंट्रैक्टिंग मैनर में हो। तो मैं सबसे पहले बात करता हूँ कि कोई दो टैंक हैं वो नॉन इंट्रैक्टिंग मैनर में लगे हुए हैं। नॉन इंट्रैक्टिंग मैनर का मतलब पहले समझो, इफ टू टैंक आर इन सीरीज इन नॉन इंट्रैक्टिंग मैनर, लिखो एग्जाम्पल, मैं लिखता हूँ एग्जाम्पल वन, उसी से सॉल्व करूंगा, ठीक है। एग्जाम्पल वन लिखता हूँ, इफ टू टैंक्स आर इन सीरीज इन इंट्रैक्टिंग नॉन इंट्रैक्टिंग मैनर, ठीक है, नॉन इंट्रैक्टिंग मैनर की मैं बात करता हूं, ठीक है। नॉन इंट्रैक्टिंग मैनर में हमारे जो कुछ टैंक लगे हैं, ठीक है, तो नॉन इंट्रैक्टिंग मैनर में सपोज कर लो दो टैंक हैं आपके सपोज कर लो आपके पास एक ये टैंक है नॉन इंट्रैक्टिंग मैनर, पहले बात समझना, एक ही आपका कोई टैंक है, ठीक है। इन केस अभी मैं इंट्रैक्टिंग वाला बताऊंगा, इन केस एक ये टैंक की पॉसिबिलिटी क्या है, एक टैंक मैं यहाँ पे भी लगा सकता हूँ, ठीक है, एक टैंक मैं क्या करूँ यहाँ पे लगा दूँ, एक टैंक मैं यहाँ पे लगा दूँ, राइट। अब देखो इंट्रैक्टिंग नॉन इंट्रैक्टिंग का मतलब समझना, यहाँ से बहुत ध्यान से समझना, पहले सिस्टम को समझ लो फिर हम लोग क्वेश्चन वो मतलब इसका डेरिवेशन करेंगे। सपोज कर लो ये आपका टैंक है और ये ओपन है, ये आपका टैंक है और कैसा है, ओपन है, ठीक है, ये टैंक ओपन होगी ऑब्वियस बात है, ठीक है, ओपन है, राइट। चल अब देखो मैं बोलूं कि मैंने इसमें कुछ ना कुछ मैं लिक्विड इसमें फिल कर रहा हूं, ठीक है, ये अपना कुछ ना कुछ फ्लूइड है इसमें, ठीक है, कुछ ना कुछ इसमें भी फ्लूइड है, मे बी सेम हो सकता है, मे बी डिफरेंट भी हो, ठीक है ना, कोई भी फ्लूइड हो सकता है आपका, ठीक है ना। अब देखो मैं बोलूं कि भाई साहब इसमें मैंने कुछ ना कुछ इनपुट करवाया, एफ आई इनपुट करवा रहे हैं, ठीक है। अब देखो ये टैंक कैसे हो सकता है, इसका आउटलेट मान लो F0 और इसका भी आउटलेट मान लो F0,
राइट। अब देखो, एक तो ये तरीका हो सकता है, पॉसिबिलिटी समझो, एक तो तरीका ये हो सकता है कि मल्टी कैपेसिटी सिस्टम किस तरीके से शो कर सकता है। हो सकता है ये टैंक इधर इस साइड की ओर जा रहा हो, यहाँ पे आपका वॉल्व लगा हो, ठीक है, कंट्रोल करेगा, और यहाँ पे जा रहा होगा, यहाँ से निकल रहा होगा, राइट। एक तो प्रोसेस ये है, एक प्रोसेस ये है। दूसरा प्रोसेस क्या है, यहाँ से ना जाके इंट्रैक्टिंग मैनर में ना जाके यहाँ से डायरेक्ट जाए इसमें, ठीक है, और यहाँ से निकले। अब ये देखो इसका इफेक्ट, देखो बात समझो, इंट्रैक्टिंग नॉन इंट्रैक्टिंग का मतलब मीन्स इसके लेवल का इफेक्ट, इसके लेवल का इफेक्ट, इसकी हाइट का इफेक्ट इसके ऊपर पड़ेगा, इसके ऊपर पड़ेगा, इसकी हाइट का इफेक्ट, जितना हाइट होगा फ्लो रेट पे इसके इस पे इस फर्स्ट टैंक पे इफेक्ट पड़ेगा। तो जब भी ऐसी सिचुएशन आती है तो वो बोलते हैं इंट्रैक्टिंग मैनर, कि टैंक्स किस में लगे, इंट्रैक्टिंग मतलब जो इसकी हाइट है उसका इफेक्ट इस पे पड़ेगा। लेकिन जब मैं बात करूं कि यहां से यहां पे छोड़ रहा है पानी, ऊपर से नीचे छोड़ रहा है, अब इसकी हाइट का इसके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, तो इसे बोलते हैं नॉन इंट्रैक्टिंग, ठीक है। मतलब इसकी कैपेसिटी, इसकी हाइट का, इसकी हाइट का इस पे कोई असर नहीं पड़ने वाला है, ठीक है। जबकि ये दोनों इंट्रैक्टिंग मैनर में जुड़े हुए हैं, तो इसकी जो हाइट होगी इसके ऊपर डिपेंड करेगी। तो डेरिवेशन जो होता है इसी कॉन्सेप्ट के बेसिस पे होता है, पूरा जो डेरिवेशन होता है वो इसी कॉन्सेप्ट के बेसिस पे होता है, राइट। तो मैं यहां पे जो बात कर रहा हूं, मैं बोलूं कि दो टैंक हैं, किसमें लगे हुए हैं, सीरीज में लगे हुए हैं, देखो दोनों सीरीज में लगे हुए हैं, और किस कैसे लगे, नॉन इंट्रैक्टिंग मैनर। तो मैं सिस्टम कौन सा कंसीडर करूंगा, तो मैं जो सिस्टम कंसीडर करूंगा वो मैं कंसीडर करने वाला हूं ये वाला, नॉन इंट्रैक्टिंग वाला। सेकेंड पार्ट में मैं इंट्रैक्टिंग वाला भी लूंगा, सेकेंड पार्ट में मैं इंट्रैक्टिंग वाला भी लूंगा। अभी मैं इसकी में बात कर रहा हूं, ये सिस्टम कैसा है, नॉन इंट्रैक्टिंग, मींस इसकी हाइट का इसके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है, ठीक है। चलो क्लियर हुआ ना, ये इंट्रैक्टिंग नॉन इंट्रैक्टिंग का पंगा क्या है, ये तो आ गया ना आप लोगों को समझ में, इंट्रैक्टिंग नॉन इंट्रैक्टिंग का क्या सीन क्या है। तो काम ही नहीं कर रहा क्या, ठीक है। चल फाइन। नाउ अब देखो, टू टैंक्स कनेक्टेड इन नॉन इंट्रैक्टिंग मैनर, तो मैं दो टैंक बना लेता हूं फिर से, अब नॉन इंट्रैक्टिंग वाले में बना लेता हूं। एक हमारे पास ये टैंक है, ठीक है, और एक हमारा टैंक ये है, एक हमारा टैंक ये है, ठीक है। थोड़ा बोर्ड को ऊपर सेट कर लेते, चलो। अब देखो मैं क्या कर देता हूं, दोनों में ओपन डिस्चार्ज कर देता हूं। मैं बोलूं कि भैया ये भी ओपन है एटमॉस्फेयर में, ये भी ओपन है और ये भी ओपन है, ठीक है। दोनों सेम साइज के भी हो सकते हैं, डिफरेंट साइज के भी हो सकते हैं, वो A1 A2 पे। मैं बोलूं इसका जो साइज है, क्रॉस सेक्शनल एरिया कितना है, मैं बोलूं इसका जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है दैट इज योर A1, ठीक है। इसमें जो इनलेट आ रहा है, इसमें जो इनलेट आ रहा है वो मैं बोलूं कि FI, ठीक है ना, इनलेट फ्लो FI, ठीक है। यहां से जो जा रहा है वो मैं बोलूं कि F1, यहां पे लगा होगा वॉल्व, ठीक है, वॉल्व लगा होगा, ठीक है। इसमें जो जा रहा है भाई साहब, इसमें जा रहा है F1, ये अपना टैंक है, ठीक है, ये अपना टैंक है। इसमें भी कुछ ना कुछ फ्लूइड होगा, ठीक है। चलो इसका मैं बोलूं क्रॉस सेक्शनल एरिया ए है, इसका जो टाइम कांस्टेंट ऑफ द रिस्पांस है वो tau1 है, इसका टाइम कांस्टेंट क्या है, tau1 है, राइट। इसका मैं बोलूं क्रॉस सेक्शनल एरिया क्या है भाई साहब, A2, दूसरा टैंक है, हो सकता है सेम भी एरिया हो सकता है डिफरेंट भी एरिया हो, ये क्या है A2, ठीक है। इसका जो टाइम कांस्टेंट होगा वो मैं T2 बोलूं, इसका जो यहाँ पे रेजिस्टेंस होगा वो R1 होगा, इसका यहाँ पे जो फ्लोरेट होगा वो F1 होगा, ये आपका फ्लोरेट FI है, ध्यान देना इनके फ्लोरेट पे, ठीक है। मैं बोलूं यहाँ से जो निकल के फ्लोरेट जा रहा है दूसरे वाले टैंक से वो F2 है, और इसके यहाँ पे जो वॉल्व होगा उसका रेजिस्टेंस में बात करूं, यहाँ पे जो वॉल्व होगा वो रेजिस्टेंस R2 के साथ होगा, ठीक है। ये मैं टैंक बोलूं, ये टैंक टू है, ठीक है, और ये अपना टैंक क्या है, 1 है, ये क्या है, टैंक 1 की बात मैं कर रहा हूं। दो टैंक लगे हुए किसमें, नॉन इंट्रैक्टिंग मैनर में, ठीक है। मतलब कोई टैंक इसके जस्ट सामने लगा हुआ है, पैरेलली लगे हुए हैं, ठीक है ना, दोनों, तो कैसा हो जाएगा, इंट्रैक्टिंग, मतलब एक दूसरे का इफेक्ट एक दूसरे पे पड़ रहा है, यहां पे एक दूसरे का इफेक्ट एक दूसरे पे नहीं पड़ रहा है, मींस इसकी हाइट कुछ भी हो जाए क्या फर्क पड़ता है पहले वाले को, लेकिन उसकी हाइट इसके ऊपर डिपेंड करेगी। आप सिंपल ऐसा सोचो कि यार दो टंकी रखो घर में, ठीक है ना, पैरेलली छत पे रख दो, ठीक है ना, और उसका जो आउटलेट है सब में एक ही रखो, एक ही पाइप से कनेक्ट कर दो सारे को, तो एक दूसरे की हाइट का इफेक्ट है ना,
पड़ेगा एक दूसरे पे, लेकिन एक टंकी ऊपर रखो फर्स्ट फ्लोर पे, एक टंकी को रख दो सेकंड फ्लोर पे, तो फर्स्ट फ्लोर की जो हाइट है टंकी की, पानी का जो लेवल है वो नीचे सेम पाइप से छोड़ दो, तो कोई एक दूसरे पे इफेक्ट ही नहीं पड़ रहे, कुछ भी नहीं यहाँ पे इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है। इनकेस आपने पैरेलली छत पे रख दी दो तीन टंकी और सेम पाइप से आपने कनेक्ट कर दी, मतलब ये वाला जो पाइप है, ये वाला जो पाइप है वो सेम है सारे के, तो एक दूसरे की हाइट का एक दूसरे पे इफेक्ट पड़ेगा, तो वो इंट्रैक्टिंग मैनर में जुड़े हुए हैं। कुणाल क्लियर हुआ ना, वो एक दूसरे से क्या इंट्रैक्टिंग मैनर में जुड़े हुए, तो उसको बोलते हैं इंट्रैक्टिंग मैनर, और जब ऐसी सिचुएशन आ जाती है उसको बोलते हैं नॉन इंट्रैक्टिंग, एक दूसरे से कोई इंट्रैक्टिंग नहीं। क्यों डिलीट क्यों कर दिया, सही तो था, ठीक है चलो। तो इसका जो वॉल होगा, यहाँ पे जो रेजिस्टेंस होगा वो R2 होगा, यहाँ से जो फ्लोरेट निकल रहा होगा F2 है, राइट, ठीक है, क्लियर है ना। यहाँ से जो आपका फ्लोरेट है वो F1 है, रेजिस्टेंस इस वॉल का R1 है, यहाँ इसका एरिया A1 है, इसका एरिया A2 है, इसका tau1 है, ये tau2, ये सब कुछ है, ठीक है, इतना है। अब इसका हमको करना है भाई साहब डेरिवेशन, मैं इसका डेरिवेशन करवा दूंगा, लेकिन और भी जो इंट्रैक्टिंग वाला होगा उसका डेरिवेशन एक बार देखूंगा टाइम के अकॉर्डिंग। हाँ सर, वो जैस कभी वो देखी है ना जिसमें शादी होती है, तो वो क्या बोलते हैं उनको, अरे यार जहाँ शादी होती है क्या बोलते हैं उसको, जहाँ शादियाँ होती हैं कहते हैं ये बुक कर लो, क्या बोलते हैं आप लोग बताओ, तो वहाँ पे बहुत सारी टंकियाँ रखी होती हैं। मेरा जो घर है, घर के सामने गेस्ट हाउस, या गेस्ट हाउस बोलते हैं ना, गेस्ट शादी होती है उसको क्या बोलते हैं, जहाँ पर नहीं नहीं वो पूरा ही गेस्ट हाउस ले लिया जाता है, क्या उसको क्या बोलते हैं कि भैया गेस्ट हाउस में शादी हो रही है ना, गेस्ट हाउस, मैरिज हॉल, मैरिज हॉल इंग्लिश में हो, हाँ ठीक है, तो मैरिज हॉल वगैरह या कोई भी बड़ा होता है तो वहाँ पे आप लोग देखेंगे बहुत सारी टंकियाँ रखी होती हैं, जो मेरा घर है मेरे सामने है, और वो इंट्रैक्टिंग मैनर में जोड़ रखे हैं सारे, सारे इंट्रैक्टिंग मैनर में जोड़ रखे हैं, यस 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 है ना, छत से मैं देखता हूँ काफ़ी एक एक हज़ार लीटर की टंकियाँ रखी हुई हैं और वो सारे इंट्रैक्टिंग मैनर में जोड़ रखे हैं, तो उन दोनों सारी की हाइट एक दूसरे पर इफेक्ट पड़ती है, कभी कभी छत से खड़े होकर ये चीज़ मैं सोचता हूँ, यस यस फाइन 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 चलो भाई साहब, तो इसका भाई साहब करना है डेरिवेशन अपन को, तो डेरिवेशन एक स्मार्ट तरीके से करना है, कन्वेंशनल मेथड से नहीं करना है इसका। एक है कन्वेंशनल मेथड कि इसमें आप जैसे आपने लिक्विड लेवल टैंक पढ़ा था ना, इसमें आपने लगाओ, इसमें लगाओ लिक्विड लेवल टैंक, टैंक वाले जैसे लिक्विड लेवल टैंक का किया था, पहले आपने क्या किया फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम के लिए लिखा, ये दोनों फर्स्ट ऑर्डर के लिए हैं, ठीक है, ये दोनों कैसे हैं, ये भी जो टैंक है लिक्विड लेवल टैंक है, लिक्विड लेवल टैंक इज द एग्जांपल ऑफ द फर्स्ट ऑर्डर, ये भी फर्स्ट ऑर्डर का है, ये भी क्या है टैंक है, तो टैंक लिक्विड लेवल टैंक इज द एग्जांपल ऑफ द फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम, राइट, तो ये दोनों टैंक लगे हुए हैं फर्स्ट ऑर्डर के, तो एक तो तरीका ये था जैसे हमने लिक्विड लेवल टैंक का डेरिवेशन किया था, फिर दोनों को क्या करें कंपेयर करें फिर वहां से निकालें, एक थोड़ा स्मार्ट तरीके से हम लोगों को सोचना पड़ेगा, हम लोग थोड़ा स्मार्ट तरीके से सोचें, हम इसका तो हमको डेरिवेशन पता है तो हम इसका क्यों डेरिवेशन करें, हम लिक्विड लेवल टैंक का तो हमको डेरिवेशन पता है, ट्रांसफर फंक्शन ऑफ लिक्विड लेवल टैंक, ये सब लोग आप लोग भूलने लगे हो हल्का हल्का है ना, अभी ये मैं सब कवर कर दूंगा आपको, दो बजे वाली क्लास से सारा कुछ कवर कर दूंगा, डोंट वरी, ठीक है चलो। लिक्विड लेवल टैंक का ट्रांसफर फंक्शन क्या था भाई साहब, लिक्विड लेवल टैंक का ट्रांसफर फंक्शन सपोज कर लो इसकी हाइट है आपकी H1S, इसकी हाइट है H1, ठीक है, और इसकी जो हाइट है H2 है, इसकी मैं बोलूं हाइट है H2, ठीक है, ये हाइट क्या है दोनों की, हो सकता है सेम भी हो सकता है डिफरेंट डिफरेंट हो, ठीक है चलो। मैं बोलूं कि ट्रांसफर फंक्शन ऑफ द लिक्विड लेवल टैंक, तो क्या हम लोगों ने लिखा था डेविएशन, मतलब ये कैपिटल एच ऑफ एस, अभी यहाँ पे एच वन है तो मैंने एच वन ले लिया, अपॉन एफ ऑफ आई एस, यहाँ पे फ्लोरेट क्या है एफ आई है, तो फ्लोरेट इसी रिस्पेक्ट में लिखा था, क्या लिखा था के पी अपॉन, नहीं के पी तो फर्स्ट ऑर्डर के लिए लिखा था हम लोगों ने, लिखा था आर, आर लिखा था यहाँ पे अपना आर वन है, आर वन अपॉन यहाँ पे हमारा टाइम कॉन्स्टेंट क्या है टाउ वन एस प्लस वन, हम लोगों ने जो लिक्विड लेवल टैंक के लिए लिखा था एच एस अपॉन आर एस, एच एस अपॉन एफ एस, एच एस अपॉन एफ ऑफ एस, क्या लिखा था भाई साहब आर अपॉन टाउ एस प्लस वन, यही तो लिखा था गुरु, नहीं फुल नहीं भरा है बेटा, ये क्रॉस सेक्शनल है, वो डिपेंड करेगा फुल भरा होगा कम भरा होगा, वो उससे क्या ही फर्क पड़ेगा, हाइट जो भी होगी वो होगी, ठीक है हाइट जो भी होगी वो होगी
गेट निकलेगा तभी होगी शादी। सही बात है, ये भी अच्छी शादी तो तभी होगी, ठीक है ना। सही बात है, वैसे गेट तो मैं भी 4 बार निकाल चुका हूँ, अभी भी नहीं हुई। 4 बार तो यार मैं भी निकाल चुका हूँ गेट। चलो भाई, ऐसा कोई नहीं, ये दोनों एक दूसरे पे नॉन इंटरेक्टिंग सिस्टम है ये आपका। कोई जरूरी नहीं है शादी तभी होगी तब आपका गेट निकलेगा, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। ऐसे तो मेरी 4 बार फिर हो जानी चाहिए, ऐसा नहीं है, ठीक। चलो सब कुछ है अपने पास तो। ठीक है, तो गेट एट निकालो, बढ़िया एकदम से एंजॉय करो। चलो भाई, ठीक है। तो हम लोग लिक्विड लेवल टैंक के लिए जो भी बात करते हैं, हम लोग क्या लिखते हैं, ट्रांसफर फंक्शन इस तरीके से लिखते हैं इसका, ठीक है। सब मिलेगा, पैसा भी होगा, गाड़ी भी होगी और सब कुछ होगा, ठीक है। सब होगा आपके पास, पैसा, गाड़ी, सब कुछ होगा, ठीक है। बस एक बार कुछ अच्छा हो जाए जीवन में, फिर सब कुछ हो जाएगा, डोंट वरी। टाइम नहीं लगता है, 1-2 साल लगती है तब आप टॉप के लेवल पे पहुंचोगे ना, 1 साल में सारा कुछ निपटा दोगे, अच्छी जगह बस पहुंचना है। वेरी गुड। चलो भाई साहब, ये हमने फर्स्ट ऑर्डर टैंक के लिए लिख दी बात, ये हमने बात कर ली किसके लिए, फर्स्ट ऑर्डर के लिए, ठीक है। चलो भाई साहब, लोग तो एकदम से इमेजिनेशन में चले गए, लोग तो सब सोच डाले। लोग तो इमेजिनेशन में कुछ ज्यादा ही भावनाओं में बहक गए, तो इतना ज्यादा भावनाओं में भी नहीं बहकना है भाई, अभी गेट गेट पड़ा हुआ है, गेट को निकालना है। शादी होगी, गेट, गाड़ी होगी, बंगला होगा अपने पास, ये होगा, है ना। भावनाओं में नहीं बहकना है भाई, रोके नाउ। अब देखो भाई साहब, मैं थोड़ा और ढंग से इसमें सोचू, मैं बोलूं कि भाई साहब यहां पे अपने F1S की ट्रांसफर फंक्शन निकाल सकते हो क्या, F1S का ट्रांसफर फंक्शन निकाल सकते हैं क्या। देखो बहुत ध्यान से समझना, कॉन्सेप्ट समझना, यहां पे मैं बोलूं F1S का ट्रांसफर फंक्शन, वो कितना होगा आपका, H1S अपॉन R, क्योंकि आप यहां पे क्या लिखते हो, फ्लो रेट मैंने जो पहली बार बताया था, आप लोग समझ रहे होंगे इस चीज को, मैंने जो पहली बार बताया था तो मैंने ऐसे करके यहां पे टैंक बनाया था, यहां पे मैंने F0 लिया था आउटपुट, और F0 की वैल्यू मैंने क्या लिखी थी, HYR लिखी थी ना। अब मैं क्या कर रहा हूं, मैं इसका डायरेक्ट डेविएशन वगैरह सब कुछ ले रहा हूं, देखो F0 = HYR लिखते थे, अब मैं क्या करूंगा, फिर मैं लिखूंगा स्टेडी स्टेट पे, वो क्या लिखूंगा, HS/R, फिर मैं क्या करूंगा, दोनों का डिफरेंस लूंगा, समझना एक लाइन में समझना, फिर क्या करूंगा, मैं दोनों का डिफरेंस लूंगा, उसका फिर लाप्लास ले लूंगा, वो कैसा लिखेंगे, H, यहाँ पे क्या है आपका, H-HS, उसको लिख दूंगा कैपिटल HS/R, ये वाली लाइन आई आपको समझ में, पहले ये बताओ, सारे लोग ये बताओ, ये वाला फंडा आया समझ में, ये क्या चीज है, मतलब यहाँ पे मैं आउटलेट पे F1S लिख सकता हूँ क्या, HS/R, सारे लोग इतना बता दें, ये वाली बात आ गई ना आपको समझ में, F0 = hyr, जिसने मेरा पहला क्लास उसका टैंक सिस्टम का अटेंड किया होगा वो ये बहुत जल्दी पकड़ रहा होगा, ठीक है। ये चीज देखो H1/R, ठीक है, ये चीज आप लोगों को आ रही, चलो ठीक है सोनू, ओके फाइन, तो ये चीज क्लियर हो रही है ना, आप लोग पकड़ पा रहे हो, ये चीज पकड़ रहे हो, मैंने F0 = क्या लिखा, H/R, राइट, H/R, ठीक है, और फिर ये क्या लिखा, मैंने स्टेडी स्टेट पे बात की H/R, फिर मैंने क्या किया, दोनों को डेविएट कर दिया, दोनों का मैंने डेविएशन ले लिया, फिर मैंने उसका लाप्लास भी ले लिया, तो मैं इसको H/R लिख सकता हूँ, ये चीज आप पकड़ रहे हो, पहले ये बहुत सारे लोग बता दो, ये यहाँ पे फंडा पकड़ रहे हो ना, मैंने कोने में डायरेक्ट लिखा है, क्योंकि इसका कोई मतलब नहीं है ज्यादा बड़ा डेरिवेशन करने का, अल्टीमेट में कॉन्सेप्ट की लास्ट में बात करूंगा, जो ये चीज पकड़ रहे हो ना सारे लोग, हैप्पी होना यहाँ से, चलो तो इसका मतलब ये चीज आपको आ गई समझ में, तो इसका मतलब मैं यहाँ पे F1S का जो ट्रांसफर फंक्शन लिखूंगा H1S/R लिख सकता हूँ, ये कोई जबरदस्ती वाली बात तो नहीं है ना,
पॉइंट इसका क्लियर है ना आप लोगों को? ये वाला पॉइंट क्लियर है ना? कोई जबरदस्ती वाली बात तो नहीं है ना ये? चलो कि भैया जबरदस्ती कैसे लिख दिया, उसके पीछे रीजन क्या है? आप लोग बुक में देखेंगे तो ये नहीं समझ में आता है कि ये लिखा क्या है, लेकिन इसके पीछे हिस्ट्री है भाई साहब एक, ठीक है ना? एक बार लिखा होगा, फिर दूसरी बार लिखा होगा, फिर दोनों का डिफरेंस लिया होगा, फिर उसका लाप्लास लिया होगा, तब ये इतनी छोटी सी लाइन आई होगी लिख के। उसके पीछे रीजन क्या है ये चीज आप लोगों को मैंने उधर थोड़ा कैलकुलेशन करके समझा दी, ठीक है? ये इतना आसान नहीं था ये लिखना, लेकिन इसके पीछे कैसे एग्जैक्ट वैल्यू कैसे आई होगी वो चीज मैंने आप, वो चीज आप लोग समझ रहे होंगे। नाउ अब देखो, सिमिलरली आप एफ टू एस कैसा लिख रहे होंगे भाई साहब? सिमिलरली आप एफ टू एस के बारे में कैसी बात कर रहे होंगे बताओ सारे लोग? एफ टू एस का कैसे लिख रहे होंगे? एफ टू एस का कैसे आप लोग लिख रहे होंगे? जल्दी से सारे लोग बता दो, एफ टू एस के बारे में कैसे बात कर रहे होंगे आप लोग? एफ टू एस कैसा लिख रहे होंगे? एफ टू एस जल्दी से बता दो, एफ टू एस कैसे लिखोगे यहां पे? जल्दी से बता दो, एफ टू एस के साथ कैसे खेल रहे होंगे? यस, एच टू एस अपॉन आर टू, एग्जैक्टली भाई मेरे, एच वन माइनस एच टू नहीं करेंगे यहां पे, एच टू एस अपॉन आर टू, वो इंट्रैक्टिंग में आएंगे जेस, वो इंट्रैक्टिंग सिस्टम में बात करेंगे। यहां पे एक दूसरे का फ्लोरेट, इसका फ्लोरेट है, इसकी हाइट पे कोई डिपेंड ही नहीं करेगा, इसका जो फ्लोरेट है बेटा इसकी हाइट पे कोई डिपेंड नहीं करेगा, क्योंकि दोनों नॉन इंट्रैक्टिंग है, राइट? क्योंकि इस पे जितना गिर रहा होगा इसकी हाइट पे ये डिपेंड करेगा, तब इंट्रैक्टिंग मैनर में लगे होंगे, तब इसका फ्लोरेट है इन दोनों की हाइट पे डिपेंड करेगा, या क्लियर? एक बार मैंने क्या किया होगा, इसको ऐसे लिखा होगा, एफ टू को कैसे लिखा होगा? एफ टू को मैंने लिखा होगा एच टू अपॉन आर टू, ठीक है? फिर मैंने स्टेडी स्टेट पे लिखा होगा एच टू एस अपॉन आर टू, ठीक है? फिर दोनों का डेविएशन लिया होगा तो मैं बोल सकता हूं एच टू एस, एच टू एस अपॉन आर टू, इस तरीके से मैं बोल सकता हूं, इस तरीके से मैं बोल सकता हूं, ठीक है? एच टू एस लाप्लास भी लेना है, एच टू एस अपॉन आर टू, क्योंकि अपन को लाप्लास में जरूरत पड़ेगी, ठीक है? इतनी ये इतना इतने फंडे आपको क्लियर हुए ना, तब मैं डेरिवेशन बिल्कुल स्मार्ट तरीके से कर पाऊंगा भाई साहब इसका, अदरवाइज फिर वही कन्वेंशनल मेथड है, फर्स्ट ऑर्डर के लिए लिक्विड के लिए लगाओ, फिर सेकंड ऑर्डर के लिए लगाओ, फिर वहां पे मैनिपुलेट वगैरह करो, ठीक है? मैं इतनी चीजें क्लियर हो गई तो फिर मैं इसको बहुत जल्दी से कर दूंगा इसका डेरिवेशन, ठीक है? चलो तो देखो, अब देखो मैं क्या करूंगा, मैं क्या करूंगा, ओके अब क्या करूंगा, एफ वन एस आ गया, तो एफ वन एस की वैल्यू कितनी आ गई देखो भाई साहब। अच्छा अब देखो, इतनी बातें आ गई आपको समझ में, इतनी बातें आ गई समझ में। अब देखो सेकंड टैंक के लिए मैं लिखूं फॉर सेकंड, दिस इज ट्रांसफर फंक्शन फॉर फर्स्ट टैंक, बात समझ रहा? एक साथ रिजल्ट आएगा आपका। ये मैंने फर्स्ट टैंक के लिए लिखा, ये मैंने फर्स्ट टैंक के लिए लिखा, एक साथ रिजल्ट आएगा देखना। अब मैं लिखूंगा सेकंड टैंक के लिए मैं बात करूंगा, तो सेकंड टैंक का मैं ट्रांसफर फंक्शन H2S अपॉन F1S, F1S कौन सा? इनपुट ऑफ द सेकंड टैंक। F1S क्या है भाई साहब? इनपुट ऑफ द सेकंड टैंक मींस आउटलेट ऑफ द फर्स्ट टैंक, बोल सकते हैं क्या? सारे लोग इस चीज को कैप्चर कर पा रहे हैं? इनपुट ऑफ द सेकंड टैंक दैट इज योर F1 व्हिच विल बी इक्वल आउटलेट ऑफ द फर्स्ट टैंक, गॉट माई पॉइंट? तो इसका मतलब मैं इसमें बात करूंगा एच टू एस अपॉन एफ वन एस की बात करूंगा तो कैसे लिखूंगा देखो, तो कैसे लिखूंगा R आता है ना, तो R2 टू मतलब दूसरे वाले टैंक का R उठाएगा अपॉन टाउ टू एस प्लस वन, इतना लिखूंगा ना भाई साहब। मीन्स ये क्या है, एफ वन एस मीन्स पहले जो दूसरा टैंक है उसका इनपुट है, ये इनपुट ही तो लिखते हैं ना, हाइट अपॉन इनपुट का फ्लो रेट, तो इनपुट ये वाला काम कर रहा है। इतनी बातें आप लोगों को पहले ये बताओ, इतना जितना भी हमने ब्लैक बोर्ड, जितना भी मैंने यहाँ पे डिजिटल बोर्ड पे एक्सरसाइज की है वो आपको क्लियर है ना यहाँ तक? अब मैं एक साथ देखना निकाल के आपको दे दूंगा, इतना जितनी हमने एक्सरसाइज की है यहाँ पे, इतना यहाँ तक तो आप लोग गुड फील कर रहे हो ना, पहले ये बताओ यहाँ तक आप लोग अच्छा फील कर रहे हो? पहले आप सारे लोग यहाँ तक बता दो, यहाँ तक तो क्लियर है ना, यहाँ तक क्लियर है, यहाँ तक आप गुड फील कर रहे हो? फिर मैं एक साथ ट्रांसफर फंक्शन लिखूं, यहां तक देयर इज एनी कंफ्यूजन टिल नाउ? यस,
थैंक यू नेहा। और किरण, यस क्लियर नाउ, क्लियर क्लियर क्लियर, यहां तक बिल्कुल क्लियर है, यहां तक गुड फील कर रहे हो आप लोग, यस नाउ फाइन। वेरी गुड वेरी गुड। अब देखो, अब जो अल्टीमेट हम लोगों को बात क्या करनी है, हमारे पास दो टैंक है, टैंक वन एंड टैंक टू, हमको निकालना है क्या, ओवरऑल ट्रांसफर फंक्शन, ओवरऑल ट्रांसफर फंक्शन। यस यस बेटा क्लियर। अब मुझे निकालना है भाई साहब ओवरऑल ट्रांसफर फंक्शन, थोड़ा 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 सारी चीजें दिमाग में खोल के बैठना पड़ेगा आपको, ठीक है। अब मुझे निकालना है भाई साहब ओवरऑल ट्रांसफर फंक्शन। अब ओवरऑल मैं ट्रांसफर फंक्शन की कैसे बात करूंगा, देखो वो देखो, ओवरऑल ट्रांसफर फंक्शन मुझे निकालना है, हमारे पास दो टैंक है, तो मैं ओवरऑल ट्रांसफर फंक्शन की बात करूंगा। हम लोग एक एक टैंक में क्या बात करते हैं, देखो यहां से कनेक्ट करना, एक टैंक में क्या बात करते हैं, इसकी हाइट होती है कुछ, ठीक है, और इसका इनपुट होता है एफ। तो मैं यहां पर ट्रांसफर फंक्शन कैसे लिखता हूं, एच एस अपॉन एफ एस, ये मैं ट्रांसफर फंक्शन लिखता हूं। मींस आउटलेट पे मैं बात करता हूं हाइट की, ठीक है, मैं बोलता हूं आउटपुट, आउटपुट मींस हाइट, और इनपुट निकलता हूं। तो हमारे दो टैंक लगे हैं, बात समझो, हमारे पास दो टैंक लगे हैं, तो दो टैंक का हाइट मतलब किसकी मैं बोलूंगा, दूसरे टैंक की बोलूंगा, हाइट मैं किसकी बोलूंगा, दूसरे टैंक की बोलूंगा ना, हाइट मैं किसकी, ओवरऑल, ओवरऑल ट्रांसफर फंक्शन की बात करें, मैं ओवरऑल बात करूं, मैं तो यहां लिख देता हूं ओवरऑल, ओवरऑल ट्रांसफर फंक्शन, ओवरऑल ट्रांसफर फंक्शन की मैं बात करूं तो कैसे लिख सकता हूं, आउटलेट मींस एच टू एस, एच टू एस, और इनपुट क्या जा रहा होगा, इनपुट आपका जो पहले वाले टैंक में एफ आई एस जा रहा था, एफ आई एस जो पहले वाले टैंक में आपका जा रहा था, जो एफ आई एस जो पहले वाले टैंक में जा रहा था, ठीक है। मींस आउटलेट, आउटलेट की मैं क्या बात करता हूं, हाइट ऑफ द टैंक की मैं बात कर रहा था, तो हाइट क्या होगी, दूसरे वाले टैंक की होगी, और इनपुट क्या होगा, जो पहले वाले टैंक में इनपुट जा रहा था, क्लियर। ये अब ये ओवरऑल ट्रांसफर फंक्शन लिखा है, ओवरऑल ट्रांसफर फंक्शन को मैं कैसे लिखना चाहूंगा, इसको मैं कैसे देखो लिखूंगा, इसको मैं दो तरीके से लिखूंगा, अपने पास है क्या क्या, अपने पास है क्या क्या, देखो बहुत स्मार्ट तरीके से सोचना है आपको, अपने पास मटेरियल क्या क्या है, अपने पास जो मटेरियल अवेलेबल है वो मटेरियल कितना अवेलेबल है, आपके पास क्या अवेलेबल है, एच वन एस, बहुत ध्यान से समझना, एच वन एस अपॉन एफ आई एस, इसका पता है आर वन अपॉन टाउ वन एस प्लस वन, एक ये चीज आपको पता है, राइट, ये मटेरियल अवेलेबल है। दूसरा क्या है, एच टू एस अपॉन एफ वन ऑफ एस, ये आपने कैलकुलेट कर लिया है, आर टू अपॉन टाउ टू एस प्लस वन, इतना मटेरियल आपके पास अवेलेबल है, राइट। और आपके पास क्या अवेलेबल है, चलो और आपके पास क्या अवेलेबल है, और आपके पास भाई साहब अवेलेबल है एफ वन ऑफ एस इज इक्वल टू एफ वन एस इज इक्वल टू एच वन एस, एच वन एस अपॉन आर, बहुत ध्यान से समझना, बिल्कुल कंक्रीट बैठेगा, देखना एक लाइन में ट्रांसफर फंक्शन निकल के आएगा, इनकेस आपको यहां तक आ गया समझ में, तो बस कुछ नहीं, एप्टीट्यूड लगाया गया है, कुछ नहीं, पूरा एप्टीट्यूड है ये। अब हमको निकालना है ये, अब हमको भाई साहब निकालना है ये, देखो मैं क्या करूं, मैं क्या करूं, ये निकालना है भाई साहब, आप लोग अब सोचो, ये निकालना है आपके पास अवेलेबल मटेरियल इज दिस, यहां से इसको बनाना है। अब देखो भाई साहब, मीन्स क्या करना है, हम क्या करें, हम क्या करें, एच टू एस अपॉन एफ, एच टू एस, ओके, एच टू एस अपॉन एफ वन एस, यस, एच टू एस अपॉन एफ, ओके ओके ओके, हम इसको कैसा लिख सकते हैं, एच टू एस, एच टू एस अपॉन अपॉन एफ वन एस इंटू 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 क्या लिख सकते हैं, और क्या हम लोग लिख सकते हैं, और हम लोग लिख सकते हैं एफ वन एस, एफ वन एस अपॉन अपॉन एफ आई एस, बात समझना, ऐसा लिख सकते हैं क्या, ऐसा लिख सकते हैं, बोलो, ये तो चीज लिखी है, बस मैनिपुलेट किया गया है। अब देखो बात, अब देखो एच टू एस अपॉन एफ वन एस की वैल्यू कितनी है,
ओके हम लोग क्या करें, F1S इसकी जगह, F1S की जगह कितना रख सकते हैं बोलो, H1S अपॉन R लिख सकते हैं क्या, H1S अपॉन R लिख सकते हैं। ये कितना, ये हमारा R1 है भाई साहब, ये हमारा R1 है, तो यहां पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, F1S की जगह, F1S की जगह हम लोग लिख सकते हैं H1। देखो सिंपल सा ऐसे सोचो आप लोग, यहां पे हम लोग क्या कर सकते हैं, यहां पे जो हम लोग कर सकते हैं, यहां पे जो हम लोग बात कर सकते हैं, H2S अपॉन F1S की वैल्यू रख दें तो कितना आ जाएगा, H1S अपॉन R इज इक्वल टू R1, ठीक है, ओके। यहां पे कितना आ जाएगा आपका, R2 अपॉन tau2s+1, ठीक है। ठीक है, अब देखो थोड़ा एप्टीट्यूड लगाना है यार, थोड़ा एप्टीट्यूड लगा के आपको सोचना पड़ेगा यहां पे। H2S अपॉन F1S इक्वल टू R2 अपॉन tau1s, ओके सब कुछ तो सही लिखा है, ओके आ गया। देखो क्या करना है अपन को, सिंपल क्या करना है, अपन को कुछ नहीं करना है, R1 की जगह क्या रखना है, R1 की जगह रख दो, यहां पे R1 की जगह रख दो H1S अपॉन F1S, हो गया बस खत्म, पॉइंट जो था वो पकड़ गया, पकड़ में आ गया गुरु। चलो देखो हम क्या करें, अभी मैं इसको यहां पे छोड़ दे रहा हूं, हमको ये चीज चाहिए, यहां से भी आ जाता है, यहां पे थोड़ा सोचते हैं, यहां से भी आ जाता है। हम क्या करें, R1 की जगह कितना रख दें, H1S अपॉन R1, किसमें, इस इक्वेशन में, सपोज कर लो ये इक्वेशन आपका है अल्फा, थोड़ा ढंग से सोचना, दिस इज अल्फा राइट, इक्वेशन अल्फा की मैं बात कर रहा हूं, बहुत ध्यान से समझना, बस खत्म हो गया खेल, अल्फा की मैं बात कर रहा हूं, देखो अल्फा की मैं बात करूं, H1S अपॉन FIS इज इक्वल टू R1 की जगह हम लोग क्या रख दें, H1S अपॉन F1S, H1S अपॉन F1S, ठीक है, किसकी जगह मैंने रखा, R1 की जगह, इसमें पकड़ रहे हो सारे लोग, इक्वेशन अल्फा में मैंने R1 की जगह कितना रखा, H1S अपॉन F1S अपॉन में क्या आएगा, tau1s plus 1 राइट। अब देखो इसको थोड़ा और ढंग से लिखें तो कैसे लिखेंगे, H1S कैंसिल आउट, बोलो H1S कैंसिल आउट, ये वाला जो टर्म है वो ऊपर चला जाएगा, यहां तक F1S अपॉन FIS, इसकी जो वैल्यू है वो कितनी आ जाएगी, 1 अपॉन tau1s plus 1, ये बताओ, यहां तक सारे लोग गुड फील कर रहे हो, पहले इतना बता दो, यहां तक सारे लोग गुड फील कर रहे हो, यस एप्टीट्यूड था वो, कैसे भी आप अपने अकॉर्डिंग भी लगा सकते थे, एप्टीट्यूड है, यहां तक गुड फील कर रहे हो, ये क्लियर है सभी लोगों की, ये बताओ यहां तक क्लियर है, आ जाएगा बेटा आ जाएगा, यहां तक सारे लोगों को क्लियर है, ये बताओ अब क्या बचा है, अब तो कुछ बचा ही नहीं है, क्या करो, इस वाले टैंक को मल्टीप्लाई कर दो, यहां तक क्लियर है, ये वाली इक्वेशन तक आप लोग गुड फील कर रहे हो, पहले ये बताओ ये कैसे आया, यहां तक सही है, क्लियर है यहां तक। अब देखो क्या करना है, इस इक्वेशन सपोज कर लो, ये इक्वेशन है आपकी बीटा, और ये इक्वेशन है आपका गामा, बीटा और गामा को मल्टीप्लाई कर दो, बस खत्म, ये आ जाएगा H2S अपॉन F1S इंटू F1S अपॉन FIS की वैल्यू ही तो निकालनी थी, यही तो हमको चाहिए था, H2S अपॉन F1S ये है, ठीक है राइट, H2S अपॉन F1S और ये आपको चाहिए अल्टीमेट, और F1S अपॉन FIS बनाना था वो हमने यहां से बना लिया, दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दोगे अल्टीमेट आपका जो रिजल्ट है वो ये आ जाएगा, बस जस्ट एप्टीट्यूड से आपने सॉल्व किया है इसको, देखो मल्टी क्या आएगा, देखो इन दोनों को प्रोडक्ट करोगे तो देखो कैंसिल आउट हो जाएगा ना, F1S इसके किसमें है, डिनोमिनेटर में, और इसके किसमें है, न्यूमिनेटर में, तो दोनों कैंसिल आउट, बचा क्या, H2S अपॉन FIS, आपका जो
लेफ्ट हैंड है, उसमें क्या बचा? इन दोनों को जैसे आप मल्टीप्लाई करोगे, गामा गुणे बीटा, गामा मल्टीप्लाई बाई गामा मल्टीप्लाई बाई बीटा करोगे, तो आपका जो लेफ्ट हैंड में बचेगा वो कितना बचेगा? आपका बचेगा H2S, H2S अपॉन F1S, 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 ये वाला कैंसिल आउट हो जाएगा, उसके जो नीचे F1S है वो वाला बचेगा, इज इक्वल टू कितना आएगा? देखो राइट हैंड, देखो राइट हैंड में क्या लिखा हुआ है, राइट हैंड में क्या लिखा है? R2 अपॉन tau2S plus 1, ये इस वाली इक्वेशन को सिर्फ मल्टीप्लाई करना, राइट हैंड में क्या लिखा है? R2 अपॉन tau2S plus 1, देखो यहां पे क्या जाएगा? R2 अपॉन tau2S plus 1, अब आपका जो इधर वाले इसको तो मल्टीप्लाई करोगे, इसको कैसे लिख दोगे? इनटू 1 अपॉन tau1S plus 1, तो दिस इज द ऑल ओवर ट्रांसफर फंक्शन, ये क्या हो जाएगा? ऑल ओवर ट्रांसफर फंक्शन आ जाएगा, ये आ जाएगा H2S, H2S अपॉन F1, FI है ये, FIS आएगा यहां पे, FIS, FIS, ठीक है, इज इक्वल टू R2 अपॉन tau1S plus 1 इंटू tau2S plus 1, ठीक है, तो दिस इज द ऑल ओवर ट्रांसफर फंक्शन, ये बताओ ये समझ में आया कि नहीं? सारे लोग गुड फील कर रहे हो यहां तक कि नहीं? नहीं तो मैं इसको फिर से बता दूं, सारे लोग यहां तक गुड फील कर रहे हो कि नहीं? नहीं तो फिर मैं इसको एक बार फिर से बता दूं, बोलो, अदरवाइज मैं इसको फिर से भी बता सकता हूं, नो प्रॉब्लम, यहां तक गुड फील कर रहे हो ना सारे लोग? थोड़ा थोड़ा मैथमेटिक्स लगाई है हम लोगों ने, बस जस्ट क्या किया, कनेक्शन किया, चीजें जितनी हमने पढ़ी है बस वहीं से इसको निकाल के रख दिया, अदरवाइज ये क्या था तरीका? एक था तरीका यार, हम लोग आइडियल फॉर्म में फर्स्ट ऑर्डर लिखते, उसका ट्रांसफर फंक्शन लगा दूसरे को, फिर उसमें मैनिपुलेट करते, जस्ट एप्टीट्यूड से इसको सॉल्व किया है, और ऐसा भी नहीं कि डायरेक्ट हम लोगों ने लिखा हो, सॉल्व भी किया है लेकिन एप्टीट्यूड से, क्लियर? आप लोग अपनी क्वेश्चन बना बना के लिख रहे होगे तो और ज्यादा क्लियर हो रहा होगा, आप लोग अपनी क्वेश्चंस बना बना के लिख रहे होगे तो वहां पे और गुड फील कर रहे होगे, आप लोग कॉन्फिडेंट भी फील कर रहे होगे अपने आप को, फाइन नाउ, तो दिस इज द ऑल ओवर ट्रांसफर फंक्शन फॉर व्हेन टू टैंक कनेक्टेड इन सीरीज इन नॉन इंटरेक्टिंग मैनर, इन नॉन इंटरेक्टिंग मैनर, तो ये था गुरु, इतनी थी हम लोगों की बात, क्लास बेटा 7 बजे तक होगी, 7-10 तीन घंटे की क्लास होगी केवल, ठीक है, 20-25 मिनट क्लास और चलेगी, दैट्स इट, ओके, क्योंकि लगातार हम लोगों की क्लास कितने बजे से हो रही है? 2 बजे से हो रही है, नॉन इंटरेक्टिंग का कल देखेंगे, नॉन इंटरेक्टिंग का कल देखेंगे, आज इंटरेक्टिंग की हम लोग ढंग से बात कर लेते हैं 20 से 25 मिनट में, इसमें जितने वेरिएशन हो सकते हैं उसकी बात कर लेते हैं, अभी तो जस्ट निकल के आया, अभी तो हमने बात तो की नहीं इसी पे, बात तो इस पे करनी है अभी भाई साहब, अभी तो जस्ट शो हो गया है, अभी तो इस पे पिक्चर तो इसकी बची है ना, अभी इसकी पूरी पिक्चर बची हुई है, ठीक है, यस यस, बात करेंगे, बहुत ढंग से बात करेंगे, पूरी बात करेंगे, डोंट वरी, पहले यहां तक आप गुड फील करो, पहले यहां तक आए हो ना, अब बात करेंगे, चलो अब इसमें मैं वेरिएशन करने की बात करूं, जैसे क्वेश्चंस जो गेट में बनेंगे वो कैसे, इसके बेसिस पे जो क्वेश्चन बनाए गेट में, गेट 2019 का करना जा करने करना मैं करवाऊंगा, उसमें ऐप क्लासेस में करवाऊंगा, 2 बजे वाली जो होती है, मस्त क्वेश्चन है, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, मुझे बहुत पसंद है ये वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन स्पेशली मुझे बहुत पसंद है, ठीक है, मुझे बहुत पसंद है ये 2019 का, आप लोग करना जाके, इसी कॉन्सेप्ट पे आया है, दो नंबर का भाई साहब, दो नंबर का आया है अभी लेटेस्ट पिछली साल, ठीक है, उसको ऐप क्लास में उठाऊंगा, ऐप क्लास में मैं सारे गेट के तो करवाऊंगा ही, अदर से भी करवाऊंगा सारे, ठीक है, चलो तो ये हो गई ना बात भाई साहब, अब देखो अब इसमें मैं वेरिएशन करना शुरू करूंगा, अब इसमें मैं वेरिएशन करना शुरू करूं, ठीक है, अब देखो मैं बात करूं H2S अपॉन F ऑफ IS, अच्छा एक चीज और मेरे को बता दो, आप लोग मेरे को एक चीज और बता दो,
मेरे को ट्रांसफर फंक्शन कैलकुलेट फाइंड द वैल्यू ऑफ, एक चीज और इसमें बता दो, फाइंड द ट्रांसफर फंक्शन इन बिटवीन एफ, क्या था अपना सेकंड टैंक से जो निकल के जा रहा था, F2S अपॉन फर्स्ट टैंक का जो इनलेट था, इसके बीच में सारे लोग मेरे को ट्रांसफर फंक्शन एक बार बता देंगे, इसके बीच में सारे लोग हमको ट्रांसफर फंक्शन पहले बताएंगे। यस, श्रीवास्तव ने बात पकड़ी है, नहीं, इस टॉपिक के लिए बात कर रहे हैं, जो सोनू मूवी खत्म होने वाली है वो ऑल ओवर, लेकिन इस टॉपिक का अभी बचा हुआ है कहानी, इस टॉपिक की कहानी बचा हुआ है। यस, ही इज अंडरस्टैंडिंग एवरीथिंग, इतने लोग घुल मिल गए हैं ना, हर एक बात को समझ रहे हैं। चलो, नाउ फाइंड आउट द ट्रांसफर फंक्शन बिटवीन, अभी आपने H1S कभी यार हो सकता है क्वेश्चन मैनिपुलेट करके आउटलेट का फ्लोरेट और इनलेट का फ्लोरेट के बीच में ट्रांसफर फंक्शन की जरूरत जब उनमें पड़ गई तो फिर कैसे करोगे, राइट? मींस देखो, बात समझो, मैं बोलूं कि आपके पास ये है क्वेश्चन, आप लोग देखना जाके कफनर में बहुत सारे क्वेश्चन हैं इसके, मैं बोलूं कि आपके पास टैंक दो लगे हुए, एक ये टैंक लगा हुआ है, एक आपके पास ये टैंक लगा हुआ है, ठीक, नॉन इंट्रैक्टिंग मैनर में लगे हुए, यहां से आपका निकल रहा है F2 निकल रहा है, मैं उसका लाप्लास बारे में लिख रहा हूँ, यहाँ पे आपका F1S है और यहाँ पे आपका है FIS, सारे में लिखना आना चाहिए भाई साहब आपको, पहले तो ये चीज समझो, ट्रांसफर फंक्शन हर एक टर्म में आपको लिखना आना चाहिए, तभी आप वहां पे किसी भी तरीके की सिचुएशन को हैंडल कर पाओगे गेट में, अदरवाइज मैं क्वेश्चन करा के आपको ट्रेंड नहीं करना हूं, कॉन्सेप्ट पढ़ा के आपको ट्रेंड करना है। इसकी बात करूं, मैं बोलूं सबसे पहला क्विज वन, इसी में मैं क्विज ले लेता हूं, चलो वेरिएशन यही से स्टार्ट है हमके, क्विज वन आप बताओ, सबसे पहला ट्रांसफर फंक्शन F1S अपॉन FIS एंड F2S अपॉन FIS, इसके बीच में ट्रांसफर फंक्शन बताओ, क्योंकि आपने हाइट वाले में तो लिख रखे हैं, हाइट वाले तो आप लोगों को पता ही है ट्रांसफर फंक्शन, ठीक है, इसके वाले भी बताओ, इस यहां पे फ्लो रेट के टर्म में भी बताओ, क्योंकि इसकी भी जरूरत पड़ती है। चलो, जल्दी से बता दो, सबसे पहले इसका ट्रांसफर फंक्शन बताओ मेरे को, सबसे पहले इसकी बात बताओ, इसका ट्रांसफर फंक्शन, कितना आएगा एक बार आप लोग टाइप भी कर सकते हैं, जल्दी से बता दो, जल्दी से, यस, इसका जो ट्रांसफर फंक्शन आएगा वो आएगा 1/(tau1s+1), किसका, F1S, फ्लो रेट के टर्म में जब भी लिखते हैं तो रेजिस्टेंस नहीं आता है, ध्यान रखना, चलो इसका बताओ, इसका बताइए सारे लोग, इसका देखो मैं प्रूफ कर दे रहा हूं, 2 मिनट लगेगा, आपने क्या निकाला, आपने H2S निकाला, H2S अपॉन F of IS, ये आपने निकाला, क्या निकाला आपने भाई साहब, R2/(tau1s+1)×(tau2s+1), ये आपने कैलकुलेट करके निकाला, राइट? अब मैं बात करता हूं F2S की मैंने बात की थी, तो ये क्या लिखा था भाई साहब, H2S/(r2), इतना लिखा था, ये मींस F2S की जो मैंने बात की थी, क्या की थी, R2 अपॉन
R2 अपॉन H2S, ठीक है। दोनों को क्या कर दो, दोनों को यहां से क्या निकालो, H2S की वैल्यू निकालो, नहीं H2S में तो हाँ फ्लोरेट में चाहिए ना, H2S को रिप्लेस कर दो, H2S को रिप्लेस कर दो, या R2 की जगह सब्स्टिट्यूट कर दो, कितनी वैल्यू इन दोनों का मल्टीप्लाई करके, यहां से R2 की वैल्यू कितनी आ जाएगी, F2S into H2S। ये आप लोग इसकी प्रैक्टिस होनी चाहिए आपको। तो अब रिप्लेस कर दोगे तो यहां से आ जाएगा H2S अपॉन F(IS) इज इक्वल टू, R2 की जगह रिप्लेस कर रहे हो कितनी वैल्यू, F2S into H2S, F2S into H2S upon tau 1 S plus 1 into tau 2 S plus 1, ठीक। H2S से गया, H2S का काम खत्म, ठीक है। उल्टा लग गया है क्या, ये उल्टा लग गया है यहाँ पे, ये उल्टा लग गया है, हटाओ इसको, उल्टा लग गया है सब, HYR होगा, है ना। देखो जो आप F2S लिखोगे HYR लिखोगे ना, आप 1 अपॉन R क्या होता है, DQ अपॉन DH, तो R इक्वल टू क्या होगा आपका HYQ, तो यहां से आप F लिखोगे, F की वैल्यू लिखोगे HYR लिखोगे, ठीक है, तो हमेशा याद रखना। चलो F क्या लिखोगे, HYR, तो मींस H2 अपॉन R, मैंने वहां पे उल्टा लिख दिया था, ठीक है, H अपॉन R2, H2S अपॉन R2। अब बदलो, अब R2 को रिप्लेस करना है यहां पे, R2 की जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, H2S तभी F2S, ठीक है, राइट। इसकी वैल्यू यहां पे डाल दो, इसकी वैल्यू यहां पे डाल दोगे तो कितनी आ जाएगी, देखो यहां पे जो डाल दोगे तो वैल्यू जो आ जाएगी भाई साहब, जो वैल्यू आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी आपकी, H2S अपॉन F(IS) इज इक्वल टू, R2 की जगह कितना रिप्लेस कर रहे होगे, H2S अपॉन F2S डिवाइडेड बाई tau 1S प्लस 1 इंटू tau 2S प्लस 1। बहुत फास्ट भी कर सकते हो आप लोग, ठीक है। H2S से गया, ये नीचे आएगा तो ये ऊपर चला जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये क्या लिखा है, 1 अपॉन F2S, वो इधर आ जाएगा, तो यहां से आ जाएगा F2S अपॉन F(IS) इज इक्वल टू 1 अपॉन tau 1S प्लस 1 इंटू tau 2S प्लस 1। तो ये और आ गया भाई साहब, लो खत्म, ये है गुरु, इसको भाई साहब याद रखना है आपको, फ्लोरेट के टर्म में भी, कभी भी बात फ्लोरेट के टर्म में करते हैं तो हमेशा एक माइंड में रखो कि रेजिस्टेंस नहीं आता है यहां पे, उसमें R2 आ रहा था, यहां पे R2 नहीं आया, दैट्स इट। ये मैंने सारे डेरिवेशन कर करके आपको दिखा रहा हूं, मैं कोई भी चीज डायरेक्ट नहीं लिख रहा हूं, क्योंकि तब तक डेरिवेशन नहीं करते ना तब तक वो फील नहीं आता है, इसका तक मैंने डेरिवेशन करके आपको दिखाया है, देखो। तो अब पैकेज की मैं बात करूं, फील कर पा रहे हो ना इसको, क्लियर है ये वाला टर्म, क्लियर है फ्लोरेट के टर्म में कैसे लिखते हैं, क्लियर है ना। कोई भी चीज अपन एक सिस्टम पढ़ेंगे ना उसको ऐसा पढ़ेंगे ना कि बहुत ढंग से पढ़ेंगे, जैसे मान लो आपने सपोज कर लो ये नॉन इंटरेक्टिंग सिस्टम ही पढ़ रहे हैं, फिर नॉन इंटरेक्टिंग सिस्टम ऐसा होना चाहिए ना, फिर वो नाम लिया जाए आपका नॉन इंटरेक्टिंग सिस्टम, एक बात ध्यान रखना, कोई भी चीज ऐसी पढ़ो फिर उसका फिर नाम होना चाहिए आपका, ये चीज है। अब नॉन इंटरेक्टिंग सिस्टम में चार ट्रांसफर फंक्शन आ गए, अभी मैं नॉन इंटरेक्टिंग सिस्टम में वेरिएशन करना अभी तक नहीं शुरू किया हूं, अभी चार सिस्टम आपके आ चुके हैं, अभी आपको बहुत दूसरे लेवल पे लेके जाना है मुझे, ठीक है। चार सिस्टम आ चुके हैं, इसकी मैं समराइज कर दूं जितनी अभी तक हमने बात की। चलो नॉन इंटरेक्टिंग सिस्टम की मैंने सबसे पहले जो बात की वो मैंने बात की भाई साहब H2S, जो जर्नल फॉर्म बात की, H2S अपॉन F(IS) जो आपको ज्यादातर याद रखना है, R2 अपॉन tau 1S प्लस 1 इंटू tau 2S प्लस 1, एक बात की,
दूसरी मैंने जो बात की, फर्स्ट टैंक के लिए जो बात करेंगे, H1S फर्स्ट टैंक के लिए बात करेंगे, फर्स्ट टैंक के लिए जो बात करेंगे वो बात कैसे करेंगे, H1S upon FIS वो कैसे लिखेंगे, R1 upon tau 1 S plus 1, ठीक है। चल थर्ड जो मैं बात करूंगा, मैंने बोला कि भाई साहब, हाँ ऐसा भी तो बात बोल सकते हैं ना, F1S upon F of IS इज इक्वल टू क्या होगा भाई साहब, 1 upon tau 1 S plus 1। फोर्थ बात क्या की हमने, फोर्थ मैंने जो बात की H2S, वो हो गया H2S, अब ये बात हो गई, ठीक है। और बात क्या की भाई साहब, और बात की F2S upon F1S की जब भी बात करेंगे तो कैसे बात करेंगे, कितना आ जाएगा, 1 upon tau 2 S plus 1। ये सारे आपको फंडे पता होना चाहिए भाई साहब, किसी भी तरीके से खेल सकता है वो। नाउ लास्ट वन, फिफ्थ वन की मैंने जो बात की, F2S upon F of IS is equal to R2 भाई साहब, 1 upon tau 1 S plus 1 into tau 2 S plus 1। देख रहे हो, ऑल दीज थिंग्स आर फॉर नॉन इंटरेक्टिंग सिस्टम ओनली। इतने अभी ये चीजें निकल के आ गई है, सिर्फ एक फार्मूला आप लोग पढ़ते हो। आप लोग कौन सा पढ़ते हो, ये वाला, आप लोग सिर्फ ये वाला पढ़ते हो। और बताओ, सारी कोचिंग्स में जितनी भी ऑफलाइन चलती थी इंडिया की, हर जगह ये पढ़ाया जाता है, केवल यहां तक सोचना है आपको। देख रहे हो ना, तो ये चीज है गुरु, आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। तो यहां तक आपकी सोच पहुंचनी चाहिए। तो ये 5 पॉइंट पहले नोट करके लिखो समराइज में, तब मैं थोड़ा आगे बढ़ पाऊं। यहां तक गुड फील कर रहे हो ना, यहां तक आप लोग फील अच्छा कर रहे हो, पहले ये बताओ यहां तक प्रोसेस आपका सही चल रहा है कि नहीं। सारी चीजें लिखी है ना, सारी चीजों के मैंने डेरिवेशन किए, एक भी चीज डायरेक्ट नहीं लिखी है, हर एक चीज का मैंने डेरिवेशन किया है, इसमें सारा कुछ ड्राइव करके लेके आया हूं, कोई भी चीज आपको जबरदस्ती वाली नहीं पकड़ाई है। तो ये चीज है भाई साहब, इस अंदाज से आपको हर एक चीज पढ़नी है। सारे लिख लो, किसी भी तरीके से आएगा ना गेट में क्वेश्चन, कैसा भी आए, फ्लोरेट के टर्म में आए, हाइट के टर्म में आए, एक टैंक के लिए पूछे, दो टैंक के लिए पीछे, दोनों को कंबाइंड करके पूछे, क्या पूछेगा यार, फिर कुछ भी पूछे। यहां तक ठीक हो ना सारे लोग, सारे लोग यहां तक ठीक है, यहां तक ठीक हो, यहां तक बिल्कुल एवरीथिंग इज फाइन। आज 5 बजे से, आज काफी लंबी, इतनी देर तक कंटिन्यू इंस्टेंट बोलना एक बड़ी बात हो जाती है, ठीक। 2 बजे से कोई बुक नहीं, कोई कॉपी नहीं, कोई वो नहीं, कोई रेफरेंस नहीं, लगातार आप बोलते चले जा रहे हो 5 घंटे टेक्निकली, तो काफी टेक्निकली स्ट्रांग होना पड़ेगा आपको, ठीक है। ये चीज एक काला है, क्या है सोनू, एक काला, यस यस, होगी ना क्लास, साइलेंसर की क्लास होगी बेटा। थैंक यू लक्स, थैंक यू एवरीवन। तो ये था भाई साहब प्रोसेस। अच्छा, एक कला है, कला बोला, एक कला। 2 बजे से अपनी क्लास चल रही है,
ठीक है, सिर्फ 10 से 15 20 मिनट का बोर मिला। हाँ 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 ये चीज है। तो ये बताओ यार, क्लास यहां तक की कैसी रही? पहले ये बताओ, आज क्लास यहीं से फिर एंड करते हैं, फिर मैं यहां से कल बढ़ाऊंगा, ठीक है? अब एनर्जी लेवल भी मेरी थोड़ी डाउन हो गई है, ठीक है? तो मैं अब कल यहां से आगे बढ़ाऊंगा प्रोसेस को, ठीक है? यहां से कल आगे प्रोसेस को बढ़ाऊंगा। तो पहले ये बताओ, यहां तक कैसा आपने आज फील किया? 3 घंटे की जो भी क्लास चली, 3 घंटे पहले जो यहां पे आए थे, अब जा रहे हो, तो कुछ तो आपके अंदर कुछ परिवर्तन होके जा रहा है कि नहीं? आप ये बताओ, जब आपने क्लास ज्वाइन की थी, अब क्लास के बाद उठ के जा रहे हो, तो कुछ आपके अंदर चेंजमेंट आया कि नहीं आया? ये मेन मुद्दा होना चाहिए किसी भी चीज के लिए। और आज के बारे में आप लोग फीडबैक वगैरह भी दे सकते हैं। स्टूडेंट्स का लव ऑलवेज क्या होता है कि आप लोग मेरी जगह पे खड़े होंगे, तो कोई आप लोग पढ़ा रहे होंगे, पहले तो स्टूडेंट के उससे पता चल जाएगा कि आपको कैसा लग रहा है, ठीक है ना? गुड फील कर रहे होंगे आप लोग, मतलब ये पर्सनली मैं बोल रहा हूँ क्योंकि मैं फील कर पा रहा हूँ, ठीक है? और ये चीज़ है, और स्टूडेंट का जब कोई मतलब अप्रिसिएट करते हैं ना, उसकी एक अलग अलग ही बात होती है, तो वो चीज़ रहती है, वो चीज़ आप लोग देखते हो, ठीक है? तो अब इसके बाद हम लोग कल स्टार्ट करेंगे, कल अपना सेशन आगे बढ़ाएंगे, कल हम लोग आगे बढ़ाएंगे, आज हम लोग इतना ही रखते हैं। यस, बहुत से डाउट क्लियर हो गए। तैव अनवर, जो आज पढ़ लिए वो मास्टरी हो गई। यस, जाते वक्त मुस्कुराओगे एवरी, यस यस, सेकंड ऑर्डर यही है ना, आप जब 3 घंटे बाद आप क्लास जो भी आप टी वगैरह लोगे जाके, तो एक गुड फील करोगे क्लास के बाद, एक आप गुड फील करोगे कि हाँ यार आज कुछ सीख के आए हैं, ये मुद्दा होना चाहिए आपकी क्लास का। थैंक यू एवरीवन। यस, डेफिनेटली पक्के कहीं नहीं जाएंगे। आप अपने कॉलेज के टीचर्स को भी बता देंगे। थैंक यू। ये चीज है। तो कल हम लोग कितने बजे मिल रहे हैं आप लोगों को पता है ना? 2 बजे। तो सबसे पहले मैं इंपॉर्टेंट जो न्यूज है वो मैं आपको बता देता हूं, जो कल हम लोग कितने बजे मिल रहे हैं? 2 बजे, ठीक है? तो सबसे पहले एक सुमित सर की जो मैराथन है वो आप लोग अटेंड करिएगा, 4 घंटे का मैराथन होगा, ठीक है? सुमित सर का वो अटेंड करिएगा। उसके बाद हम लोग मिल रहे हैं 2 बजे, राइट? उसके बाद हम लोग, सर बस आपकी शादी में बुला लेना, बुलाएंगे जरूर, अपना एड्रेस भेजना, आपको अपनी शादी में बुलाएंगे, इनकेस की मैंने तो, वैसे मेरा प्लान नहीं है करने का, ठीक है? चलो, शादी आदि क्या यार, पहले पढ़ाई लिखाई कर लो, जीवन में और भी बहुत कुछ है, ठीक है? चलो, लेक्चर आज हमारा 10 था, कल इसी सिस्टम को मैं आगे बढ़ाऊंगा, ठीक है? लेक्चर अपना 11 हो जाएगा, और हमारे बारे में क्या ही बताएं, ठीक है? चलो भाई साहब, आई एम मनीष राजपूत, तो कुछ रूल्स रेगुलेशंस होते हैं, उनको हम लोग फॉलो करते हैं, ठीक है? तो चलो, ओके, तो ये चीज़ है भाई साहब, आई एम मनीष राजपूत, आई हैव कंप्लीटेड क्वालिफाइड 4 times गेट विद वेरी गुड रैंक एंड HPCL बेंगलोर में कुछ काम कर रखा है, ठीक है? R&D सेंटर में जाओगे आप लोग, HPCL कभी जाना तो वहाँ पे HPCL जरूर जाना, व्हाइट फील्ड में, ठीक है? तो वहाँ पे आपको बहुत सारा कुछ रिसर्च, R&D रिसर्च एंड डेवलपमेंट सेंटर आपको मिलेगा, वहाँ पे आप लोग देखेंगे जाके, ठीक है? यस, चलो भाई साहब, ये अपना है, ठीक है? इसमें टाइम क्या ही दें, ठीक है? चलो, MR अपना 100 कोड है, वो इम्पोर्टेंट बात है, जो हमारे जो कोर्सेस स्टार्ट हो रहे हैं, कल हमारी 2 बजे से जो क्लास है, ये हमारे जो कोर्सेस स्टार्ट हो रहे हैं, इनके बारे में ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, जो हमारे कोर्सेस अवेलेबल है 12, 18 एंड 20 मंथ के, आप लोग ले सकते हैं, ये आइकॉनिक कोर्सेस हैं, ठीक है? अनअकैडमी पे जाके हमें इस ID से मेरे को सर्च कर सकते हैं, मैं वहाँ पे अवेलेबल मिलूंगा, दिस इज अवर टेलीग्राम ग्रुप, ठीक है? डिफरेंट चैनल्स हमारे यहाँ चलते हैं, ठीक है? जो इम्पोर्टेंट न्यूज मैं आप लोगों को बता देता हूँ, जो इम्पोर्टेंट न्यूज है वो क्या है कि भाई साहब कल, ये देखो डेट चेंज हो जाएगी, डेट 14 हो जाएगी, ठीक है? और आपको क्या करना है, 2 PM पे अवेलेबल रहेगा, मोस्ट प्रॉब्लम मैं क्या करूँगा, फर्स्ट ऑर्डर के साथ आ जाऊँगा,
फर्स्ट ऑर्डर के साथ आऊंगा और बेहतरीन आप लोगों को क्वेश्चन तो बताने की जरूरत है नहीं, जो लोग ज्वाइन किए होंगे उनको पता होगा जो लोग ज्वाइन किए होंगे, जो लोग पढ़ रहे होंगे, इसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो पढ़ रहे होंगे, तो उसमें हम लोग किस स्पीड से रखते हैं, मतलब वो आपको ट्रेंड में कर रहा हूँ कि गेट में कैसे देना है, जिस हिसाब से मैंने तैयारी की थी, ठीक है, तब मैं कैसे सोचता था वो मैं बिल्कुल आपको एग्जीक्यूट कर रहा हूँ, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है हम लोगों की आपकी लोगों की में, ठीक है, तो वो चीज़ है, ठीक है, तो वो मेन पॉइंट रहता है कि कैसे लैकिंग होती है कैसे। तो 2 बजे मिलते हैं ऐप की क्लास पे, 2 PM पे, ठीक है, तो ताबड़तोड़ तरीके से वहाँ पे हम लोग खेलने वाले हैं। चलो, जो इम्पोर्टेंट न्यूज है, कल सर की, सुमित सर की जो क्लास है वो भाई साहब क्लास होगी 4 घंटे की, ठीक है ना, 4 आवर्स की क्लास होगी, मैराथन होगा, मिनी मैराथन, जो सुमित सर लेकर आ रहे हैं वो आपको आपका लेके आ रहे हैं पार्टिकल साइज एंड हैंडलिंग, बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे आप लोग सीखोगे पार्टिकल साइज वगैरह में सीखोगे, क्या होता है स्पेरिसिटी वगैरह होता है, उसमें बहुत सारे टर्म ऐसे होते हैं, ठीक है ना, बहुत सारे रूल, रिटिंजर लॉ, बॉन्ड लॉ, ठीक है, ये सारे होते हैं, वो सुमित सर आपको बहुत ढंग से बताएंगे। हाँ, कल मेरी शाम वाली क्लास नहीं रहेगी, कल मेरी जो इवनिंग वाली है 7 से जो 9 होती है ये नहीं रहेगी, कल मेरा देखो सेशन मॉर्निंग में आएगा 9 से 10, एक मैं बता दूं, मेरा जो मॉर्निंग में सेशन आएगा 9 बजे से 10 बजे के बीच में, ठीक है, आपको ये मैं मिलूंगा, ठीक है ना, कुछ न्यू लेके आऊंगा, ठीक है, 9 से 10 के बीच में मिलूंगा। दूसरी चीज, मैं 2 से मिलूंगा, 2 से 3.5, ठीक है, 3:30 बजे तक ये ऐप पे मिलूंगा, ये मेरी अवेलेबिलिटी रहेगी कल के लिए। हाँ, ग्रुप में, टेलीग्राम वाले ग्रुप में मैं डाल दूंगा, यस यस, लिंक मैं टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर देता हूँ, आप लोग चेक कर लिया करो टाइम से पहले। ढेर सारा प्यार आपको, यस, थैंक यू वेरी मच, और सेम टू यू, आप लोगों की को भी बहुत बहुत सारा प्यार, बस यही है कि यार, हाँ चलो फिर, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू एवरीवन फॉर अटेंडिंग दिस सेशन, थैंक यू एवरी मच, लव यू टू ऑल, थैंक यू वेरी मच, ठीक है, तो लाइक सब्सक्राइब वगैरह आप लोग कर सकते हैं चैनल्स को, ठीक है, और थैंक यू, फिर कल मिलते हैं ना, कल मिलते हैं मॉर्निंग में 9 बजे मिलते हैं, ठीक है, 9 AM पर, चलो ठीक है, तो थैंक यू, बाय बाय, एंजॉय करो आप लोग भी काफ़ी देर से जुड़े हुए हैं, तो थैंक यू, बाय बाय।